اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. سورة صاد شروع ہوتی ہے اور جس طرح گزشتہ سورت میں اللہ تعالیٰ کی توحید کا بیان تھا اور انبیاء کرام کے احوال کے ذریعے سے اس مضمون کو پکا کیا گیا تھا، اگلی سورت میں بھی اللہ تعالیٰ کی توحید کا، قرآن پاک کے سچے ہونے کا، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول برحق ہونے کا، آخرت کے برحق ہونے کا مضمون ہے. تو فرق کیا ہے گزشتہ سورت کے مقابلے میں؟ اس سورت کا انداز زیادہ سخت ہے اور اس کے مقابلے میں اگلی سورت کا مضمون زیادہ سخت ہے. یہاں پر آخرت کی منظر کشی زیادہ کی گئی ہے اور مکہ کے مشرکین جو دھمکی دینے پر آ گئے تھے ان کی دھمکیوں کا جواب بھی دیا گیا ہے. صاد والقرآن ذی الذکر. صاد حرف مقطعات میں سے ہے، اللہ ہی اس کا معنی بہتر جانتا ہے، یا تو وہی اللہ کی صفت ہے، صبور، صمد، کوئی بھی صفت ہو سکتی ہے. والقرآن ذی الذکر، ذکر والے قرآن کی قسم، نصیحت والے قرآن کی قسم. لیکن قسم کھا کر کے فرمایا کیا اس کا یہاں بیان نہیں ہے. بعض حضرات نے آگے جو آنے والی باتیں ہیں انہی باتوں میں سے کسی کو کہا کہ یہ اس کا جواب ہے یا اس سے جواب نکالا جائے گا. کم اہلکنا مثلا آگے آ رہا ہے، تو اس کا جواب پھر کیا بنے گا؟ میں نصیحت والے قرآن کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں اب مکہ والوں کے ہلاک ہونے کا وقت آ چکا ہے. لیکن چونکہ ابھی ہم نے سورہ یاسین میں پڑھا کہ قرآن کی قسم کھا کر کے کیا بات کہی گئی، تو اس لیے ایک بڑا طبقہ مفسرین کا کہتا ہے کہ جب بھی قرآن قرآن کی قسم کھاتا ہے، یعنی اللہ قرآن کی قسم کھاتا ہے، اس کے آگے جواب وہی ہوگا جو سورہ یاسین میں گزرا. تو سورہ یاسین میں کیا گزرا؟ اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. میں نصیحت والے قرآن کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، آپ ضرور بالضرور اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں اور میرے پیغمبر ہیں، اللہ کے رسول ہیں. اور قسم اور جواب قسم کا جوڑ میں عرض کر چکا کہ جس چیز کی قسم کھائی جاتی ہے وہ اگلے مضمون کے لیے گواہ بنتی ہے، یعنی اس قرآن کا لفظ لفظ بتا رہا ہے کہ جن کے اوپر یہ نازل ہو رہا ہے وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، کوئی دوسرے ہو ہی نہیں سکتے. قرآن کسی اور پر کیسے اتر سکتا ہے؟ اس کی شان ہی ایسی ہے کہ یہ صرف پیغمبر پر ہی اترے، اور پھر عام پیغمبروں پر نہیں. یہ امام الانبیاء ہی کا مقام اور مرتبہ ہے کہ آپ کو قرآن جیسی کتاب دی جائے. تو جب آپ اللہ کے پیغمبر ہیں اور یہ قرآن سچ ہے تو لوگ مانتے کیوں نہیں؟ بلذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فی عزت، وہ عزت میں ہیں، اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہیں، اپنے آپ کو تکبر میں مبتلا کر رہے ہیں، تکبر کی وجہ سے قرآن پاک کی مخالفت کر رہے ہیں. وشقاق، اور وہ دور کی مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں. تو کرتے رہو مخالفت. جو نبی اور قرآن کی مخالفت کرتا ہے، آسمان کی وحی کی مخالفت کرتا ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ فرمایا تاریخ کو پلٹ کر کے دیکھ لو، کم اہلکنا من قبلہم،
کتنے ہلاک کیے ہم نے ان سے پہلے من قرن زمانے کے لوگوں میں سے فنا دو تو انہوں نے پکارا اور چیخے چلائے اور بھاگے دوڑے کہ کہیں پناہ کی جگہ مل جائے ولا تحین مناس اور اس وقت میں چھٹکارا نہیں تھا اور پوری عبارت بنتی ہے یہ ولا تلحین حین مناس لیکن یہ وقت چھٹکارے کا وقت نہیں تھا فرعون پر بھی جب عذاب آیا قوم عاد پر آیا قوم ثمود پر آیا سب کے سب نے آخری وقت میں توبہ کی مگر اس وقت کی توبہ کا کوئی اعتبار نہیں ہے صرف قوم یونس ہے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کہ وہ ایمان لائے اور ان کے ایمان نے ان کو نفع دیا کیونکہ ابھی عذاب پورے طور پر آیا نہیں تھا اس سے پہلے ایمان لیا واجب ان جاءہم منذر منہم اور مانتے کیوں نہیں وہی پرانی رٹ ہے صرف اس لیے کہ انہی میں سے انسان جن کے اوپر وحی اترے ان میں سے انسانوں میں سے کوئی نبی بن کر کے آ جائے یہ کیسے ہو سکتا ہے واجبو اور انہوں نے تعجب کیا ان جاءہم منذر کہ آ گئے ان میں سے ہی ایک منہم ان میں سے منذر آگاہ کرنے والے انہوں نے کہا ہم میں سے ایک آدمی جو کل تک ہمارے ساتھ تھے کھاتے تھے پیتے تھے بازار جاتے تھے بیاہ شادی کرتے تھے وہ نبی بن جائیں اور ہم کو آگاہ کرنے لگیں یہ کیسے ہو سکتا ہے نبی تو کوئی فرشتہ ہونا چاہیے وقال الکافرون اور کہا کافروں نے ھذا ساحر کذاب یہ جادوگر ہے کذاب بہت جھوٹا ہے یاد رکھیں حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے کافر الصادق الامین کہتے تھے بہت زیادہ سچے بہت زیادہ امانت دار تو پھر آپ کو کذاب کذاب کے معنی بہت جھوٹا یہ کیوں کہنے لگے دین کے سوا اور کسی معاملے میں کسی وقت میں کسی کافر نے آپ کو کبھی جھوٹا نہیں کہا دین کا ہی ایک معاملہ ہے جس میں آپ کو جھوٹا کہا اور قرآن پاک نے اس کا جواب دیا سورہ انعام میں وَلَقَدْ نَعْلَمُ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم خوب جانتے ہیں آپ دکھی ہوتے ہیں لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ آپ کو غم میں ڈالتی ہیں ان کی وہ باتیں جو وہ کہتے ہیں مگر آپ برداشت کریں کیوں فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ اس لیے کہ وہ آپ کو جھوٹا نہیں کہتے ہیں آپ کو تو آج تک سچا کہتے رہے وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کے منکر ہیں اور بس اس راز کو سمجھ لیں اب قیامت تک کوئی یوں امامت کرے یوں قوم کا لیڈر بن جائے کہ اللہ کی آیتوں کو پسے پشت ڈال دے اور لوگ جیسا کہیں وہ کہ ہاں جی بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک تو لوگ ایسے آدمی کو کہیں گے بہت اچھا آدمی ہے بہت سچا ہے بڑا امانت دار ہے لیکن جب وہ قرآن کی باتیں بیان کرے گا اور لوگوں کی گمراہی کو واضح کرے گا یہ کام قرآن کے خلاف ہے بس وہیں سے اس کے لوگ مخالف ہو جائیں گے اور وہ اس کے مخالف نہیں اصل میں کس کے مخالف ہیں وہ قرآن کے مخالف ہیں دیکھیے کیوں جھوٹا کہہ رہے ہیں قرآن جواب دے رہا ہے اجعل الالہۃ الہا واحدا کیا اس نے بنا لیا بہت سارے خداؤں کو ایک ہی خدا کتنے خدا تو ہم نے بنائے ہوئے تھے 360 خانہ کعبہ اور اس کے ارد گرد اور اصاف اور نائلہ صفا اور مروہ پر اور اس کے علاوہ پانچ بڑے اجعل الالہۃ الہا واحدا کیا اس نے سارے خداؤں کو ایک ہی بنا لیا انہذا لشیء عجاب یہ تو بڑی عجیب بات ہے عجاب بہت مبالغہ حیرت ناک بات ہے جی بالکل ہی ایک خدا کہتا ہے اور کوئی ہے ہی نہیں لا پہلے اور الا اللہ بعد میں دیکھیے دین کا یہ مزاج سمجھیں پہلے کہنا ہے کوئی نہیں اس کے بعد کہنا ہے الا اللہ اللہ ہے اور اگر کہیں ہاں اور بھی ہیں وہ بھی ہے وہ تو مکہ کے کافر بھی کہہ رہے تھے پھر کون سا کمال ہے وانطلق الملأ منهم اوہو جب یہ بات انہوں نے دیکھی وانطلقوا اور چل پڑے الملأ سردار منهم ان میں سے ایک دوسرے سے مشورہ کرنے لگے اور ایک دوسرے کو للکا وہ بلانے لگے انمشو چلو واصبروا اور ڈٹ جاؤ علی آلہتکم اپنے خداؤں پر ان ھذا لشیء یراد یہ ایسی بات ہے جس میں کچھ ارادہ کیا گیا ہے مطلب
जिसको हम कहते हैं उर्दू में दाल में काला है, यानी ये जो एक खुदा की रट लगा रखी है, इसके पीछे कोई इरादा मालूम होता है इनका। और भी इसके तफसीरें की गई, मगर ये सबसे अच्छी तफसीर है। इसका इरादा किया गया है, इरादा किया गया है मतलब ये बाकायदा कोई मंसूबा है कि एक ही खुदा को माना जाए और फिर हमारे सारे खुदाओं की खुदाई बाहर में जाए, कोई एक भी ना बचे। मास्मियाना भी हादा फिल मिल्लत आखिरा, नहीं सुना हमने बिहादा इसके बारे में फिल मिल्लत आखिरा, पिछले मजहबों में भी और दूसरे मजहबों में भी, दोनों तर्जमा। दूसरे मजहबों से मतलब आम मुफस्सिरीन यही तफसीर करते हैं कि ना यहूदियों के यहाँ इस तरह का कंसेप्ट है कि बस एक ही खुदा, उनके यहाँ भी तो उलमा की पूजा होती है, उनके यहाँ भी तो उज़ैर अलैहिस्सलाम की पूजा होती है, बुजुर्गों की पूजा होती है, दसवें पारे सूरह तौबा में मौजूद है। और दूसरों की पूजा कैसे करते थे वो हजरत हातिम ताई के बेटे आदि इब्ने हातिम से पूछो। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, जाकर अर्ज किया कि हम तो अपने मौलवियों को और बुजुर्गों को पूजते नहीं हैं, कुरान ने कैसे कहा कि ये अरबाबा उनको रब मानते हैं। आपने फरमाया कि जो तुम्हारे बुजुर्ग और तुम्हारे मौलवी तुम्हें जो बात कहते हैं, जिसको हलाल कहते हैं जिसको हराम कहते हैं, वो तुम मानते हो कि नहीं मानते हो? कहा ये तो मानते हैं। कहा यही तो मतलब है रब मानने का, ये थोड़ा है कि हर एक की मूर्ति बनाकर पूजा करने को शिर्क कहते हैं। और ईसाइयों में भी हमने ये बात नहीं सुनी, उनके यहाँ भी तीन खुदा हैं। ये अजीब सोच है जी, एक ही खुदा और कोई है ही नहीं। और इमाम बुखारी ने यहाँ एक बात कही कि नहीं, मक्का वालों के सामने ईसाई और यहूदी नहीं थे। वो कहना चाहते हैं कि हमने हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दीन में भी एक खुदा की बात नहीं सुनी, ये झूठ बोल रहे थे। हालांकि हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम तो एक ही खुदा की दावत देते थे। इन हाजा इल्लख्तिलाक, नहीं है ये मगर घड़ी हुई बात है। अउनजिल अलैहि ज़िक्रु मिन बैनिना, और कहने लगे चलो मान लेते हैं कि ये कोई ठीक बात लेकर आए, लेकिन हम में से किसी और के ऊपर वही नहीं नाजिल हुई, बस यही एक बच गए जिनके ऊपर वही नाजिल हुई। अउनजिल अलैहि ज़िक्र, क्या नाजिल किया गया है अलैहि इसी के ऊपर, अज़्ज़िक्रा ज़िक्र को नसीहत को, मिन बैनिना हम सब के बीच में। और वो आगे आ रहा है कि वो कहते थे कि किसी बड़े आदमी को क्यों नहीं कुरान दिया गया, और बड़े आदमी उससे उनकी क्या मुराद थी, मक्का का वलीद और ताइफ का एक ताइफ का उरवा बिन मसूद अस्सकफी, उसकी तरफ इशारा था। इन बड़ों में से किसी को क्यों नहीं दीन ये कुरान मिला, बल हुम फी शक मिन ज़िक्री, अल्लाह ने फरमाया ये जवाब नहीं, असल मसला ये है बल हुम, बल्कि वो फी शक्किन, शक में है मिन ज़िक्री, मेरे याद की तरफ से। अगर उनको मुझे याद करना होता तो फिर किसी पर भी कुरान आए, किसी पर भी नाजिल हो, मैं ये बात नहीं मानूंगा। क्यों? कहने लगे जी फलाना मौलवी बयान कर रहा है इसलिए नहीं मानूंगा। ये कोई बात है? हुकूमत का कोई अहलकार एक कानून सुनाए, कहे कि मैं नहीं मानता हूँ इसलिए कि ये बड़ा काला करौंटा आदमी है, ये कोई बात है? बल लम्मा यज़ुकु अज़ाब, और ये बातें आदमी को क्यों सूझती हैं? फरमाया इसलिए सूझती हैं अभी इन्होंने मेरे अज़ाब का मज़ा नहीं चखा है। हम इंदहुम खज़ाइनु रहमति रब्बिकल अज़ीज़िल वहाब, ये कहते हैं इनको क्यों कुरान मिला, तो क्या ये तेरे रब की रहमत के मालिक बने हुए, जिसको चाहेंगे उसको नबी बनाएंगे, जिसको चाहेंगे उसको रसूल बनाएंगे, जिसको चाहेंगे उसको कुरान देंगे। हम इंदहुम खज़ाइनु रहमति रब्बिक, क्या तेरी रब की रहमत के खजाने हैं उनके पास? अल अज़ीज़, वो रब जो गालिब है, अल वहाब, जो बहुत देने वाला है, इनके पास कुछ नहीं। अम लहुम मुल्कु समावाति वल अर्द, या इनके लिए आसमानों की और जमीन की बादशाही है? तो बादशाह जैसे फैसला करता है इस तरह ये फैसला करते हैं, फलाने को नबी बना दो फलाने को मत बनाओ। वमा बैनहुमा, और इसके बीच की चीजों के ये बादशाह हैं? फलयर्तकु फिल असबाब, अगर ये इसके मालिक हैं तो इनको जानना चाहिए, कभी मुआयना करने के लिए आसमान पर जाएं, कभी सातवें आसमान पर चले गए, कभी चौथे पर गए, चक्कर शक्कर मार कर आए, कैसा निजाम चल रहा है? फलयर्तकु, तो चाहिए कि चढ़ जाएं ये फिल असबाब, सबबों में मुराद यहाँ पर आसमान। क्यों आसमान को सबब क्यों कहा गया? रास्ता, सबब रास्ते को भी कहते हैं, इसलिए कि ये फरिश्तों की गुजरगाहें। जुंदुम मा हुनालिका, आहा क्या अंदाज है कुरान का, जुंदुम मा क्या फिद्दी, क्या फिद्दी का शोरबा, जुंदुम मा एक छोटी सी लश्करी है,
हुनालिक महजूम, यही शिकस्त खा जाएंगे। है इनकी क्या हैसियत, ये आसमान के बादशाह बने फिर रहे, जमीन के बादशाह जुंदुम मा, लश्कर है एक छोटा सा मा। ये तकलील को और ज्यादा कलील करता है, हुनालिक महजूम, यही शिकस्त खा जाएगा। मिनल अहजाब, जिस तरह और बड़ी बड़ी पार्टियां थी, ये भी एक पार्टी है। कज़बत क़ब्लहुम क़ौम नूह, इनसे पहले बड़ी बड़ी पार्टियां थी, कौन कौन जिन्होंने झूठा कहा। कज़बत क़ब्लहुम, इनसे पहले झूठा कहा था क़ौम नूह, नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने, व आद और कौम आद ने, व फिरऔन और फिरऔन ने, ज़ुल औताद वो मेखों वाला फिरऔन, उसको मेखों वाला क्यों कहते थे, वो अपने मुखालिफों के जिस्मों में मेखें ठोक ठोक करके सजा देता था। ओ फिरऔन नहीं रहा तो तू बड़ा रहेगा अबू जेल। व समूद, और कौम समूद ने भी झूठा कहा। व कौम लूत, और लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने। व असहाबुल ऐका, और वो झुंड वालों ने, जंगल वालों ने, वन वालों ने, कौन थे वो, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम। उलाइकल अहज़ाब, ये हैं वो अहज़ाब पार्टियां जिनको ऊपर कहा था हुनालिक महज़ूम मिनल अहज़ाब, जिस तरह पिछली पार्टियों ने शिकस्त खाई, इसी तरह ये भी यही शिकस्त खाएंगे। उलाइक अल अहज़ाब, ये थी पार्टियां, इन सब ने क्या काम किए, इन कुल्लुन, नहीं थे ये सारे के सारे, इल्ला कज़्ज़बर रुसुल, मगर इन्होंने रसूलों को झूठा कहा। फहक्का इकाबी, तो साबित हो गई मेरी सजा। देखो जरा तारीख पलट कर देखो, कौम आद का क्या बना, कौम समूद का क्या बना, कौम शुएब का क्या बना, नूह अलैहिस्सलाम की कौम का क्या बना, लूत अलैहिस्सलाम की कौम का क्या बना। वमा यंजुरुहा उलाए इल्ला सैहतुम वाहिदा मा लहा मिन फवाक, उनमें से किसी के ऊपर बिजलियां गिरी, और किसी के ऊपर पत्थर बरसाने वाली हवा, और किसी को एक चीख ने काम उनका तमाम किया, इनको किसकी जरूरत है, मैं ये तो है ही नहीं किसी खाते के, इनमें ताकत ही क्या है। वमा यंजुरुहा उलाए, नहीं इंतजार करते हैं ये सारे के सारे, इल्ला सैहतुम वाहिदा, मगर एक ही चीख, एक ही चिंगाड़ का इंतजार करते हैं। मालहा मिन फवाक, जिस चिंगाड़ के लिए देरी नहीं है, मिन फवाक, फवाक के बराबर भी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तो यहां तर्जमा करते हैं कि जब वो चीख आएगी तो उससे फिर किसी को इफाका नहीं होगा। कहते हैं ना कैंसर का मरीज है, क्या हुआ, का थोड़ा इफाका है। इमाम बुखारी फरमाते हैं लफ्ज उसी से निकला है, जरा सा इफाका भी नहीं होगा। दूसरे तमाम ने तर्जमा किया, फवाक कहते हैं ऊंटनी या किसी भी चीज के दूध दोहने को, तो एक धार निकाल करके जो दूसरी धार निकालते हैं, तो दोनों के बीच में कितना वक्त होता है, इन दो धारों के बीच में जो वक्त होता है, इसको फवाक कहते हैं। हदीस में भी ये लफ्ज आया है, मन कातल फी सबीलिल्लाह फवाक नाकतिन वजबत लहुल जन्ना, हदीस में है लफ्ज ये। तो इन एक चीख है जिसके बाद इनको इतना मौका नहीं मिलेगा जितना दो धारों के बीच का वक्त होता है, सब शाम, सबकी शाम हो चुकी होगी, इसके बावजूद ये नाफरमान। वकालू रब्बना, और कहते हैं ओ हमारे रब, रब तो मानते थे वो, ऐ हमारे रब, अज्जिल लना, तू जल्दी दे दे लना, हमारे लिए, किस्ता ना, हमारे खाते का, जो आखरत का हमारे खाते का अजाब है, जितना हमको वहां मिलना है वो हम यही दे दे जल्दी जल्दी, قبل يوم الحساب, हिसाब के दिन से पहले। इनकी ये इतनी सख्त बातें, इतनी जाहिलाना बातें, ऐ मेरे हबीब इसके ऊपर आप सब्र करें। और याद कीजिए कि आगे तीन वाकयात हैं जिनमें यही तलकीन की जा रही है कि जिस तरह इन नबियों ने सब्र किया, आप भी इसी तरह सब्र करें। उसमें कुछ मकाम आए हैं जिन मकामात से कुछ आदमी को, यानी उन किस्सों में ठोकरें भी लगी हैं, लेकिन बचने का यही तरीका है कि हम कहें कि बात शुरू कहां से हुई, आप सब्र कीजिए जिस तरह इन्होंने सब्र किया। आगे जिक्र आ रहा है, इसबिर, बर्दाश्त कर जाएं, अलम डट जाएं, अलामा यकूलून, उन बातों पर जो वो कहते हैं। वज़कुर अब्दना दाऊद ज़ल ऐद, और आप याद कीजिए मेरे बंदे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को, ज़ल ऐद जो ताकत वाले थे, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने तर्जमा किया ज़ल ऐद, ज़ल कुव्वा, ताकत वाले थे, मगर उसके बावजूद उन्होंने इंतकाम नहीं लिया और उन्होंने सजा नहीं दी और उन्होंने बर्दाश्त किया। आगे एक वाक्या आ रहा है, इन्नहु अवाब, क्यों बर्दाश्त किया, बेशक वो थे रुजू करने वाले, मुतवज्जे अल्लाह की तरफ रहते थे।
इन्ना सखरनल जिबाल। अब दो बातें, एक बात यह कि वो ताकत वाले थे उसको बताएगा कुरान, दूसरी बात यह कि उन्होंने सब्र कैसे किया इसको बताएगा। इसके लिए दो बातें सुनो, पहले ताकत वाले थे, कितनी ताकत थी, इन्ना सखरनल जिबाल, हमने पहाड़ों को मातहत कर दिया था, माहू उनके साथ मुसखर कर दिया था उनके लिए, युसब्बिहना पहाड़ तस्बीह करते थे, बिल अशी वल इशराक शाम को भी और सुबह को भी, जब भी वो जबूर पढ़ते थे तो पहाड़ भी उनके साथ पढ़ने लग जाते थे। यहाँ भी कुछ लोगों ने ठोकर खाई है, मगर समझो कि वो दांत ही टूट गए बेचारों के। वो कहते हैं जी पहाड़ तस्बीह करते थे, मतलब ये है कि जैसे हम पहाड़ के पास कहेंगे अल्लाह तो थोड़ी देर के बाद पहाड़ की तरफ से जवाब आता है अल्लाह, इसको कहते हैं माकूस आवाज, पलटी हुई आवाज, सदाए बाज गश्त फारसी में कहते हैं पलटी हुई आवाज। तो इसी तरह वो तौरात पढ़ते थे तो आवाज पलट कर आती थी, बड़ी बेवकूफी की बात थी। अगर ये मुराद है तो पहाड़ के पास खड़े होकर कुछ भी कहो, किसी को गाली दो तब भी पहाड़ थोड़ी देर में क्या करेगा, वैसे ही जवाब दे देगा। तो फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का क्या कमाल था? नहीं, असल में ये बात वो समझे नहीं, ये उनके बस की बात नहीं थी, क्योंकि इसका ताल्लुक दिल और दिमाग से नहीं रूह से था। ये तो अल्लाह की शान है, आज भी सदाए बद्र पैदा कर फिरिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार। अब भी आज भी किसी को लहने दाऊदी नसीब हो जाए तो पहाड़ उसके साथ तस्बीह करेंगे इंशाअल्लाह। पहाड़ तस्बीह ही करते थे। वत्तैर, और परिंदों को भी हमने मुसख़र किया था, महशूरतन इस हाल में कि वो जमा किए हुए थे, कुल्लुल्लाहु अव्वाब, ये सारे के सारे अल्लाह ही की तरफ रुजू करने वाले थे। वशददना मुल्कहु, और सुनो हमने उनके मुल्क को बड़ा मजबूत किया, वातैनाहुल हिकमा, और हमने उनको दानिशमंदी अता फरमाई, वफसलल खिताब, और दो टोक बात करने की ताकत। दो आदमी आए हैं तो फिर आपके पास मुकदमा हो तो सन 51 से लेकर के 2015 तक मुकदमा चला हमारी एक अदालत में कि भाई जालिम कौन है, मजलूम कौन है, जगह किसकी है। तो 2015 में ये फैसला हुआ कि आधी जगह उनको दे दो मंदिर वालों को, आधी जगह मस्जिद वालों को दे दो, और थोड़ी सी लोगों को कुश्ती के लिए दे दो। ये फैसला हुआ, इसको जजमेंट कहते हैं, ये कोई फैसला है? फसलल खिताब, दो टोक कहो भाई वो जालिम है वो मजलूम है, ये जगह किसकी है, कौन इसका हकदार है। कहते हैं कि कुछ कुश्ती के लिए दे दो, असल वही फैसला है कि ये हमारा फैसला है कुश्ती करने के लिए, ताकि दोनों के झगड़े जारी रहें, कोई दो टोक बात को, जालिम कौन है मजलूम कौन है। ये नबियों को अल्लाह ने शान अता फरमाई, हजरत दाऊद को फसल अल खिताब, दो टोक बात, ये जालिम है ये मजलूम है। वहल्लता का नबा उल खस्म, अब आगे एक किस्सा आ रहा है, उसको हमने तीन एतवार से देखना है। एक ये कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हिकमत दी, दूसरे ये कि उनको दो टोक बात करने की ताकत दी, और तीसरी बात ये कि वो भूल गए। इसबिर, हम उसमें क्या देखेंगे कि वो कैसे हैं, सब्र करने वाले, बर्दाश्त करने वाले। वहल्लता का नबा उल खस्म, और क्या आपके पास आई वो झगड़ा करने वालों की बात, दो झगड़ा करने वाले आए। इज तसव्वरुल मिहराब, याद करो जब दीवार क्रॉस करके वो पहुंच गए इबादत खाने में, मेहराब अंदर इबादत का कमरा। असल में मेहराब पीछे भी गुजरा था, मेहराब के लफ्जी माना जंग करने का की जगह, जंग करने का आला। तो फिर वो क्या होता था, वो जैसे आज कोठियों में भी बाहर एक मोर्चा सा निकालते हैं ना, वहां सिक्योरिटी मैन बैठा रहता है। तो फिर कमरों में से छोटा सा कमरा लोग निकालने लगे तन्हाई में बैठकर अल्लाह की इबादत करने के लिए, तो उस कमरे को भी क्या बोलने लग गए, मेहराब। और ये हमारा मेहराब भी चूंकि बड़े हाल में से एक अंदर छोटी कमरी निकलती है, तो इसलिए इसका नाम भी क्या पड़ गया, मेहराब। यहाँ मेहराब से मुराद वही उनका खास इबादत का कमरा, उसमें घुस के दो आदमी रात के वक्त में, और दीवार क्रॉस करके आगे, बाहर सिक्योरिटी वाले वैसे ही खड़े रहे। इज दखलू अला दाऊद, याद करो जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास वो पहुंचे, फफज़िअ मिन्हुम, तो हजरत दाऊद उनसे घबरा गए, क़ालू ला तखफ, उन्होंने कहा हजरत डरने की जरूरत नहीं, डरने की तो बात है, रात का वक्त है और दीवार फलंग करके सारे ये दो आदमी अंदर आ गए, सिक्योरिटी वाले बाहर, कौन लोग हैं, कहाँ से आए, जमीन से फट के निकले, आसमान से गिरे। फरमाया डरे ना, खस्मान बगा बाज़ुना अला बाज़,
ہم خصمانی مقدمے کے دو فریق ہیں, بعضنا علی بعض بغا بعضنا, ہم میں سے بعض نے بعض پر زیادتی کی ہے, فحکم بیننا بالحق, تو آپ ہمارے درمیان فیصلہ کر دیجئے انصاف کے ساتھ, ولا تشتت وحدینا, اور آپ ولا تشتت, اور آپ طرفداری نہ کیجئے ہم میں سے کسی ایک کی, زیادتی نہ کیجئے, وحدینا الی سواء الصراط, اور آپ سیدھا راستہ دکھائیے ہم کو. کیا مقدمہ ہے؟ اب دیکھیے, ایک تو رات کے وقت میں آئے, دیوار پھلنگ کر کے آئے ہیں اچانک, بادشاہ وقت کے پاس دیوار پھلنگ کے آئے, پوری سیکورٹی بات, ذرا تصور کریں اگر آج کسی کی کوٹھی میں کوئی گھس جائے تو کیا ہوگا, بولی ہارٹ اٹیک ہوگا, مر جائے گا, اور کیا ہوگا, اور تو یوں ہی بےچارے رات کو نیند نہیں آتی, پتہ نہیں کہاں سے آ رہا ہوگا, کہاں سے آ رہا ہوگا, ساری سیکورٹی باہر بیٹھی. تو جب کوئی ایسے گھس جائے, اچھا گھسنے والا آتے ہی بیٹھتے ہی کہتے ہیں جناب فیصلہ کیجئے, اور دیکھو طرفداری ساتھ ساتھ فیصلہ کرنا, اور دیکھو طرفداری نہ کرنا کسی کی. تو ایسے وقت میں آج کے کسی آدمی کے پاس آئے, کتنے نیک آدمی کے پاس بھی آئے گا, وہ فوراً کیا کہے گا, یہ پہلے سے تم کیا سے کہہ رہے ہو کہ صاف صاف فیصلہ کرو, طرفداری نہ کرو, حق بات بتاؤ, کیا میں نے کبھی اس کے خلاف کیا ہے, کیسے تمہیں ضرورت ہوئی, پہلے سے الزام لگا رہے ہو کورٹ کے اوپر, ہم زیادتی کرتے ہیں کیا, یا انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوتا ہے, تمہیں یہ کہنے کی کس نے اجازت دی. لیکن ایسا کچھ ہے کیوں, اس بل صبر کرو, دیکھو حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس طاقت ہے, ذل عیب, مگر ان کو کوئی سزا کچھ نہیں دیتے. مقدمہ کیا بے وقوفانہ مقدمہ ہے, یہ تو سب سمجھتے ہیں, مگر اس کے باوجود یہ مقدمہ لے کر آئے, اور عدالت کا وقت نہیں ہے, رات کے وقت میں آ رہے ہیں. وہ کہہ سکتے تھے باہر کیوں نہیں آئے, جب عدالت کا وقت تھا تب کیوں نہیں آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی بغیر وقت کے ایک بندہ آیا تھا, اس کو کوڑے مار دیا تھا, یاد ہے, لیکن اس کے بعد اس کو بلایا اور کہا یہ کوڑا مجھے مار, میں نے غلطی کی ہے, حالانکہ بات صحیح تھی, کوڑا کیوں مارا, فرمایا دن بھر بیٹھا رہا, انتظار کرتا رہا, آپ نے مقدمہ نہیں پیش کیا, اب یہ میں نے اپنے بچوں کے لیے گھر والوں کے لیے ٹائم فارغ کر کے رکھا, اور آپ آگے مقدمہ پیش کرنے کے لیے, یہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. انا ہذا اخی, فرمایا یہ میرا بھائی ہے, لہو تسعون وتسعون ناجا, اس کی 199 دمبیاں ہیں, 99 بکریاں ہیں, ولی بھیڑے, ولی ناجا تم واحدہ, اور میری ایک دمبی ہے, فقال اکفلنی ہا, تو یہ 99 والا مجھے کہہ رہا ہے کہ یہ ایک بھی میرے حوالے کر دے, وعزنی فی الخطاب, اور غالب آ گیا ہے یہ مجھ پر بات کرنے میں, غالب آ گیا کیسے, یعنی ایسا باتونی ہے, ایسی باتیں کرتا ہے کہ مجھے دبا لیتا ہے, کہتا ہے کہ تیری ایک بکری سے کیا فائدہ ہوگا, نہ تجھے اس سے دنیا بن رہی, نہ آخرت بن رہی, نہ اس سے تیرا خرچہ پورا ہو رہا, پورا دن اس کے پیچھے تو اپنا برباد کرتا ہے, کم سے کم مجھے دے, میری سینچری پوری ہو جائے تو میں کہہ سکوں بھائی 100 بھیڑیں میری پوری ہو گئیں, تو بات کرنے میں مجھ پر غالب بھی آ جاتا ہے, کیا جواب ہے اس کا, حالانکہ یہ کوئی پیش کرنے کا مقدمہ تھا, ہر بندہ سمجھ سکتا بھی یہ تو ظلم ہے سیدھا, یہ کوئی پوچھنے کی بات ہے, لیکن اس تمام کے باوجود حضرت داؤد علیہ السلام برداشت کرتے, کچھ آگے سے نہیں, سزا نہیں دیتے, ڈانٹتے نہیں, کیسے آئے اندر, سیکورٹی والے مر گئے تھے کیا, اگر آج ایسا ہو جائے پوری سیکورٹی ڈسمس, کیسے اندر آئے لوگ, آپ کہاں تھے, کس چیز کی طرح لے رہے ہو تم لوگ, قال لقد ظلمك بسؤال ناجتك الى نعاجي, پورے تحمل اور برداشت کے ساتھ بیٹھے ہیں, جواب دینے لگے, یقیناً ظلم کیا ہے تجھ پر, بسؤال ناجتك, اس نے تیری بکری کو مانگ کر, الى نعاجي, ہی اپنی وہ بکری یا دمبی, دمبی کے ساتھ ملانے کے لیے, اور فرمایا کہ یہ اسی نے نہیں تجھ پر ظلم کیا, اکثر جو لوگ مل جل کر کے رہتے ہیں, شریکے جس کو ہم کہتے ہیں, یہ ایک دوسرے پر ظلم کرتے رہتے ہیں, وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ, اور بے شک مل کر رہنے والے بہت سارے لوگ, لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ, ان میں سے بعض بعض پر ضرور زیادتی کرتے ہیں, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور جنہوں نے نیک عمل کیے, وَقَلِيلٌ مَّا هُمْ, لیکن وہ ایمان والے اور نیک عمل والے, قَلِيلٌ مَّا هُمْ, بہت تھوڑے. یہاں تک تو بات ہو گئی صرف اتنی کہ آپ حضرت داؤد علیہ السلام کے طریقہ کار کو دیکھو اور کیا کرو, بولو نا, صبر کرو. دیکھو یہ آیتیں پڑھاتے پڑھاتے زندگی گزر رہی ہے, ایک آدمی دوپہر کو آ گیا, اب دوپہر کو ہم لوگوں کو بچپن میں سے سونے کی عادت ہے, کھٹ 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 کھٹ, تو دروازہ میں نے سوچا چلا جائے گا, بہت گیا ہی نہیں, کھٹ کھٹ آتا ہی رہا, میں نے کھولا دروازہ, تو ماں جی یہ مسئلہ ہے, میں نے کہا یار
ये थोड़ा सा वक्त होता है आराम के लिए, तो आप इसी वक्त में आ गए। कहने लगे फिर मुफ्ती क्यों बना था? तो यार इसमें कहते मसला तो किसी वक्त भी पेश आ सकता है, ये कौन सी बात हुई? कभी भी मसला पेश आ सकता है। यानी एक आम आदमी, फटीचर आदमी, मस्जिद का लोटे फोड़, जिसकी कोई हैसियत ही नहीं, मेरे जैसा आदमी, उसको भी गुस्सा आता है कि मेरे आराम में तुम दखल दे रहे हो। लेकिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को जल्लाइद ताकत वाले हैं, मगर कोई गुस्सा नहीं आ रहा। इसबिर अला मा यकूलून, तू भी उसी तरह बर्दाश्त करता जा। लेकिन यहां कुरान पाक ने एक और बात भी कही, वज़न दाऊद अन्नमा फतन्नाहु, और यहां पर ख्याल किया हजरत दाऊद ने, अन्नमा फतन्नाहु, कि हमने उनको आजमाइश में डाला है, हमने उनको आजमाया। ये अचानक बंदे आए कोई मुकदमा भी पेश करने का नहीं, ये मुकदमा तो कोई लड़ाई का मुकदमा है ही नहीं जिसको किसी अदालत में पेश करना चाहिए। इसका मतलब कि ये अल्लाह ने हमारी क्या की है, आजमाइश की है, इम्तिहान लिया है। इम्तिहान किस बात का लिया है? एक बात तो ये कही गई और बाज रिवायतों में ये बात आई कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने घर को इबादत के लिए मखसूस किया था कि मेरा घर कभी भी इबादत से खाली ना हो, और अगर कोई इबादत के वक्त में इधर उधर देखता भी था तो उस पर भी नाराज होते कि ये तेरे इबादत करने का वक्त है और तू गप्पे हांग रहा है, और ये वक्त उन्हीं की इबादत का था। लेकिन इसमें ये दो बंदे आए और वो उन्हीं के साथ मसरूफ हो गए, तो चूंकि वो समझे कि मैंने इंशाअल्लाह नहीं कहा, अगरचे ये रिवायत में नहीं है, या ये है कि मुझे ऐसा ठान नहीं लेना चाहिए था, अल्लाह ही तौफीक दे, तो ये बात उनको ख्याल आई और उसके ऊपर वो सजदे में गिर पड़े। अल्लाह के सामने गया, खुदा तू जिसकी तौफीक दे वही काम होता है, तू ना तौफीक दे कुछ नहीं होता। ये उनकी शान के लायक बात ही हो सकती है। बाज़ हज़रात ने कहा कि नहीं, इसी के बीच में, हालांकि ये सब कुछ सीख किया, लेकिन इसी के बीच में उन्होंने देखा मुझसे एक लग्जिश हो गई है। क्या लग्जिश हो गई है? इसी मुकदमे में कि मैंने मुद्दई से बात तो सुनी जो कह रहा था मेरी एक बकरी है, और मुद्दा आला से मैंने कुछ भी नहीं पूछा कि भाई हैं तेरी 99 बकरियां और तू इससे मांग भी रहा है, नहीं मांग रहा है, वो चुप बैठा और मैंने इधर से फैसला कर दिया। और फैसला करने में भी लकद जलमा का, उसको जालिम कह दिया, इसको मजलूम कह दिया, ये मैंने फैसला करने में कुछ जल्दी कर दी। इसके ऊपर ज़न्न दाऊद अन्नमा फतन्नाहु, हजरत दाऊद ने गुमान किया हमने उनकी उनको आजमाइश में डाला। फस्तगफर रब्बहु, तो उन्होंने अपने रब से बख्शिश मांगी। व खर्रा किया, और वो गिर पड़े झुकते हुए। व अनाबा, और उन्होंने अल्लाह की तरफ रुजू किया। फगफरना लहू ज़ालिका, तो हमने, हालांकि ये कोई खता और कोई लग्जिश थी, लेकिन उनके मर्तबे के एतबार से लग्जिश उन्होंने शुमार की। फगफरना लहू ज़ालिका, तो हमने उनकी इस लग्जिश को माफ कर दिया। मैंने कहा था कि यहाँ कुछ लोगों ने ठोकरें भी खाई, तो क्या ठोकर खाई कि यहाँ एक किस्सा है यहूदियों के यहाँ, और बाद लोगों ने, जिसमें नौज़ बिल्ला यह है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक बंदे को कत्ल कर दिया था और उसकी बीवी से शादी करना चाहते थे, लेकिन अलियाज़ु बिल्ला, वो उनकी बात को हम कुरान की तफसीर में कैसे ला सकते हैं? बाद हजरात ने इस पर कहा कि अब्दुल्ला इब्ने मसऊद और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से भी ये रिवायत कुर्तुबी वगैरह ने नकल की है, लेकिन उन्होंने उसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल कहकर नहीं बयान किया है, ना उनकी सनद इतनी मजबूत है कि हम इसको कुरान की तफसीर में पेश कर सकें। फिर नबी के शान के लायक जो बात होगी हम तो वही कहेंगे ना, क्या ये उनकी शान के लायक है? अलियाज़ु बिल्लाह, नहीं, हम यही बात कहेंगे। और कुरान पाक में इस तरफ कतन जरा सा भी कोई इशारा नहीं है, और ये बात भी अच्छी तरह याद होनी चाहिए कि पक्की रिवायात से ये साबित है कि यहूदी लोग चूंकि हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से चिढ़ते थे, खार खाए हुए थे। क्यों? इसलिए कि वो नबी भी थे मगर बादशाह भी थे और हाकिम वक्त थे, सही फैसला फरमाते थे, इसलिए उन्होंने यहूदियों में से जालिमों को सजाएं दी थी, किसी को कोड़े लगवाए, किसी के हाथ कटवाए, और किसी को किसी जुर्म के ऊपर जिस पर कत्ल वाजिब था उसको कत्ल भी किया। तो इस तरह के जितने लोग थे उनके खानदान के लोग उनके दुश्मन बन गए थे, इस वजह से वो झूठी बातें उनकी तरफ घड़ते थे, और इतनी घड़ते थे कि हजरत सुलेमान अली सलाम को तो यहूदियों के यहाँ तयशुदा मसला था कि वो काफिर है। हाँ, बिल्कुल सही रिवायत मौजूद है, जब हुजूर मदीना तशरीफ लाए
तो यहूदी आपस में कहते थे, देखो जी ये नबी बनकर आया है, ये तो दाऊद के बेटे सुलेमान को भी मुसलमान कहता है, यानी उनको वो मुसलमान कहने के लिए भी तैयार। इसी के रद्द में कुरान ने कहा वमा कफर सुलेमान, हजरत सुलेमान ने कुफर नहीं किया, वरना नबी के लिए बात कही जा सकती है, जी फलाने नबी जी वो नबी कुफर नहीं किया करते थे। भाई तुम्हें ये सोच कैसे पैदा हुई नबी कुफर कर सकते, वो कहते थे उस पर कुरान ने कहा कि नबी ने कुफर नहीं किया। तो ये झूठी बातें वो घड़ते थे, वरना हकीकत में इस तरह का कोई वाकया हो सकता ही नहीं है। وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ, और बेशक उनके लिए عِنْدَنَا हमारे पास لَزُلْفَى बहुत قُرْبَت का मकाम था, وَحُسْنَ مَآبٍ और बेहतरीन ठिकाना था, बेहतरीन दर्जा और बेहतरीन मंजिल थी। या दाऊद इन्ना जअलनाका, हमने कहा या दाऊद अलैहिस्सलाम बेशक हमने आपको बनाया खलीफतन फिल अर्ब, जमीन में खलीफा, फहकुम बैनन नास, तो आप फैसला कीजिए लोगों के दरमियान बिल हक्की, इंसाफ के साथ, हक के साथ फैसला कीजिए, आपको बादशाह बनाया, आप लोगों के लिए नमूना बनिए, आप बादशाह नहीं खलीफा। वला तत्तबिउल हवा, और आप ख्वाहिश के पीछे न चलिए, फयुदिल्लक अन सबीलिल्लाह, वो नहीं चल रहे हैं, उनकी शान बहुत बुलंद है, लेकिन उनको कहकर के इंसानों को समझाया जा रहा है अगर आप ख्वाहिश पर चलेंगे तो ये चलना आपको अल्लाह के रास्ते से फिसला देगा। इन्नल्लज़ीना यदुल्लून अन सबीलिल्लाह, और अगर फिसल गए तो बेशक जो लोग अल्लाह के रास्ते से फिसल जाते हैं, लहुम अज़ाबुन शदीद, उनके लिए सख्त अज़ाब है, बिमा नसू यौमल हिसाब, उनके हिसाब के दिन को भूल जाने की वजह से, इस वजह से कि वो हिसाब के दिन को भूल गए। वमा खलकना समाअ वल अर्द वमा बैनहुमा बातिला, और ऐ दाऊद अलैहिस्सलाम आपको क्यों खलीफा बनाया गया, इसलिए कि यही इसीलिए तो कायनात बनी है, ये कायनात बेकार थोड़ी है, सारी कायनात इंसान की खिदमत में लगी हुई है, तो इंसान किस लिए है, इसीलिए है कि वो अल्लाह की बंदगी करके दिखाए, अल्लाह का बंदा बनकर दिखाए, और जब खलीफा बने तो इंसाफ करके दिखाए। वमा खलकना समाअ वल अर्द वमा बैनहुमा बातिला, और नहीं पैदा किया हमने आसमान को और जमीन को और इसके बीच की चीजों को बेकार। ज़ालिका ज़न्नुल्लज़ीना कफरू, ये गुमान है उन लोगों का जिन्होंने कुफ्र किया। फ़वैलुल लिल्लज़ीना कफरू, तो बर्बादी है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया, मिनन नार, जहन्नम की बर्बादी है। अम नजअलुल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, जहन्नम की बर्बादी क्यों, फरमाया इसलिए कि क़यामत का आना जरूरी है, अगर क़यामत नहीं आएगी तो क्या ईमान वाले और बेईमान सब बराबर हो जाएंगे, नेकोकार और गुनाहगार सब बराबर हो जाएंगे। हम नजअलुल्लज़ीना आमनू, क्या हम बना देंगे उन लोगों को जो ईमान लाए, वअमिलुस्सालिहात, और जिन्होंने नेक अमल किए, कल मुफ्सिदीन फिल अर्द, उन लोगों की तरह जो जमीन में फसाद मचाने वाले हैं। और जमीन में फसाद मचाना किसको कहते हैं, अल्लाह के कानून को छोड़ना और अपने बनाए हुए कानूनों पर अमल करना और अल्लाह के कानून को पसे पुश्त डालना। हम नजअलुल मुत्तकीना कल फुज्जार, और सोचो तो सही दुनिया के लोगों, क्या हम फरमा बरदारी करने वाले, अपने से डरने वाले मुत्तकियों को कर देंगे कल फुज्जार, गुनहगारों की तरह, कि सारे जन्नत में चले गए या सारे जहन्नम में चले गए, दुनिया में तो फैसला हुआ नहीं और मर कर भी कोई फैसला ना हो। किताबुन अनज़लनाहु इलैका, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का ये किस्सा सुना करके कुरान पाक सीधा मुखातब हो गया रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, ऐ रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताबुन अनज़लनाहु इलैका, ये एक किताब है, हमने इसको उतारा है आपकी तरफ, मुबारकुन, बरकत वाली है, लियतदब्बरू, किस लिए उतरी है, ताकि लोग इस गौर व फिक्र करें आयात ही, इसकी आयतों के बारे में, वलियतज़क्कर उलुल अलबाब, और अक्ल व होश वाले नसीहत हासिल करें, अक्ल व होश वाले बात को समझें। और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा भी इसीलिए पेश किया गया कि इसको नमूना बनाए। वहबना लि दाऊद सुलेमान, हजरत दाऊद इतना सब्र करने वाले, इतना बर्दाश्त करने वाले, इतने अल्लाह के फरमा बरदार थे, फरमाया उसकी बात अगर देखनी हो तो उनके बेटे को देखो, बेटा कितना फरमा बरदार था, क्योंकि बेटा उसके अखलाक, उसके किरदार और उसकी तरबियत वो बताती है कि वालिद कैसे होंगे। अल्लाहु अकबर। वहबना लि दाऊद सुलेमान, और हमने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान अता किए। मैं सूरह नमल में बता चुका, हजरत दाऊद के तो 18 बेटे थे,
लेकिन हजरत सुलेमान क्यों कहा गया? इसलिए कि उनके इल्म और उनके दीन के वारिस अगर बने तो कौन बने? हजरत सुलेमान। इसलिए कहा बस समझो वही अता हुए, बाकी तो ऐसे ही बैठे थे। नियम अलाबदू, ओ कितना अच्छा बंदा था, हुआ छुपा हुआ मखसूस बिल मदा इन्नहु अव्वाब। ये इनका भी कमाल क्या था, वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहने वाले थे, हमा वक्त अल्लाह की तरफ तवज्जो। इज़ उरिद अलैहि बिल आशी साफिनातुल जियाद, याद करो जब पेश किए गए उनके सामने बिल आशी शाम के वक्त में असाफिनातुल जियाद, असाफिनातु वो घोड़े जो सिखाए हुए थे, और साफिनात खास तौर से वो ट्रेनिंग करके घोड़ा जो तैयार हो गया हो, जो ऐसा हो कि जैसा उसके ऊपर सवार बैठे तो वो क्या करें, तीन टांगों पर खड़ा हो और चौथी टांग को उठा कर रखे। ये क्या है? अलामत है, ये सावधान तैयार टांग उठा के है, हुक्म दीजिए हुजूर दौड़ पड़ूंगा अभी, एक टांग उठा करके तीन पर खड़ा रहे। अल जियाद बड़े उम्दा किस्म के घोड़े उनके सामने पेश किए गए। فقال اني احببت حب الخير, घोड़ों को देखा फरमाया इनसे कोई मोहब्बत नहीं, असल में मोहब्बत अल्लाह से है, इस वजह से मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ। فقال اني احببت, कहा बेशक मैंने मोहब्बत की حب الخير माल से मोहब्बत की, عن ذكر ربي, عن تعليل کے معنی میں لذكر ربي, بڑے بڑے مفسرین نے ترجمہ کیا عن معنی میں یہاں پر لی کے ہے, मैंने इनसे जो मोहब्बत की है वो अपने रब की याद की वजह से की है, घोड़ों से मुझे कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन चूंकि ये अल्लाह के रास्ते में काम आते हैं, हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत तक घोड़े की पेशानी के साथ खैर को बांध दिया गया है, यानी ये अल्लाह के रास्ते में काम आता रहेगा। और फरमाया जो इसको सिर्फ अल्लाह के रास्ते के लिए पालता है तो कयामत के दिन जब उसके आमाल नामे तुलेंगे तो उसके साथ घोड़ा भी तुलेगा, और हैरत ये है कि उसकी लीद भी और उसका पेशाब भी तुल जाएगा साथ में। अल्लाहु अकबर, क्या मकाम और मर्तबा है अल्लाह की याद के लिए घोड़े का। तो उनके सामने घोड़ों की वो ट्रेनिंग कराई गई तो उनको दौड़ाया गया, हत्ता तवारत बिल हिजाब, यहाँ तक कि वो घोड़े चले गए पर्दे में, तो बड़ी मोहब्बत हुई कि अल्लाह की याद के लिए हमने घोड़े तैयार किए। रुद्दूहा अलैया, फरमाया इनको वापस लाओ मेरे सामने। فتفق بالمسح بالسوق والاناق, तो शुरू किया मसहन छूना, بالسوق पिंडलियों को, والاناق और उनकी गर्दनों को। ये आदमी पिंडली और गर्दन को क्यों हाथ लगाता है? घोड़े सवारों से पूछो, घोड़े को जब भी तरासा देना हो ना, शाबाशी देनी हो तो क्या करते हैं, उसकी गर्दन पर हाथ फेरते हैं, उसकी पिंडली पर हाथ फेरते हैं, और वो और चौड़ा हो जाता है, गोया वो कबूल करता है, जनाब खुश आमदीद, आपने मुझे मुबारकबादी दी। बिल्कुल सिखाए हुए घोड़े का यही तरीका होता है। मुझे घोड़े की सवारी की कोई बहुत अच्छी मश्क नहीं है, लेकिन थोड़ी कर लेता हूँ। एक मरतबा हमारे दोस्त इंतकाल फरमा गए, कारी बदरुद्दीन और मैं, हम दोनों एक जगह जा रहे थे, घोड़े के सफर था, तकरीबन कोई दो तीन घंटे मुसलसल घोड़े पर चलना था। वो दूसरे साथी जो घोड़े वाले हमारे साथ हमको लेने आए थे, वो थोड़ा शरारत सी करने लगे, शरारत क्या कि घोड़े को दौड़ाने लगे। अब वो रास्ता वैसे ही, तो मैंने देखा अगर पीछे रह गया तो मौलवी बदनाम हो, मैंने आंख बंद कर ली, क्योंकि घोड़े वाले ने मुझे बताया था कि इस पूरे इलाके में मेरा माहिर घोड़ा है सबसे, और चनाब के किनारे किनारे दौड़ रहा था, मड़वा जा रहे थे हम, बाद जगह तो वो खाली लकड़ी का फट्टा डाला हुआ, नीचे चनाब बह रहा है, ऊपर से घोड़े ने दौड़ना, मगर क्या दौड़ता जा रहा था, कहीं जरा उसका पैर नहीं फिसलता था। अच्छा, घोड़े की एक अजीब आदत है, उसको सड़क में इधर लाओ इधर नहीं आएगा, वो किनारे पर जाता है उधर। तो मैंने शुरू में बड़ी खींचने की कोशिश की, तो फिर जिनका था उन्होंने बताया इसको अपने हाल पर आप छोड़ो, ये देखो फिर कहाँ जाता है, इसको आदत है ये किनारे पर चलेगा मगर फिसलेगा नहीं, बाहर नहीं जाएगा कभी भी। हत्ता तवारत बिल हिजाब, यहाँ तक कि वो पर्दे में चले गए। रुद्दूहा अलैया, वापस लाओ इसको। फतफिका में हम बिस्सूक वल आनाक, तो छूना शुरू किया उसकी पिंडलियों को और गर्दनों को। ये इसकी एक तफसीर हुई, लेकिन इसकी एक दूसरी तफसीर भी है, और वो भी मुमकिन है, और उसका मर्तबा इससे भी ज्यादा बुलंद हो जाएगा, मगर उसके लिए चूंकि एक मरफू रिवायत है और हसन के दर्जे की है, इब्ने कसीर जैसों ने कहा कि हसन से कम दर्जे की रिवायत नहीं है ये,
तो इसलिए उस रिवायत के मुताबिक भी हम तफसीर कर सकते हैं। वो क्या है कि घोड़े दौड़ने लगे, हजरत सुलेमान अलैहि सलाम घोड़ों के देखने में मसरूफ हुए, इस देखते देखते तवारत बिल हिजाब सूरज पर्दे में चला गया, और जो वो असर के वक्त में कोई जिक्र करते थे या असर की नमाज पढ़ते थे वो नमाज उनकी कजा हो गई। बहुत दुख हुआ कि वो जो जिक्र करता था उसका वक्त निकल गया, मैं तो घोड़ों के देखने में मसरूफ हो गया। फिर तर्जमा करेंगे, अन जिक्री रब्बी इन्नी अहबबतु, मैंने मोहब्बत की, हुब्बल खैरी माल से मोहब्बत की, अन जिक्री रब्बी अपने रब की याद से गाफिल होकर, हत्ता तबारत बिल हिजाब यहाँ तक कि सूरज भी पर्दे में चला गया, रुद्दुहा अलैया इनको वापस लाओ मेरे पास, फतफिका मसहम बिस्सूक वल आनाक, अब तफीका के माना काटने शुरू किए, और ये तर्जमा इमाम बुखारी ने किया है। फतफिका मसहम बिस्सूक वल आनाक, तो उनकी पिंडलियों को और गर्दनों को काटना शुरू कर दिया अल्लाह के रास्ते में। क्यों काटा और उनकी पिंडलियों को, कि ये अल्लाह की याद से गफलत का सबब बने हैं, तो जो चीज गफलत का सबब बने उसको वो भी बाकी रखने के लायक नहीं है। अगर ये बात हो तो ये भी साबित है, खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अबू जहम रजी अल्लाह तआला एक सहाबी हैं, उन्होंने आपको एक चादर पेश की, उस पर कुछ धारियां बनी हुई थी, आप नमाज पढ़ने के लिए तशरीफ ले गए, वापस आए, हजरत आयशा सिद्दीका से फरमाया रजी अल्लाह अन्हा कि ये वापस दे दो अबू जहम को, ये चादर मुनासिब नहीं है। अर्ज किया क्यों, फरमाया नमाज पढ़ते हुए इसकी धारी पर मेरी नजर पड़ गई, करीब था कि ये मुझको फितने में डाल देती। देखिए किसको कहा जा रहा है फितना, कि जरा ख्याल चला जाता कि इसका ये जो उसकी धारी है खूबसूरत लग रही है, ये ख्याल जाना अल्लाह की तरफ से ख्याल को मोड़ देता। फरमाया इसको वापस ले, हमें नहीं जरूरत इसकी। और हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला उन्होंने तो कमाल किया ना, याद है ना, वो बाग में नमाज पढ़ रहे थे तो एक चिड़ी उनके घने बाग में फंस गई, तो वो चेंचे कर रही थी, उसकी वजह से ख्याल जरा चिड़ी की तरफ चला गया, सलाम फेरते ही फरमाया ये सारा बाग अल्लाह के रास्ते में खैरात, इसलिए कि इस बाग की वजह से चिड़ी फंसी और चिड़िया की वजह से मेरा ध्यान नमाज से हटा, लिहाजा सबको खैरात करता हूँ। ये भी ये तो बड़ी ऊंची मंजिल है। वलकद फतन्ना सुलेमान, और हमने हजरत सुलेमान अलैहि सलाम का भी इम्तिहान लिया, वालकैना आला कुर्सी ये है, और हमने उनकी कुर्सी पर डाला जसादन एक जिस्म को धड़ को, सुम्मा अनाब उस पर भी उन्होंने अल्लाह की तरफ रुजू किया। क्या आजमाइश हुई उनकी, इस पर भी लोगों ने कुछ किस्से नकल किए, वो मुनासिब नहीं है। बहुत सारे लोग असल में पहले से भी लगता है ऐसा रहा है कि जब तौरात और इंजील की और उस तरह की बाइबल की बातें करके कुरान को बयान करते हैं ना, तो लोग यार बड़ा माहिर बंदा मालूम होता है, इसको तो बाइबल भी याद है। और आज तो एक बड़े दुख की बात बताऊं, कितने लोग दावत दीन के काम करने के मुद्दई हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ मुद्दई हैं, नहीं कर रहे हैं, क्यों? हमने उनसे पूछा कि भाई कुरान पाक पढ़ा है, पता चला कुरान पढ़ा ही नहीं, क्या पढ़ा? उन्होंने बाइबल को याद किया, वेदास को याद किया, उपनिषद को याद किया, रामायण को याद किया, भगवत गीता को याद किया, वो पढ़ पढ़ के दावत दे रहे हैं, और ये पढ़ के दावत देनी है, वो तो वो पहले से पढ़ रहे हैं, वो आपने कौन सा कमाल किया? मैंने एक ऐसे दाई को भी देखा कि जिनकी पंडित जी से बहस हुई, पंडित जी इनसे ज्यादा अच्छा कुरान पढ़ रहे थे और ये उससे रामायण ज्यादा अच्छी पढ़ रहे थे। क्या अजीब बात है, इनको कुरान नहीं वैसा पढ़ा जा रहा था, पंडित जी बेहतरीन कुरान पढ़ते जा रहे थे, इन्हें कुरान ही नहीं आ रहा था। पहले कुरान पढ़ो। तो वो कुछ किस्से नकल किए गए हैं, जरूरत नहीं उन किस्सों के तरफ जाने की, जब हदीस में बेशक वो इतनी मजबूत रिवायत नहीं मगर रिवायत मौजूद है कि हजरत सुलेमान अलैहि सलाम ने, नहीं रिवायत मजबूत है, अलबत्ता वो इसकी तफसीर है या नहीं है इसमें बहस है। मैं कहता हूँ हो सकती है तफसीर। वो क्या, हजरत सुलेमान अलैहि सलाम ने कभी अपने लश्कर को कोई हुक्म दिया और वो पूरी तरह नहीं कर सके जैसे करना चाहिए था, उस पर उनको गुस्सा आया और उन्होंने फरमाया कि तुम अल्लाह के दीन का काम नहीं करते हो, अल्लाह मुझे औलाद देगा और मैं उसकी अपनी एक फौज बनाऊंगा, फिर मैं कमांडर बनूंगा और हम मिलकर के अल्लाह के दीन का काम करेंगे। लेकिन उस नीयत से अपनी बीवियों से मुलाकात की कि एक एक बेटा मिलेगा, एक एक कमांडर बनेगा, लेकिन इंशाअल्लाह कहना भूल गए थे, इसलिए किसी एक बीवी को भी बच्चा नहीं हुआ। एक को बच्चा पैदा हुआ, वो भी पोलियो का मारा हुआ, तो दाई ने ला करके उनके सामने कुर्सी पर डाला कि सर ये बच्चा है आपका,
ये तो पोलियो को मारा हुआ, ना टांगे काम कर रही ना बाजू काम कर रहे हैं। उनको फौरन एहसास हो गया कि मुझसे इंशा अल्लाह कहना छूट गया था, ये उसकी तरफ से इम्तिहान आ गया। सुम्मा अना قال رب اغفر لي, उन्होंने अर्ज किया मेरे रब اغفر لي, बख्शिश फरमा मेरे लिए, वहब ली और अता फरमा तुम मेरे लिए मुल्कन, ऐसी बादशाही لا ينبغي لأحد من بعدي, जो मुनासिब नहीं है मेरे बाद किसी के लिए। इस मौके पर इमाम बुखारी ने एक रिवायत नकल की, मैं बहुत सोचता रहा कि इस रिवायत का इस आयत की तफसीर से क्या ताल्लुक है, लेकिन मुझे लगता है इमाम बुखारी के जहन में शायद ये तफसीर हो कि बात कहां से चली थी, इस बिराला मा यकूलून, जो ये कह रहे हैं आप उस पर क्या करो, सब्र करो। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कितनी बड़ी बादशाही अता फरमाई कि उन्होंने दुआ की कि ऐसी बादशाही अता फरमा जो मेरे बाद किसी के लिए मुनासिब ही ना हो। इन्नका अंतल वहाब, इसलिए कि तू देने वाला और मैं मांगने वाला। फसखरना लहु रीह, तो हमने फिर बादशाही कैसी दी, फिर हवाओं पर बादशाही हमने मुसखर कर दिया उनके लिए, हवा को तजरी भी अमरी ही, अब हवा चलती थी उनके हुक्म से, रुखान नरमी से, हैसु असाब जहां वो जाना चाहते थे। वशयातीन, और शैतान भी उनके लिए मुसखर कर दिए। कुल्ला बन्नाइन, कौन से शैतान, जो उनके लिए मिस्त्री का काम करते थे, बन्ना मिस्त्री बनाने वाला। वगब्बास, और गोता लगाने का काम करते थे। वआखरीना, और कुछ दूसरे थे। मुकर्रनीना फिल असफाद, जो जंजीरों में जकड़े रहते थे। अब वो रिवायत क्या है, इसी मौके पर नकल की बुखारी ने, सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रिवायत है, आपने फरमाया कि रात में नमाज पढ़ रहा था, तफल्लता, मैं इसका माना ये भी हो सकता है थूकना, और इसके माना ये भी हो सकता है फूंके मारना, मेरी तरफ इफरीतुम मिनल जिन, एक बड़ा जो शैतान वो मेरी तरफ फूंके मार रहा था, तसरुफ कर रहा था ताकि मेरी तवज्जो उधर हो जाए, तो करीब था कि वो मुझसे नमाज को काट दे, मेरी नमाज को तुड़वाए। फअमकननी रब्बी, मेरे रब ने उस पर मुझे कुदरत दे दी, तो मैंने उसको जकड़ लिया, और मेरा दिल चाहता था कि मैं उसको किसी पिलर के साथ बांध दूं ताकि तुम सुबह देखो कि क्या हाल किया होता है इनका, लेकिन अचानक मुझे अपने भाई हजरत सुलेमान याद आ गए कि उनको अल्लाह ने कितनी बड़ी ताकत दी थी, मगर छोटी मोटी बातों को क्या करते थे, बर्दाश्त करते थे। इसने भी मुझ पर हमला करने की कोशिश की थी, मगर मैंने रद्दहू खासिया, छोड़ दिया इसको, जलील होके जा दफाओ, दोबारा नहीं करना ऐसा काम। इससे भी पता चला कि यहाँ बताना क्या मकसद है, इस पे आप क्या किए, सब करें, डट जाए, बर्दाश्त करें। फसखरना लहुर्री, कितनी बड़ी ताकत अल्लाह ने दी, और फिर क्या फरमाया, हाजा अता उना, ये हमारी अता है, ये हमारी बख्शिश है। फमनुन, आप एहसान करें, ओ अमसिक, या रोक कर रखें, बगैर हिसाब, कोई हिसाब नहीं। ये मैंने यहाँ तक ज़रा ठहर ठहर करके तर्जमा कराया, अहम मौके थे, अब जल्दी चलते जाइए आगे। वज़कुर अब्दना व इन्न लहू इंदना लज़ुल्फ़ा व हुस्न मआब, और बेशक उनके लिए हमारे पास लज़ुल्फ़ा क़ुर्बत का मकाम था, वो हमारे मुकर्रब बंदे थे। व हुस्न मआब, और उनके लिए बेहतरीन ठिकाना, बेहतरीन अंजाम। वज़कुर अब्दना अय्यूब, और याद करो हमारे बंदे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को। यहाँ पता चलेगा कि इस बिर सब्र करें, हजरत अय्यूब के साथ क्या हुआ अलैहिस्सलाम, सख्त बीमारी में मुब्तला हुए, मगर क्या किया, यहाँ तक कि उनका सब्र इतना मशहूर हो गया कि ये लफ्ज़ ही मशहूर हो गया, सब्र अय्यूब। एक आदमी कह रहा था, कोई कह रहा था अदालत में चलते हैं जी, वहाँ से फैसला होगा, वकील साहब नाराज ना हो जाएं। उसने कहा अदालत से इंसाफ मिलता है, मगर उसके लिए सब्र अय्यूब चाहिए। ट्रायल चल रहा है, आते रहो, चलते रहो, आते रहो, चलते रहो, बस आज वकील नहीं, आज जज नहीं, अच्छा सारे ठीक है, बाद में एविडेंस पेश करना, बस चलते रहो, उसके लिए सब्र अय्यूब चाहिए। तो मैंने कहा कारून, खजाना कारून भी चाहिए और उम्र नूह भी चाहिए, उसके बाद इंसाफ मिल जाएगा, पक्का इंसाफ मिलेगा जी, सही बात है ना, उम्र नूह, सब्र अय्यूब और खजाना कारून। कहने वालों ने कहा कि फिर कोर्ट की दीवारें भी पैसा मांगती हैं, मैं कह सकता हूं मैंने देखा मांगते हुए।
وَذْكُرْ عَبْدَنَا عَيُّوب یاد کیجئے ہمارے بندے حضرت عیوب علیہ السلام کو اِذْ نَادَا رَبَّهُ جب انہوں نے پکارا اپنے رب کو انی مستنی الشیطان بے شک چھوا ہے مجھ کو شیطان نے بِنُسْبٍ تکلیف کے ساتھ وَعَذَابٍ اور عذاب کے ساتھ یہ اپنی بیماری کو انہوں نے یہ کیوں کہا کہ شیطان نے مجھ کو چھوا ہے بہت تفسیریں اس کی لوگوں نے یہ بھی کی کہ کوئی تکلیف آئے تو اس کو اللہ کی طرف مت جوڑو اس کو اپنے اعمال کے ساتھ جوڑو شیطان کے ساتھ جوڑو اور میں کہتا ہوں یہ بھی ممکن ہے الفاظ قرآنی سے ہی یہ پتہ چلتا ہے کہ بیماری آنے کے بہت سارے اسباب ہیں ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ شیاطین آدمی کے اوپر جادو کریں اور اس کو تنگ کریں اور پریشان کریں مختلف زاویوں سے یہ ممکن ہے اس آیت سے پتہ چل رہا ہے ممکن ترمذی شریف کی روایت ہے ایک خاتون نے آپ سے شکایت کی کہ مجھے حیض آتا ہے پھر بند ہی نہیں ہوتا مسلسل میں ان سے چلتے رہتے ہیں آپ نے فرمایا اس کو تھوڑا کہتے ہیں حیض کیا تو ایک متعین دن ہے اس کے بعد فَإِنَّهَا رِكْزٌ مِّنَ الشَّيَاطِينِ یہ تو شیطان نے لات ماری ہے اس سے بھی پتہ چلا کہ اس کو بگاڑنے میں بھی شیاطین بہت مہارت رکھتے ہیں تو ضرور وہ کوئی نہ کوئی تکلیف پہنچا سکتے ہیں یہ کوئی ناممکن چیز نہیں ہے ایک لمبے تجربے کے بعد اس تفسیر کو میں نے سمجھا اور میں سمجھا یہی صحیح ہے اور خود برجلی کہا دا مختصل بارد و شراب ان کی تکلیف کے لیے میں پیچھے عرض کر چکا کہ پھر کیا ہوا تھا وہ بیوی نے کوئی شیطان نے بھی کوشش کی تھی ڈورے ڈالنے کی کہ میں گولی دوں گا لیکن کیا کہنا جب صحت مند ہو جائیں تو میرا ایٹوٹائز کریں واقعہ سنا دیا نا میں نے جی جی بس اس کو یاد رکھیے گا اور خود برجلی کا آپ اپنے پیر کو مارئے زمین کے اوپر اور اس دعا کے انداز سے لگتا ہے کہ ایک زمانے تک وہ برداشت کرتے رہے اور ان کو یہ اچھا نہیں لگا کہ اس تکلیف کا شکوہ اللہ سے کریں لیکن جب بات حدوں کو کراس کر گئی اور وہ شیطان نے بیوی کو برگلایا اور اس سے کہا کہ تم میری سے دوا لے لے لیکن جب ٹھیک ہو جائے تو میرا ایڈورٹائز کرنا اس پر ان کا دل بھر آیا اور انہوں نے کہا کہ بس میرے مالک اب انتہا ہو گئی اب اپنا کرم فرما دے جیسی دعا کی بس دعا قبول ہو گئی ادھر دعا کی ادھر قبول فرمایا اپنی ایڑی مارو یہیں جہاں بیٹھے وہیں مارو ہذا مختصل یہ غسل کرنے کی جگہ ہے اچانک پانی پھوٹا بارد ٹھنڈا ہے وہ شراب اور یہ پینے کے بھی کام آئے گا پینے کے کام بھی اور ٹھنڈا بھی ہے اس کو پیو بھی اور اس میں نہاؤ بھی چنانچہ کہتے ہیں کہ بیوی باہر گئی ہوئی تھی پانی نکلا وہ نہائے اور اسی کو دھویا اور اسی کو پیا بس ایک دم ٹھیک ہو گئے یہاں تک کہ جب بیوی واپس آئی اور اس نے دیکھا ایک صحت مند نوجوان خوبصورت کو بیٹھے ہوئے گھر کے اندر تو انہوں نے کہا کہ ہاں میرے شوہر تھے وہ کہاں گئے انہوں نے کہا میں ہی تو تمہارا شوہر ہوں انہوں نے کہا میں نبی کی بیوی ہوں میرے سے مذاق مت کرو انہوں نے کہا میں ہی ہوں داؤد میں ہی ایوب ہوں داؤد نکل گیا یہ ہے اللہ کی شان یہ ہے اللہ کی عطا اور اللہ کیا بتانا چاہتا ہے کہ بڑی سے بڑی تکلیف لگے تو تب بھی آدمی کس سے مانگے اللہ سے وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ اور دیا ہم نے ان کو ان کے گھر والے وَمِثْلَهُمْ اور ان کے جیسے مَعَهُمْ اور دیے ان کے ساتھ اب یہ بھی ممکن ہے کہ ان کو اور بچے ہو گئے یہ بھی ممکن ہے وہ زندہ ہوئے یہ بھی ممکن ہے کہ پوتے پوتیاں مل کر کے پہلے سے بھی ڈبل ہو گئے سب ممکن ہے رَحْمَتًا مِنَّا ہماری طرف سے مہربانی کرنے کے لیے وَذِكْرَ لِأُولِ الْأَلْبَابِ اور عقل والوں کی نصیحت کے لیے وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا اب وہ مسئلہ دوسرا پیش آیا جو بیوی نے کہا تھا نا کہ میں نے اس سے کہا ہے حکیم جی سے کہ میں مشورہ کروں گی تو انہوں نے فرمایا تو نے اس سے کہا کیوں یہ تو ابلیس ہے جو کہہ رہا ہے میرا ایڈورٹائز کرو جی مجھے اس حکیم نے ٹھیک کیا آج بھی بہت لوگ اس طرح کے ایڈورٹائز کرتے پھرتے ہیں ان کو ایمان کی خیر منانی چاہیے کیا کر رہے ہیں وہ انہوں نے کہا کہ اگر جب اللہ مجھے ٹھیک کرے گا اور کرے گا ضرور ٹھیک تو 100 ڈنڈے ماروں گا تجھے کیسے تو نے اس کو کہا کہ ہم کہیں گے جی ہاں فلانے ڈاکٹر کی دوائی سے ہم ٹھیک ہوئے اللہ کسی کی دوائی ہم کو ٹھیک کرتی ہے اللہ صحت عطا کرنے والا ہے جب ٹھیک ہوا تجھے 100 ڈنڈے ماروں گا اب جب صحت ملی تو ایک دم اپنی کہی ہوئی بات کے اوپر افسوس ہوا کہ اب اگر ڈنڈے مارتا ہوں بیوی کو تو مر جائے گی حالانکہ مصیبت میں اسی نے ساتھ دیا اور تو سب کے سب چھوڑ کے بھاگ گئے تھے اور اگر نہیں مارتا ہوں تو قسم کیسے پوری کروں اسی پریشانی میں تھے اللہ نے حل بتایا خود بھی یادی کا زغسا لیجئے اپنے ہاتھ میں زغسن یہ تنکوں کا ایک مٹھا
कई सारे तिनके ले लो, 100 तिनके अपने हाथ में पकड़ लो, फजरिब भी, और उसके जरिए से मारो अपनी बीवी को, वला तहनत, और कसम तोड़ो मत, कसम भी पूरी हो गई और बीवी भी नहीं मरी, दोनों बातें हो गई। तो क्या आदमी आज भी ऐसा कर सकता है? क्या आदमी आज भी इस तरह की मजबूरियों के लिए हीले और बहाने कर सकता है? बहुत लंबी तफसील है, जायज कामों के लिए जायज हीला करना जायज है और नाजायज कामों के लिए नाजायज हीला करना नाजायज है। जायज कामों के लिए जायज हीला बताया ना अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, भी तरीका बताया, खजूर के बदले में लें किसी से 1 क्विंटल और दें उसको वापस 2 क्विंटल, ये जायज है नाजायज है। चावल खरीदे बासमती के, क्या आपके घर में बासमती के चावल हैं, 4 क्विंटल वो दे दो मुझे और मेरे से 20 क्विंटल दूसरे ले लो, जायज है? ये तो सूद हो जाएगा। मगर एक तरीका है इसका, क्या बासमती उनसे खरीद लो, जितने में वो आए उतने में दूसरे उनको बेच डालो, तो वो भी वैसे ही हो जाएगा, लेकिन ये थोड़ी तब्दीली हो जाएगी। तो जायज काम के लिए जायज हीला करना जायज है, लेकिन नाजायज काम के लिए नाजायज हीला करना, कि बंदा मर गया, मैंने कुरान आपको दिया, इसके सारे गुनाह मेरे जिम्मे, मैंने आपको दिए, उसने उसको दिए, उसने उसको दिए, चलो बंदा गया जन्नत में, ये बड़ा मजे का जन्नत में भेजने का तरीका है, किसने इनको बताया? इन्ना वजदना हो साबिरा, बेशक पाया हमने उनको सब्र करने वाला, इस बिर आप भी सब्र कीजिए, नेअमल अब्दु हुआ, कितना अच्छा बंदा, इन्नहु अव्वाब, वो भी अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले थे। वज़कुर इबादना इब्राहिम, और याद कीजिए हमारे बंदे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, व इसहाक और इसहाक अलैहिस्सलाम को, व याकूब और याकूब अलैहिस्सलाम को, उलिल ऐदी, ये सब के सब ताकत वाले थे, वल अबसार और निगाहों वाले थे, यानी अक्ल व दानिश भी और ताकत भी, इन्ना अखलसनाहुम, मगर सब अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होते थे, क्यों? हमने उनको अखलसनाहुम, हमने उनको खालिस किया था, बिखालिसतिन, एक खालिस होने वाली चीज से और एक खालिस करने वाली चीज, ये भी तर्जमा कि जब किसी को मिल जाती है तो वो क्या करती है, बंदे को हर काम से फारिग कर देती है। वो कौन सी चीज है? हिया ज़िक्रद्दार, वो थी घर की याद। कौन सा घर? आखरत का घर, इसलिए कि असल में घर वही है। क्यों इनको ये नियामत नसीब हुई थी? अल्लाह हमको भी नसीब करे। इन्नहुम इंदना लमिनल मुस्तफईन, इसलिए कि बेशक वो हमारे नजदीक चुने हुए बंदों में से थे, अल अखियार, पसंद किए हुए बंदों में से थे, मुस्तफईना जमा है तस्निया, नहीं समझिएगा मुस्तफयून था असल में, मुस्तफयून तालील करके मुस्तफईना हो गया। वज़कुर इस्माईल वल यसअ वल किफल, और याद कीजिए हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को, अल यसअ अलैहिस्सलाम को, ज़ल किफ़ल अलैहिस्सलाम को, ये हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सब जानते हैं, हजरत अल यसअ उनकी कोई तफसील हमको नहीं मिलती, कुछ हजरात का ख्याल है कि ये भी अंबियाए बनी इसराइल में से हैं, और ज़ल किफ़ल इनकी भी तफसील नहीं मिलती, लेकिन अंबियाए बनी इसराइल में इनका भी एक जगह जिक्र मिलता है, बाद का ख्याल है कि शायद उनमें से, वकुल्लु मिन अल अख़यार, और ये सब के सब भी चुने हुए थे। हाज़ा ज़िक्र, ये है नसीहत, व इन्न लिल मुत्तकीन लहुस्न मआब, और बेशक परहेजगारों के लिए बेहतरीन अंजाम है। क्या है परहेजगारों के लिए अंजाम? ये तो दुनिया में डटे रहे, आखरत की याद इनको मिली, मर के क्या मिलेगा? जन्नत आदन, हमेशा रहने वाले बाग, मुफत्तहत लहुमुल अबवाब, खुले हुए हैं उसके दरवाजे इनके लिए। अल्लाहु अकबर, बड़ा मेहमान आए तो आदमी घंटों पहले दरवाजा खोल करके उसका इंतजार करता है, क्या करता है, पलकें बिछाए हुए हैं, हम ये कह कह के दिल को बहला रहे हैं, वो अब चल चुके हैं, वो अब आ रहे हैं, अखां टडियां ताड़े लगियां, रास्ता मल सजंदा, उसके लिए दरवाजा खोल के आदमी इंतजार करता है। अल्लाह के बंदे अल्लाह को कितने प्यारे हैं, जन्नत का दरवाजा खोल करके इनका इंतजार किया जा रहा है। मुत्तकीना, टेक लगा कर बैठे होंगे फीहा जन्नत में, यदऊना और मांगेंगे वो फीहा जन्नत में, बिफाकिहतिन मेवे, कसीरा बहुत सारे जितना चाहेंगे, व शराब और पीने की चीज़ें, व इंदहुम कासिरातु तर्फ और उनके पास होंगी निगाहों को पस्त रखने वालियाँ। ये सबसे बड़ी खूबसूरती है औरत की कि उसकी निगाह क्या है, पस्त है, अपने शोहर को देखती है, किसी और को देखती, अतराब तिरब उनकी जमा हम उम्र होंगी। हाजा मा तुअदून लियौमिल हिसाब, ये सारा वादा किया गया है तुमसे
लियोम हिसाब, हिसाब के दिन के लिए, वहां फैसले के दिन मिलेगा ये सारा कुछ, यहां नहीं मिलेगा। आपको मालूम है वो रिवायत मैंने सुनाई ना कि आप नमाज पढ़ रहे थे, जन्नत का तज़किरा आया तो जन्नत आपके सामने आ गई, तो आप आगे बढ़े पीछे हटे। साहबा ने अर्ज किया बाद में कि ये क्या हुआ, फरमाया जन्नत मेरे सामने आई, मैंने सोचा कि अंगूर का एक गुच्छा तोड़ लूं, अगर तोड़ लेता तो क़यामत तक तुम उसको ख़त्म न कर सकते, मगर मुझको कहा गया हाज़ा मा तुअदून लियौमिल हिसाब, ये वो है जिसका वादा है तुम्हारे लिए हिसाब के दिन के लिए, अभी नहीं। इन हाज़ा लरिज़्क़ुना मा लहू मिन नफ़ाद, बेशक ये हमारी वो रोज़ी है मा लहू मिन नफ़ाद, जिसके लिए ख़त्म हो जाना मुमकिन ही नहीं। हाज़ा, ये तो एक बयान हुआ, हाज़ा क़द ज़ुकिरा, ये तो एक बयान है जिसका तज़किरा हुआ। तारीख का एक दूसरा वर्क भी पलटो, दूसरी तरफ भी देखो, वइन्ना लित्तागीना, और बेशक वो लोग जो हदों को क्रॉस कर गए, तगा सरकश, और कोई लफ्ज ही नहीं उर्दू वालों ने, एक लफ्ज मैंने कहा तलाश किया, हदों को क्रॉस कर गए। पानी अपने लेवल में रहे तो बहुत अच्छा लगता है बहता हुआ, लेकिन लेवल से ऊपर चढ़ गया तो बहुत बुरा लगता है, बस्तियों को बर्बाद करता है। लित्तागीना, और बेशक सरकशों के लिए शर्र मआब, बहुत बुरा ठिकाना है, जहन्नम बदल है उसका। क्या है वो ठिकाना, यानी वो जहन्नम है, यसलौनहा, जिसमें वो दाखिल होंगे। फबीसल मिहाद, वो कितना बुरा बिस्तर होगा इनका, हैं आग का बिस्तर, आग का लिहाफ, और आग के कुर्ते, आग की टोपी, आग की जूते। हाजा फल यज़ूकूहु, उनसे कहा जाएगा चखो ये है वो अजाब, फल यज़ूकूहु, चखो इसको, हमीमुन, उबलता हुआ पानी है, वग़स्साक, और बहती हुई पीप है, और ग़स्साक के माना वो जख्मों का धोवन, जख्मों को धो करके जो पानी गिरता है वो, वह आखर मिन शक्ली ही, और कुछ दूसरे अजाब भी हैं, मिन शक्ली ही, इसी जैसे, अजवाज, इसी की किस्म के मुख्तलिफ अजाब, अजाब हैं अजवाज, मुख्तलिफ किस्म के। हाय हाय, कैसे अजाब हुए, जहन्नम में तबका वार लोग जाएंगे। यकदुम कौमहु यौमल क़ियामा, फिरौन क़यामत के दिन आगे आगे चल रहा होगा, गुमराह करने वाले पहले जाएंगे और गुमराह होने वाले पीछे पीछे। तो जब गुमराह करने वाले पहुंचे जहन्नम में, आपस में मुक्के धुक्के गालियां वालियां सब खत्म हुई, उसके बाद थोड़ी देर के बाद दूसरी टोली आ जाएगी पीछे से, और फिर तीसरी टोली, और फिर चौथी टोली। तो ये जो पहले गए होंगे, जो आइंदा आने वाले होंगे, तो पहले वाले इनको गालियां, जलील तुम भी यहीं आ गए बदबख्त कमीने, और तुम्हें कोई जगह नहीं मिली, फिर टेम वो कहेंगे तुम्हें दिल फिटते हूँ, तुम हमसे पहले यहाँ पहुंचे हुए हो, तुम ही ने तो इस जहन्नम का सबाब असबाब किया हमारे लिए, और हम कहते हैं तुम यहाँ आ रहे हो। अब उस मंजर को सुने, कुरान ने इसकी इसका नक्शा खींचा, मगर ऐसा लग रहा है जैसे गिरते हुए नजर आ रहे। हाजा फौजु मुक्तहिमुन माकुम, ये एक बड़ी फौज है, मुक्तहिमुन, घुसने वाली है, माकुम, तुम्हारे साथ। ये कौन कह रहे हैं बोलो ना, जो पहले जा चुके हैं, फिरौन, हामान, कारून, नमरूद, ये सब देखो भाई, ये पीछे एक बड़ी फौज आ रही है, पहले यहाँ जगह नहीं है, फरिश्ते मार मार करके घुसाएंगे, और जहन्नम तंग होगी उनके लिए। ला मरहबम बिहिम, इनके लिए कोई मुबारकबादी नहीं, मुबारकबादी नहीं, असल में जो किसी को बाहर से आते हुए हमें कोई लफ्ज बोलते हैं ना, किसी के आने पर खुशी का इजहार करते हैं, तो हम क्या कहते हैं, खुश आमदीद, हैं, और क्या कहते हैं, हैं, मरहबा, अरबी में कहते हैं अहलन सहलन मरहबा, कोई कहते हैं हर कला राशा, हम कहते हैं फुलनाते पैर जी बिस्मिल्लाह आयानू, आपका आना मुबारक हो। वह जहन्नमी क्या कह रहे हैं, तुम्हारा आना ना मुबारक हो, तुम्हें कोई वेलकम नहीं, कोई मरहबा नहीं तुम्हारे लिए। इन्नहुम सालुन नार, ये तो जहन्नम में घुसने वाले हैं। सालू बल अंतुम, अब उन्होंने सुन लिया, उन्होंने कहा बल्कि तुम हो वो, ला मरहबम बिकुम, तुम्हारे लिए कोई वेलकम नहीं, तुम्हारे लिए कोई मुबारकबादी नहीं, कोई खुश आमदीदी नहीं। मनहूस अंतु खद्दमतुमूहु लना, तुम ही वो हो जिन्होंने आगे किया था हमारे इसको। फबीसल करार, कितनी बुरी है ये रहने की जगह। कालू रब्बाना, वो कहेंगे हमारे रब, मन कद्दम लना हादा, जिसने इस जहन्नम को हमारे सामने लाया, यानी हमें गुमराह किया, जिसकी वजह से हम जहन्नम में गए। फजिद हो, तो इनको डबल दे, ज्यादा कर, अजाबन अजाब में, ज़िफ़न कई कई गुना, फिन नार, आग में इनको और अजाब दे, और इनको अजाब दे।
कहते हैं कि हम बड़े हैं और ये यहाँ घुस रहे हैं पीछे, और हम आठवें पारे में सूरह आराफ में पढ़ चुके या पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला की तरफ से क्या जवाब मिलेगा, लिकुल्लिन ज़िफ़ुन, सबको डबल मिलेगा, तुम क्यों इनके लिए परेशान हो, तुमको इसलिए डबल कि मेरा नहीं माना तो इनका मानो, और इनको इसलिए डबल कि खुद तो डूबे थे सनम तुमको भी ले डूबे। वकालू मालना ला नरा रिजाला, और वो कहेंगे अब जहन्नम में पहुंच गए तो थोड़ी देर एक दूसरे को गालियां वालियां दी तो फिर सड़ने लगे वहां सारे मिलकर जलने लगे, तो कहने लगे भाई कुछ लोग दुनिया में हम उनको बड़े गंदे लोग कहते थे, वो तो मिल ही नहीं रहे, वो कहाँ हैं। वकालू मालना, और वो कहेंगे कि हमें क्या हो गया, ला नरा, हम नहीं देखते हैं, रिजालन, कुछ लोगों को, कुन्ना नउद्दुहुम, जिनको हम शुमार करते थे, मिनल अशरार, बुरे लोगों में से, वो कहाँ हैं। देखिए कल हमने पढ़ा सूरह साफात में कि जन्नती आपस में वो बातें करेंगे तो एक जन्नती क्या कहेगा कि मेरा एक कुलीग था वो इधर नजर नहीं आता, तो अचानक कहा जाएगा कि देखना चाहता है, कहाँ का फतला फराह फी सवाय जहीम, ओ देख जहन्नम के बीच में पड़ा हुआ। यहां जहन्नमी लोग आपस में कह रहे हैं कि कुछ लोग दुनिया में हमारे साथ होते थे और हम उनको बहुत बुरा कहते थे और बहुत सताते भी थे, वो यहां नजर नहीं आ रहे, वो कहां गए। अत्तखज़नाहुम सिखरिया, क्या हमने यूं ही उनको मजाक करने का जरिया बनाया था और वो हैं इधर ही जहन्नम में। अमजागत अनहुमुल अबसार, या निगाहें उनसे फिसल गई हैं, मतलब या तो वो नेक लोग थे और हम खामखा उनकी मजाक उड़ा रहे थे और वो जहन्नम में है ही नहीं, वो कहाँ हैं, या ये है कि हैं वो जहन्नम में लेकिन ज़ागत अनहुमुल अबसार, हमारी नजरें उनको देख नहीं रही हैं, फिसल गई हैं, और वो यहाँ हैं, वो कहाँ हैं। ये कौन कह रहा है, उमैया कह रहा है हजरत बिलाल जैसों के लिए, ये अबू जहल कह रहा है हजरत खब्बाब रजी अल्लाह अनहुमा जैसों के लिए, ये अबू जहल कह रहा है हजरत सुमैया जैसियों के लिए, वो कहाँ हैं। हमारा बेईमान, वो यहाँ मिलेंगी, वो जन्नत में है। इन ज़ालिका लहक़ुन तख़ासुमु अहलिन्नार, ऐ मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरे कुरान पढ़ने वाले, इन ज़ालिका लहक़ुन, बेशक ये बिल्कुल सच्ची बात है। कौन सी? तख़ासुमु अहलिन्नार, ये जहन्नम वालों का झगड़ा करना, ये जो कुछ बताया गया इसी तरह होगा, और इंशाअल्लाह मैं और आप भी देखेंगे इसी तरह होगा। बोल इन्नमा अना मुंज़िर, ये सारी बातें बयान करके फरमाया, वापस पलटिए, वो जो कह रहे थे अजाल अलालिहा इलाहुन वाहिदा, इसने एक ही खुदा बना लिया, उनको समझाइए, इन्नमा अना मुंज़िर, बेशक मैं हूं आगाह करने वाला, वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाह, नहीं है कोई इबादत के लायक, पूजा के लायक, इल्लल्लाह, सिवाय एक अल्लाह के, अल वाहिद, जो अकेला है, अल कहार, जो सब पर गालिब है, रब्बुस समावाती, वो आसमानों का रब है, आसमानों का मालिक, वल अर्ज, जमीन का मालिक, वमा बैनहुमा, और इसके बीच की चीजों का मालिक, अल अजीज, गालिब, अल गफ्फार, बहुत बख्शने वाला है। आ जाओ, अभी भी सदाएं लगा रहा है, माफ कर दूंगा। कुल हुवा नबउन अजीम, आप फरमाइए, ये बहुत बड़ी बात है जो बयान की गई है। कौन सी? ये जो कुरान ने बयान किया ऊपर, ये जो जन्नत और जहन्नम का तारुफ कराया गया ऊपर, नज़ालिकल मज़कूर, ये ऊपर की बातें, नबउन अजीम, बहुत बड़ी खबर है। अंतुम अनहु मुरिदून, मगर तुम उससे एराज कर रहे हो, इन बातों को नहीं मान रहे हो। मुझे क्या मालूम था, मैं अल्लाह के कहने पर बता रहा हूँ। ऊपर क्या हुआ, इंसान जब पैदा हुआ तो फरिश्तों ने किस तरह आपस में बहस की और क्या झगड़ा किया। मा कान लिय मिन इल्मिन, नहीं था मेरे पास कोई इल्म, बिल मला इल आला, ऊपर की मजलिस के बारे में, इद यख्तसिमून, जबकि वो झगड़ा कर रहे थे इसके बारे में, क्या आप आदम को पैदा कर रहे हैं, ये तो दुनिया में जाकर इसकी औलाद तो आपस में झगड़ा करेगी, खुरेजी करेगी, वो जो आपस में बहस कर रहे थे, मेरे पास उसका इल्म नहीं था, फिर कैसे आया। इन यूहा इलैया, नहीं वही की जाती है मेरी जानिब, इल्ला अन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, मगर इस बात की वही की जाती है कि मैं साफ साफ आगाह करने वाला हूँ, डराने वाला हूँ, ये अल्लाह ने मुझको बताया है। क्या थी ऊपर की मजलिस की खबर, इसमें बाज लोगों ने वो तिर्मिज़ी शरीफ की और दूसरी हदीस की किताबों की वो रिवायत भी पेश की कि रब ने मुझसे पूछा कि बोलो फरिश्ते किसके बारे में झगड़ा करते हैं, तो फिर मैंने कहा कि आप ही बेहतर जानते हैं, तो फिर दस्ते कुदरत, अल्लाह ही जानता है किस तरह मेरी पुश्त पर रखा गया जिसकी मैंने ठंडक महसूस की, तो
तो फिर परवरदिगार की तरफ से मेरे दिल में डाल दिया गया इसका जवाब, तो मैंने इसका जवाब दिया कि फरिश्ते किसके बारे में झगड़ा कर रहे हैं, लोगों का सवाब लिखने के बारे में, मस्जिदों में कसरत से आने के बारे में वगैरह वगैरह। लेकिन ज्यादा मुनासिब वो यहाँ पेश करना रिवायत नहीं है, यहाँ आगे खुद आ रहा है ना कि झगड़ा कौन सा कर रहे थे फरिश्ते, वो जो आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर उन्होंने कहा था कि इसको पैदा कर रहा है, इसकी औलाद तो जाकर के दुनिया में झगड़ा करेगी, आगे खुद वो किस्सा है। इज़ क़ाला रब्बुका, और ये सातवीं मरतबा आ रहा है और ये आखिरी मरतबा है, ये किस्सा अब दोबारा कुरान में नहीं आएगा। इज़ क़ाला रब्बुक, याद करो जब तेरे रब ने कहा लिल मलाइकति, फरिश्तों से, इन्नी खालिकुन, बेशक मैं पैदा करने वाला हूँ, बशरा, किसको पैदा करने वाला हूँ, बशर को, इंसान को। समझाया जा रहा उन बेवकूफों को जो ये कह रहे थे कि बशर नबी नहीं हो सकता, उनको बताया जा रहा है नबी किस में से आएगा, इंसानों को समझाने के लिए इंसानों में से तो आएगा, और जो पहला इंसान पैदा हुआ आदम अलैहिस्सलाम वो क्या थे, बशरा, मैं पैदा करने वाला हूँ एक बशर को, यानी इंसान को। और ये बात हमारे मुहावरे में बड़ी अजीब सी क्यों लगती है, और बाज लोग यहाँ भी फिसले और बुरी तरह फिसले, वो क्यों, हमारे मुहावरे में एक दूसरा माना बन गया बशर का, कि बशर क्या होता है, लोग आपस में भी कहते हैं जब किसी से गुनाह हो जाए, कहते जी बंदा तो बशर है, तो बंदा बशर नहीं होता, खोता होता है क्या, बंदा तो बशर ही होता है भाई, बशर के माना इंसान। लेकिन वो समझते हैं कि बशर के माना गुनाह करने वाला, तो जब कहें कि भाई आदम अलैहिस्सलाम बशर हो, कहते नऊज बिल्ला, वो तो नबी थे, वो कैसे बशर हो सकते हैं। भाई बशर अरबी में, बशर के माना इंसान, मैं इंसान को पैदा करने जा रहा हूँ मिन तीन, मिट्टी से, अल्लाह कह रहा है। फैदा सब वही तो हूँ, तो जब मैं उसको ठीक ठीक बना दूंगा, वाना फख्त फी ही, और मैं फूंक मार दूंगा उसमें मेरी रूह ही, अपनी तरफ से रूह, उसको अक्ल दानिश दूंगा। अक्सर हजरात कहते हैं कि रूह से मुराद जिंदगी, लेकिन एक बड़ा तबका कह रहा है कि नहीं, जिंदगी तो भैंस की भी जिंदगी है, यहाँ रूह से मुराद वो मुमताज चीज जो इंसान को दूसरी चीजों से अलग करती है, यानी जिससे इंसान को वो अक्ल दानिश और वो शुरूर अता होता है, उसको कहा गया कि वो उसमें फूंकूंगा। फ़क़ऊ लहू साजिदीन, तो तुम गिर पड़ना उसके लिए सजदा करते हुए। फ़सजदल मलाइकतु कुल्लुहुम, तो सजदे सजदा किया फरिश्तों ने, कुल्लुहुम, सबने, अजमाउन, इकट्ठे हो करके। फरमा बरदार, वो नाफरमानी थोड़ी कर सकते थे। इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के, इस्तकबरा, अकड़ गया, वकान मिनल काफिरीन, और था ही ना शुक्रा, था ही ना फरमान, पहले से वो जो कुछ कर रहा था सब ड्रामे कर रहा था, या पहले से यूं कहिए कि बड़ा बनने के लिए कर रहा था, अल्लाह का बंदा बनने के लिए नहीं कर रहा था। आदमी को बड़ा नहीं बनना चाहिए, बंदा बनना चाहिए। बंदा का मतलब हमेशा अपने गलतियों पर नजर रहे, अपने नेकियों पर नजर ना हो कि क्या मालूम ये कबूल भी हो कि ना हो, क्या मालूम उसकी शान के लायक है भी या नहीं है। अलैया इबलीस, फरमाया ओ इबलीस, मा मनाका, तुझे किस चीज ने रोका, अंतस्जुदा, के तू सजदा करता, लिमा खलक तू भी अदई, उस मखलूक के लिए जिसको मैंने पैदा किया अपने दोनों हाथों से। हालांकि भी अदई, भी अदी, अपने हाथ से, ये भी काफी था, तो दोनों हाथों से ये क्यों कहा गया। अक्सर कहते हैं कि मुराद है कि मैंने अपनी खास कुदरत का इजहार किया, बाकी मखलूक भी पैदा की, लेकिन जितनी बाकी सारी कायनात के अंदर मेरी खलाकियत का इजहार होता है, मेरी कुदरत का, उतना सिर्फ एक इंसान में इजहार होता है। और इसी को कहा वफिल आफाकी वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। यार रमजानी हाफिज है, रमजान चल रहा है, इसमें तो पढ़ो ना कम से कम कि मेरी कुदरत की निशानियां हैं फिल आफाक, सारी कायनात में, उनको एक तरफ रखा और उसके बाद क्या कहा, वफी अनफुसिकुम, और खास तुम्हारे अंदर भी है। गोया जितनी कुदरत का इजहार पूरी कायनात में, इतनी कुदरत का इजहार हो रहा है किसमें, सिर्फ इंसान में हो रहा है। बियदैक अस्तकबरता, क्या तू अकड़ गया, अम कुंता मिनल आलीन, या तू था ही सरकशों में से। तालाना खैरुम मिनहु का दूसरी बात है, मैं सरकश हूं, मैं इससे बेहतर हूँ। खलकता नहीं मिन नार, तूने पैदा किया मुझको आग से। व खलकता हूँ मिन तीन, और तूने पैदा किया इसको मिट्टी से। पाला फखरुज मिनहा, और मैं निकल जा यहाँ से। फइन्नका रजीम, बेशक तू मर्दूद है। व इन्ना अलैका लानती, और बेशक तेरे ऊपर मेरी लानत है। इला यौमिद्दीन, क़यामत के दिन तक। पाला रब्बी फानज़िरनी इला यौमि युबासून, आखिरी मौके पर है इसलिए गुजरी हुई बातें फिर याद दिला रहा हूँ। अल्लाह ताला जलाल में
और शैतान ने कितना बड़ा जुर्म किया है, मगर उसके बावजूद क्या कर रहा है, दुआ मांग रहा है। जबकि बंदे के दिल में क्या वसवसा डालता है जिससे गुनाह हो जाए, उसको कहता है बेशर्म तुझे शर्म नहीं आती, 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, काबा किस मुंह से जाएगा गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती, अरे इसी मुंह से जाएगा, अगर काबा नहीं जाएगा तो जाएगा तो हाँ, और कोई डर ही नहीं है। ऐसा बेवकूफ बेचारा कहता है काबा किस मुंह से, भाई इसी मुंह से जाएगा ना, इसलिए कि और कोई डर ही नहीं है जाने के लिए, और कहाँ जाएगा आदमी। और वो भी यही कहना चाहता है कि गुनाहों वाला चेहरा लेकर ना जाओ, तौबा करके जाओ। तो इंसान के दिल में वसवसा डालता है कि जिससे गुनाह हो गया उसको अब दुआ नहीं मांगनी चाहिए, लेकिन वो मांग रहा है, क्यों? इसलिए कि आरिफ बिल्ला है, जानता है कि अल्लाह हर एक की दुआ को कबूल करता है, यहां तक कि बंदा गुनाह किए हुए हो तब भी तो अल्लाह कबूल करता है। एक बुजुर्ग से कोई पूछ रहा था कि हज पर जा रहा हूं, दुआ कहाँ कबूल होती है? फरमाया दुआ तो बाथरूम में भी हो जाती है और खाना काबा के अंदर भी नहीं होती है। भाई कबूल कराने वाला होना चाहिए ना, वरना काबा का पर्दा पकड़कर अबू जहल ने दुआ मांगी, कबूल हुई नहीं ना हुई, तो दुआ तो हर वक्त कबूल होती है, गुनाह के बाद की तो दुआ कबूल होती है। बंदा शर्मिंदगी के साथ अपने मालिक के दर पर चला जाए, चाहे कितने बड़े भी जुर्म किए हों, इसने दुआ की रब्बी अनजिरनी, है मेरे रब तू मुझे मोहलत दे इला यौम युबासून, उस दिन तक जिस दिन बंदों को दोबारा जिंदा किया जाएगा। अल फइन्नका मिनल मुनजरीन, फरमाया बेशक तू है मोहलत दिए हूँ में से, इला यौमिल वक्तिल मालूम, एक मुतायन दिन के मुतायन वक्त के लिए। मतलब उसने कहा था कि मरने के बाद दोबारा जिंदा होने के दिन तक, अल्लाह ने क्या फरमाया, उस दिन तक नहीं, एक मुतायन दिन तक। वो कौन सा दिन? कयामत के आने का दिन, पहले नफ़खे का दिन, उसके बाद उसको मोहलत। मतलब हर आदमी को गुमराह करने की उसको ताकत है मौत तक, आदमी मर गया अब उसका कोई बस चलेगा नहीं। एक बंदा ही मोमिन था, पक्का नेक बंदा, कब्र में पहुंच गया और फरिश्तों ने पूछा मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? और वहां इब्लीस कह दे, बोल दे मैं तेरा रब हूं। हो सकता है ऐसा? ऐसे बेवकूफ लोग इस तरह की कहानियां घड़ते रहते हैं। قال فإنك من المنذرين, फरमाया तुझे मोहलत दी गई है, इला यौम الوقت المعلوم, मुतायन दिन के मुतायन वक्त के लिए। قال فبعزتك, उसने कहा कि अगर ये बात है तो फिर तेरी इज्जत की कसम तू भी याद रखेगा, لأغوينهم اجمعين, मैं जरूर बेजरूर गुमराह करूंगा उन सब को, اللهم احفظنا منهم الا عبادك المخلصين, اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين, मगर तेरे खालिस किए हुए बंदे। यही मैं आज अर्ज कर रहा था, हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के लिए अल्लाह ने क्या फरमाया, हमने गुनाहों को हटा दिया इसलिए कि इन्नहु मिन इबादिनल मुखलसीन, ऐ काश हम भी इनमें शामिल हों, मुखलस खालिस किए हुए जो तेरे बंदे उन पर मेरा बस नहीं चलेगा। قال فالحق, फरमाया तो हक ये है, والحق اقول, इन जुमला यूं है, فالقال فالحق هذا, फिर हक बात ये है, والحق اقول, और मैं हक बात ही कहता हूं। क्या है वो हक बात? لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ, जरूर बिजरूर मैं भर दूंगा जहन्नम को, मिनका तुझ से, وَمِمَّنْ تَبِعَكَ, और उनसे जो तेरे पीछे चलेंगे, मिनहुम उनमें से, अजमाइन सब के सब से। قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ, हे मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहिए मक्का वालों से, अगर तुम्हारा कोई पंडित तुमको ये बातें बताता तो फ्री में बताता है? एक बात के बाद कहते हैं सुटो पैसे, किन्ने पहे, जिन्ने पहे दे उन्हीं गल्ला। फरमाया नहीं, मैं ये सारी बातें बता रहा हूँ और इस पर तुमसे कोई मजदूरी? قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ, आप कह दीजिए कि मैं नहीं हूँ इसके ऊपर अजर, इस पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता हूँ। وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ, और मैं नहीं हूँ तकल्लुफ करने वालों में से। तकल्लुफ करने का एक माना ये भी कि मेरा दिल चाह रहा हो कि मुझे कुछ अजर दे दें, दे दो, लेकिन मैं जबान खोल करके मांगू ना, ये मतलब भी, और ये मतलब भी। وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ, कि मैं अपनी तरफ से कोई बात कहने वाला नहीं हूँ। इन हुआ इल्ला ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ, नहीं है ये मगर जहानों के तमाम जहानों के लिए जिक्र, एक नसीहत है। वला तअलमुन्ना नबअहु बादहीन, और जरूर बिजरूर तुम जान लोगे नबअहु, इसकी खबर को जो बयान किया गया है, बादहीन कुछ वक्त के बाद, अभी पता चलेगा, बादल छटेंगे, मतला साफ होगा, तुम्हें पता चल जाएगा सच क्या है और झूठ क्या है। थके तो नहीं? नहीं थके तो अगली सूरत इंशाल्लाह पूरी करेंगे।
بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم سورہ سعاد کا مضمون بھی آپ نے سنا. میں نے کہا تھا کہ اس کے مقابلے میں ذرا اور زیادہ زوردار انداز ہے, مگر اس میں کہا گیا, بات یہاں سے شروع کی, اللہ الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی دوسرا ہے ہی نہیں. اگلی سورت کے اندر اس مضمون کو اور کھولا جائے گا کہ اللہ کے یہاں کون سا دین منظور ہے, کس توحید کے لیے کہا جا رہا ہے, کون سی وہ نعمت ہے جو بندے کو عطا ہوتی ہے تو وہ واقعتاً اللہ کا بندہ بن جاتا ہے, اور وہ کون سی چیز ہے کہ جو خدا کے نافرمانوں کو جس سے سب سے زیادہ چڑ ہوتی ہے, یہ اس میں بیان کیا جائے گا. توحید اللہ کے ہاں مطلوب ہے, اور توحید ہی سے مشرکوں کو چڑ ہوتی ہے, اور کسی چیز سے ان کو چڑ نہیں ہے. مگر توحید ہے کیسی, میں نے پہلے بھی ایک دن عرض کیا تھا, اس کو سمجھنے کے لیے سورہ انعام, سورہ یونس اور سورہ زمر. مگر سورہ زمر میں کچھ انداز ایسا ہے کہ وہ ان دونوں صورتوں میں نہیں ہے. تنزیل الکتاب, سب سے پہلے اس مسئلے کو کلیئر کرو, کتاب کا اتارا جانا من اللہ, اللہ کی طرف سے, کوئی دوسرا اس کو اتار نہیں سکتا. العزیز الحکیم, غالب ہے, حکمت والا ہے. جب تک یہ کیڑے ختم نہ ہوں کہ کتاب اللہ ہی کی طرف سے ہے, اس کی ایک ایک بات اللہ کی طرف سے ہے, تب تک انسان کو دین نصیب نہیں ہو سکتا. انا انزلنا الیک الکتاب, بے شک ہم نے آپ کی طرف کتاب اتار دی, بالحق, حق کے ساتھ. تو اس کتاب کے اترنے کا سب سے پہلا کیا تقاضا ہے, اور آپ کو کتاب ملی تو سب سے پہلا کیا کام ہونا چاہیے, فاعبد اللہ مخلص اللہ الدین, فاعبد اللہ, تو اللہ ہی کی عبادت کر. تو اللہ کی عبادت تو ابو جہل, عتبہ اور شیبہ اور ولید بھی کرتے ہیں, وہ تو آپ سورہ انعام میں پڑھ چکے کہ اللہ کے لیے بھی دیتے تھے صدقے اور خیرات, اور غیر اللہ کے لیے بھی دیتے تھے. فرمایا نہیں نہیں, کیسی عبادت کر, مخلص اللہ دین, اس کے لیے عبادت کو خالص کر کے. الدین کے معنی بندگی, الدین کے معنی عبادت, الدین کے معنی توحید, اور وہ جو دوسرا معنی ہوتا ہے مالک یوم الدین, وہ دوسرا ہے. دین کو, عبادت کو اللہ کے لیے خالص کرو پہلے, اس میں کوئی ملاوٹ باقی مت رکھو, ذرا سی ملاوٹ اس کو پسند نہیں ہے. غیرت عشق میری وہ راہ نہیں گوارا کرتی جس میں دھندلا سا نقش پا مل جائے, ذرا سا کوئی کہے نہیں جی فلاں جگہ بھی چلا جاتا ہوں, آپ کے پاس بھی آتا ہوں, لیکن کبھی کبھی ادھر بھی چلا جاتا ہوں, نہیں, یہ موت پر صرف اللہ, صرف اللہ, صرف اللہ, خواہ مخلص اللہ الدین. اور یہ وہ لفظ ہے جو آگے چار مرتبہ آ رہا ہے. پہلی مرتبہ الا, سنو, للہ الدین الخالص, اللہ ہی کے لیے خالص دین ہے. یہ بھی اللہ کی شان ہے کہ جو خالص عبادت ہوتی ہے وہ کس کے لیے ہوتی ہے, اللہ ہی کے لیے. ورنہ جو حبل کو مانتا ہے وہ لات کو بھی مانتا ہے, جو لات کو مانتا ہے وہ عزا کو بھی مانتا ہے, جو عزا کو مانتا ہے وہ منات کو بھی مانتا ہے, وہ اساف اور نائلہ اور دوسروں کو بھی مانتا ہے, لیکن جو اللہ کو مانتا ہے وہ پھر کسی کو نہیں مانتا ہے. الا للہ الدین الخالص. تو سوال یہ ہے کہ مکہ کے لوگ, والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, اور وہ لوگ جنہوں نے بنائے ہیں اللہ کے سوا اولیاء, کار ساز, حاجت روا, مشکل کشا, وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم بھی خدا کو مانتے, ہم بھی خدا کی عبادت کرتے. کیا عبادت کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں, ما نعبدہم الا لیقربونا, اے اللہ کی عبادت کرتے ہو تو پھر یہ 360 کس لیے رکھے ہوئے ہیں, اور یہ حبل اور لات اور منات یہ کس لیے رکھے ہوئے ہیں؟ کہتے ہیں ان کی ہم پوجا نہیں کرتے. پھر کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ وسیلے ہیں, یہ سفارشی ہیں ہمارے. ما نعبدہم, ہم ان کی عبادت نہیں کرتے, الا, مگر اس لیے, لیقربو, تاکہ وہ قریب کر دیں, نہ ہم کو, اللہ ہی, اللہ کے قریب کر دیں, اور اللہ کے پاس اٹھا کر لے جائیں گے, نہیں نہیں, زلفا, مرتبے کے اعتبار سے ان کا مرتبہ بڑا ہے, ہم ان کے آگے دامن پھیلائیں گے, یہ ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے, اللہ کے قریب کر دیں گے. پورے مکہ کے کافر 360 کی اسی کے لیے عبادت کرتے ہیں, اور میں کہوں یقین کے ساتھ 33 کروڑ کی بھی اسی لیے ہوتی ہے. جب اس کی گہرائی میں اتر جائے نا کہ بھائی اس کو آپ مانتے ہو, کیا سمجھتے ہو, کیا یہ خالق ہے اس کائنات کا؟ بالکل, وہ کہیں گے نا, یہ کو خالق ہے, یہ نہیں پیدا کر سکتا ہے, پیدا کرنے والا کوئی اور ہے,
तो फिर वो कहते उस तक हमारी रसाई नहीं होती, इसलिए हम इसको याद करते हैं, मेरियां तेरे अगे तेरियां रब अगे, बस मैं इतना, मैं तो तेरे तक पहुंचा सकता हूं। फरमाया नहीं, वही तो मुझे मंजूर नहीं है, वो इबादत नहीं मंजूर। इन्नल्लाह यहकुम बैनहुम, तो झगड़ा हो गया ना, फरमाया फिर अल्लाह पर फैसला डालो, बेशक अल्लाह फैसला करेगा। फीमा हुम फीही यख्तलिफून, उन बातों में जिनमें वो इख्तलाफ कर रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं। इन्नल्लाह ला यहदी, ऐसे लोगों को रास्ता क्यों नहीं नजर आता, फरमाया बेशक अल्लाह ताला रास्ता नहीं दिखाता, मन हुआ काजिब, उसको जो झूठ बोलने वाला है, ये झूठा है, कह रहा है कि ये मुझे करीब करेगा, अल्लाह ने नहीं कहा करीब करेगा, उस जिसको पूज रहा है वो भी नहीं कहता है कि मुझे पूज और मैं तुझे करीब करूंगा, जब ये नहीं है तो झूठ बोल रहा है, कफ्फार नाशुकरा है। अल्लाह दो लोगों को हिदायत नहीं देता, एक झूठे को और दूसरे नाशुकरे को। लव अरादल्लाहु अन यत्तखिज़ वलदा, और मक्का के काफिर सबसे ऊपर जाकर फिर किसकी इबादत करते थे, फरिश्तों की, और वो क्या कहते थे, देखो यहूदी खुदा का बेटा मानते हैं, ईसाई बेटा मानते हैं, बाप बेटे की बात को रद्द कर देता है मगर बेटी की बात को रद्द नहीं करता, बकौल गालिब के जो किसी सैलाब में नहीं डूबते, वो बेटी के दो आंसू के सैलाब में बह जाते हैं बेचारे, दो आंसू बहाए बस बेचारा झुक जाता है, जी ठीक है बेटी जैसी तेरी मर्जी। वो कहते थे कि हम फरिश्तों को बेटियां हैं खुदा की, उनकी पूजा करेंगे, वो हमको अल्लाह के करीब करेंगे। लव अराद अल्लाह, अगर अल्लाह ताला चाहता, अन यत्तखिज़ वलदा, कि वो औलाद बनाता, लस्तफा, तो वो चुन लेता, मिम्मा यखलुकु मा यशा, उस मखलूक में से जिसको उसने पैदा किया, मा यशा, जिसको चाहता, मगर वो किसी को बेटा बनाना चाहता ही नहीं है। सुभानहु, उसकी जात पाक है, वो अल्लाहुल वाहिदुल कहार, वो अल्लाह है अल वाहिद, जो अकेला है, अल कहार, सब पर गालिब है। खलक समावाती वल अर्द, उसी ने तो पैदा किया आसमानों को, वल अर्द, और जमीन को, बिल हक्की, बा मकसद पैदा किया, बे मकसद पैदा नहीं किया, और फिर कायनात को पैदा करके वो लेट गया, सो गया, नहीं नहीं, युकव्विरुल लैला, वो उड़ाता है रात को, अलन नहारी, दिन पर, व युकव्विरुन नहारा अलल लैल, और दिन को उड़ा देता है रात के ऊपर, यही वो अंदाज है जो कभी कहा था, दाखिल करता है रात को दिन में, और दिन को दाखिल करता है रात में, इसको घटाता है उसको बढ़ाता है, इसको ले जाता है उसको लाता है। وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, और उसने काम में लगा रखा है सूरज को और चांद को, كُلٌّ يَجْرِي, हर एक दौड़ रहा है, لِأَجَلٍ مُسَمَّى, एक मुतय्यन मुद्दत पूरी करने के लिए, और ये उसने निजाम बनाया, कोई इसको बिगाड़ नहीं सकता, क्यों, अला सुनो, हुवा العزيز, वो غالب है, उसके निजाम में कोई दखल अंदाजी नहीं कर सकता, अलगफ्फार, मगर गालिब आने के बावजूद वो बहुत ज्यादा माफ कर, अभी भी दरवाजा खुला है, आ जाओ आ जाओ। अल्लाह अकबर, क्या प्यारा अंदाज, खलकाकुम मिन नफ्स वाहिदा, ओ इंसानो तुम गौर करो अपने ऊपर, तुमको पैदा किया एक जान से, अब फिर समझे ना ऊपर वाली बात, वो कि एक तरफ पूरी कायनात की पैदाइश और एक तरफ खाली किसकी, इंसान की पैदाइश, इसमें जो अल्लाह की कुदरत का इजहार हुआ है, गोया वो पूरी कायनात में इतना नहीं हुआ। खलकाकुम मिन नफ्स वाहिदा, उसने पैदा किया तुमको एक जान से, थुम्मा जअला मिन्हा ज़ौजहा, फिर उसी जान से उसका जोड़ा बनाया, वा अनज़ल लकुम मिनल अनआम, और उतारा तुम्हारे लिए चौपायों को, चौपाए ऊपर से गिरे नहीं, पैदा हुए, मगर किस तरह पैदा हुए, जाहिर है सबसे पहले तो कोई ना कोई अल्लाह ने पैदा किया, गोया उसको ऊपर से गिराया, उसके बाद फिर आगे दूसरी भैंसें और दूसरी बकरियां पैदा हुई, जो पहली बकरी थी वो कहाँ से आई, जो पहली भैंस थी वो कहाँ से आई, जो पहली मुर्गी वो कहाँ से आई, वो बहस ना कि मुर्गी पहले थी अंडा पहले था, भाई नहीं कोई उसका जवाब ही कोई नहीं, एक मौके पर जाकर के सब ठहर जाएंगे, इन सबको किसने पैदा किया था, अल्लाह ने पैदा किया, ना मुर्गी थी ना अंडा था। समानियत अज़वाज, ये तीन के आठ किस्म के जानवर हैं जो अरब जिनको अपने खास घर के पालतू जानवर मानते थे, सूरह अनआम में गुजर गया, क्या है वो, मिन अद्दअनि इथनैनि व मिन अल-मअज़ इथनैनि, भेड़ और भेड़ू, बकरी और बकरा, व मिन अल-बकर इथनैनि, गाय और बैल, व मिन अल-इब्ल इथनैनि, ऊंट और ऊंटनी, तो कितने हो गए ये, छह आठ हो गए भाई, बैल दो, बैल और गाय कितने, दो, बकरी बकरा कितने, चार, भेड़ भेड़ू कितने, छह, ऊंट और ऊंटनी कितने हुए, इनको वो जिनको हम हमारे यहाँ बोलते हैं ना माल, ये उनका वो मवेशी थे, जो पशु माल मवेशी घर के जानवर, यखलुकुकुम फी बुतूनि उम्महातिकुम,
वो पैदा करता है तुमको तुम्हारी माओं के शिकम में, मगर किस तरह पैदा करता है? खल्कम मिन बादी खल्किन, एक मर्तबा पैदा करने के बाद दूसरी मर्तबा, कभी तुम क्या होते हो कतरा नापाक, और कभी जमा हुआ लटका हुआ खून, और कभी लोथड़ा, फिर उसके बाद अचानक हड्डियां बनी, सुम्मा खल्कन आखर, फिर एक नई मखलूक बना देता है, लेकिन कहां पैदा कर रहा है? फी जुलुमातिन सलास, तीन अंधेरियों के अंदर ये फैक्ट्री लगी हुई है, माँ के पेट की, उसकी जो पेट की दीवार है उसकी अंधेरी, और उसके बाद अंदर है बच्चेदानी की अंधेरी, शिकम की अंधेरी, और उसके बाद वो झिल्ली जिसके अंदर बच्चा लिपटा हुआ होता है, जो उसके साथ बाहर आती है, उसकी अंधेरी, कितनी अंधेरियां हो गई, तीन अंधेरी, मगर कैसा बना रहा है? खलका का, फसवा का, फादला का, तुझे बनाता है, ठीक बनाता है, अदला का नाप नाप करके बनाता है, एक सूत के बराबर भी कोई छोटा बड़ा नहीं होता है, और हर एक को नई शक्ल देता है। ज़ालिकुमुल्लाह, वो अल्लाह तुम्हारा रब है, ओहो, वो अल्लाह, ज़ालिकुमुल्लाह, वो अल्लाह रब्बुकुम, तुम्हारा रब है, अल्लाह नजर आ रहा है, लेकिन जो उसकी ये शान बयान की ना, तो गोया ऐसा लगा जैसे बंदा पहुंच गया अल्लाह के सामने। ज़ालिकुमुल्लाह, यही अल्लाह तुम्हारा रब है, लहुल मुल्क, उसी की बादशाही है, कोई दूसरा बादशाह नहीं, ला इलाहा इल्लाहू, नहीं है कोई इबादत के लायक उसके सिवा, फअन्ना तुसरफून, तो तुमको किधर फेरा जा रहा है? ये मजहब के ठेकेदार और ये कौम के ठेकेदार तुमको कहां ले लेके फिर रहे हैं? इन तकफुरू फइन्नल्लाहा गनीयुन अनकुम, अगर तुम कुफर करोगे लोगों, तो बेशक अल्लाह ताला गनीयुन, बेनियाज है, उसको तुम्हारी जरूरत नहीं, अनकुम, तुम सबसे बेनियाज। वला यर्दा लिइबादिही अलकुफर, मगर याद रखो वो अपने बंदों के लिए कुफर को पसंद नहीं करता। वइन तशकुरू, अगर तुम शुक्र करोगे, यर्दहु, वो पसंद करेगा उसको, लकुम, तुम्हारे लिए। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़रा, और जान रखो कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। वला तज़िरु, और कोई जान बोझ नहीं उठाएगी, विज़्रा उख़रा, दूसरी जान का बोझ। सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिउकुम, फिर तुम्हारे रब के पास तुम्हारा लौटना है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, तो वो तुमको बता देगा तुम क्या क्या किया करते थे। बता देगा मतलब खाली बता देगा, तुम चोरियां क्या करते थे, डकैतियां डालते थे, शिर्क करते थे, कुफर करते थे, नहीं। कुरान हमारे मुहावरे में उतरा है, हम क्या कहते हैं, बता दूंगा तुझे, बताने का मतलब कि तेरे कामों की तुझे सजा दूंगा। जब भी कुरान कहे बता दूंगा, तो मतलब तुम्हारे करतूतों का तुम्हें जजा मिल जाएगी। और सुनो, कुछ काम वो भी होंगे जो लोगों ने देखे, और कुछ वो होंगे जो लोगों की नजर में ही नहीं रहे, मगर अल्लाह से नहीं छुप सकते। इन्नहु अलीमुम बिदातिस सुदूर, बेशक वो सीनों की बातों को जानने वाला है। वइदा मस्सल इंसाना, और इंसान का हाल क्या है, जब छूती है उसको कोई तकलीफ, दा रब्बहु, पुकारता है अपने रब को। जो 33 करोड़ को मानता है, वो भी कभी ना कभी किसको पुकारता है, रब को, रब्बहु, अपने रब को पुकारता है। मुनीबन इलैही, उसी की तरफ मुतवज्जे होकर। अरब के मुशरिक तो पुकारते थे, पीछे गुजर गया। सुम्मा इज़ा खव्वला हूँ, फिर जब अता करता है अल्लाह ताला नियामतम मिन्हु, अपनी तरफ से उसको कोई नियामत, नसीया, भूल जाता है, माँ उस दुआ को, यदउ इलैही, जिस बात के लिए उसने दुआ मांगी थी, मिन कबलु, इससे पहले, याद ही नहीं। कोई कहता है जी वो आप आए थे ना दुआ कराने के लिए हमारे यहाँ, आप वो कह रहे थे मेरे बेटे को कैंसर हो गया, उसकी हाँ हुआ था कैंसर, कभी ठीक हो गया, वो तो पुरानी बात है, बात खत्म हो गई, कौन याद रखता है इतनी पुरानी बातों को। नसिया, भूल गया, तब क्या कह रहा था, रब्बा रब्बा रब्बा, वजाले लिल्लाही अंदादा। और हैरत की बात ये है कि अल्लाह को तो भूल गया, मगर बना लेता है लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अंदादा, निद्दुन की जमा शरीक, हर वो चीज जिसको अल्लाह के मुकाबले में पुकारा जाए, फहुवा निद्दुन, लियुदिल्लान सबीली, ताकि वो भटकाए लोगों को अल्लाह के रास्ते से, खुद भी भटके और दूसरों को भी। हाय हाय, जिस आदमी ने मुसीबतों में अल्लाह को याद किया और मुसीबतें हट गईं और फिर अल्लाह को भूल गया, अल्लाह उसको क्या कह रहा है? मैं और आप सब गौर करें, हम सब का यही हाल। कुल तमत्ता बि कुफरी का, आप कह दीजिए मजे मार ले बि कुफरी का, अपनी नाशुक्री और अपने कुफर के साथ, कलीलन, थोड़ा सा, इन्नका मिन अस्हाबिन नार, बेशक तू जहन्नमी है, जाएगा जहन्नम में। अम्मुन हुवा कानितुन आना अल्लैल, क्या वो जात, हुवा कानितुन,
जो आजजी करने वाला है, आना अल्लैल रात की घड़ियों में, साजिदन सजदे में रहने वाला है इस हाल में कि वो सजदा करने वाला, वकाइमन इस हाल में कि वो क़याम करने वाला है, यहज़रुल आखिरा आखिरत से डरता है, व यरजू रहमत रब्बिही और अपने रब की रहमत की उम्मीद करता है। क्या वो शख्स क्या हुआ, ये बात यहां रुक कर समझ लें। खुद इसी सूरत में आगे तीन जगह आ रही है और कुरान पाक में बहुत जगह आती है। कुरान पाक कभी क्या क्या कहता है, वो आदमी जो चोरियां करता है और लोगों को सताता है, और सुनो फरमाबरदार ही जन्नत में जाएंगे। अब वो बात अधूरी रह गई कि वो जो चोरियां करता है, बदमाशियां करता है, हुआ क्या उसका, उसको आगे बयान छोड़ देता है कि खुद तलाश करो आगे इसका जवाब क्या होगा। इसको अरबी में कहते हैं अदील। अदील का मतलब कि तलाश करना है कि इसको किसके बराबर किया जा रहा है, अदील पोशीदा है। तो क्या वो आदमी जो आजजी करने वाला, सजदा करने वाला, क़याम करने वाला, आखरत से डरने वाला, अपने रब की रहमत की उम्मीद करने वाला, कमन हुआ आसिन, क्या वो हो सकता है उसके बराबर जो नाफरमान है, जो न रात को याद करता है, ना दिन में याद करता है, ना आखरत से डरता है, न रहमत की उम्मीद करता है, कमन, क्या वो उस आदमी की तरह हो सकता है। ये आपने पोशीदा निकालना है, लेकिन ये बार बार आएगा कुरान पाक में। इसको क्या बोलते हैं, अदील। और खाली तफसीरों में इतना लिखा होता है कि अदील यहां पर पोशीदा है। अब अदील क्या है, आप समझे शायद मेरा दोस्त अदील नहीं जनाब, ये है उसके मुकाबले का, ये यहां पर पोशीदा है, आगे जगह जगह आएगा। क्यों, इंसानी मुहावरों में कुरान उतरा है, हमारे मुहावरे में भी होता है, यूपी वाले अक्सर बोलते हैं ये तो वही है। अब वही क्या है, आगे खुद तलाश करो जी जी जी। قل هل يستوي الذين يعلمون, आप फरमा दीजिए क्या बराबर हो सकते हैं, الذين يعلمون वो जो जानते हैं, والذين لا يعلمون जो नहीं जानते हैं, انما يتذكر اولو الالباب, बेशक नसीहत हासिल करते हैं अक्ल वाले। हमारे अक्सर उलमाए किराम इल्म की शान में और उलमा की शान में इस आयत को पढ़ते रहते हैं, लेकिन यहां किसको कहा जा रहा है जानने वाला आलिम, किसको कहा जा रहा है, हैं भाई, आयत का आधा हिस्सा है ना, ये पूरा करो ना हिस्सा, वो जो कानितुन आना अल्लैल रात की घड़ियों में उठकर अल्लाह के सामने आजजी करने वाला, साजिदन सजदे में पड़ा रहने वाला, कायमन क़याम करने वाला, यहज़रुल आखिरा आखरत से डरने वाला, यरजू रहमत रब्बी, कितनी बातें होगी, छह सिफातें हुजूर, ये छह सिफात जिसमें मिले उसको कह रहा है कुरान, या अलमून जानने वाले। आज जो डिग्री का फड़का लेकर आ जाते हैं लोग सोचते हैं आलिम बन गया, ये नहीं आलिम, ये है आलिम। बोल या इबादिल्लज़ीना आमनु, आप फरमा दीजिए ओ बंद मेरे बंदो, अल्लज़ीना आमनु जो मान चुके हो, इत्तकू रब्बकुम अपने रब से डरो, लिल्लज़ीना अहसनु फी हाज़िहिद दुनिया उन लोगों के लिए जिन्होंने नेक काम किए इस दुनिया के अंदर, उनके लिए हसनतुन उनके लिए आक़िबतुन हसनतुन अच्छा अंजाम है। आप उलमा है, आप तो निकालो ना, वर्दुल्लाही वासिया, ये लफ्ज बताता है कि आयत आखिरी दौर में है, जब हबशा की हिजरत शुरू हो गई है, कोई कहे कि नेकी तो करना चाहता हूं मगर क्या बताऊं हालात नहीं है, पर मैं हालात नहीं तो आग लगा देना हालात को, आगे बढ़ जा दूसरी जगह चले जा, अर्दुल्लाही वासिया अल्लाह की जमीन कुशादा है, पाए मा लंगनेस मुल्क खुदा तंगनेस, इन्नमा युवफ्फा सबिरून बेशक पूरा पूरा अजरहुम अजर दिया जाएगा किनको, अस्साबिरून डट जाने वालों को, डट जा, अगर नहीं तुझे अपने गांव में माहौल मिलता है दूसरे में चला जा, मगर डट गिरो दीन के ऊपर, उनको अजर दिया जाएगा पूरा पूरा, बगैर हिसाब, बगैर हिसाब के, बगैर हिसाब के मतलब इतना दिया जाएगा जितना उनके दिमाग और ख्याल में भी ना हो, बगैर गिनती के। قل انی امرتو ان اعبد, वैसे बगैर हिसाब के तीन माना मैंने पीछे किए थे, एक वो जो बगैर मुशक्कत के मिले, एक वो जो जिसका आखिरत में हिसाब न देना पड़े, एक ये माना बगैर हिसाब के माना के अमल कम हो और सिला उसका ज्यादा मिले, लेकिन यहाँ आखिरत की बात है ना, तो यहाँ एक ही माना बेहिसाब उनको मिलेगा। قل انی امرتو ان اعبد اللہ, आप फरमा दीजिए बेशक मुझे हुक्म दिया गया, अन अबूद अल्लाह मैं अल्लाह की इबादत करूं, मगर कैसे, मुखलिसल्लाहुद्दीन दीन को, इबादत को अल्लाह के लिए खालिस करके,
तीसरी मरतबा लफ्ज आया ये, और सुनो, वह उमिर तुली अन अकूना अव्वल अल मुस्लिमीन, और मुझे हुक्म दिया गया कि मैं हो जाऊं अव्वल अल मुस्लिमीन, सबसे पहला फर्मा बरदारी करने वाला। कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी, ओ ना फरमानो, तुम्हें खुदा से डर नहीं लगता, मुझे डर लगता है। कुल इन्नी असैतु इन्नी अखाफु, आप फरमाइए बेशक मैं डरता हूँ, इन असैतु रब्बी, अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूँ, मैं डरता हूँ, अज़ाब यौमिन अज़ीम, बहुत बड़े दिन के अज़ाब से। कुल अल्लाह, आप कह दीजिए अल्लाह आबुदु, मैं तो अल्लाह ही की इबादत करता हूँ, मुखलिसल्लहु दीनी, अपनी इबादत को उसके लिए खालिस करके। कितनी मरतबा आ गया, चौथी मरतबा आ गया, अल्लाह अकबर, बार बार कहा जा रहा है दीन को उसके लिए खालिस करो। दीन जब तक उसके लिए खालिस नहीं, कुछ उसकी भी इबादत और कुछ और की भी, जिसको आज क्या बोलते हैं, कट्टरपंथी नहीं बनना चाहिए आदमी को, तो क्या बनना चाहिए, काम मुनाफिक बनना चाहिए, आधा इधर रहे आधा उधर रहे, बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह, बा ब्राह्मण राम राम, हाफिजा अगर वसल जोई, सुलह कुन हर खास आम। ये किसी ने कहा अगर कोई मरतबा चाहते हो तो क्या करो, सबसे दोस्ती रखो, बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह, बा ब्राह्मण राम राम, मुसलमान मिले तो उसके सामने माला तस्बीह घुमाने शुरू, अल्लाह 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 अल्लाह, वो भी वोट देगा, ब्राह्मण मिले राम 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 करते रहो, वो भी वोट देगा, दोनों से वोट चाहिए तुम्हें। ये इस दौर की बदतरीन आजमाइश है कि इसमें वो तबका पैदा हो गया जो क्या कह रहा है कि सबको जोड़ते चलो जी, बस बखरे बखरे रस्ते, सबकी मंजिल एक है। फअबुदू माशी तुम, मुझे ये अल्लाह ने हुक्म दिया मैं उसी की इबादत करूँ, फिर तुम इबादत करो माशी तुम जिसकी तुम चाहो, मिंदूनी ही उसके सिवा, मगर सुनो तुम्हारा नतीजा क्या निकलेगा। कुल इन्नल खासिरीन अल्लदीना खसिरू अनफुसहुम, आप फरमा दीजिए बेशक खसारे वाले, नुकसान वाले, बर्बाद होने वाले लोग, घाटे वाले लोग वो हैं, अल्लदीना खसिरू अनफुसहुम, जिन्होंने खसारे में डाला अपने आप को, यौम, जो खसारे में डाल देंगे अपने आप को, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, वाहलीहिम, और अपने घर वालों को भी डालेंगे। अल्लाहु अकबर, और घर वालों से मुराद वो भी, और उनके मानने वाले भी, और उनके रिश्तेदार भी, घर वाले भी, और उसके ताल्लुक वाले भी, उनके चेले भी। अला ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन, सुनो यही तो सबसे बड़ा नुकसान, क़यामत के दिन जो अपने आप को नुकसान में डाले, कोई कहे कोई फर्क नहीं पड़ता, जहन्नम ही तो जाना है। अच्छा, जहन्नम किसको समझा हुआ है, लहुम मिन फौकिहिम ज़ुलल, उनके लिए मिन फौकिहिम ज़ुलल, उनके ऊपर भी सायबान होंगे, मिनन नार, आग के ऊपर भी आग के सायबान, और वमिन तहतिहिम ज़ुलल, और उनके नीचे भी सायबान होंगे, मिनन नार, छुपा हुआ है आग के। मगर सायबान, साया करने वाली चीज ऊपर होती है, नीचे तो नहीं होती है, तो यूं समझिए कि या तो मुशाकला है, उलमा समझ गए इसको कि ये अरबी का अंदाज है कि एक बात को जिस लफ्ज में बयान किया जाता है दूसरी को भी उसी में बयान कर दिया जाता है। कहना यह था कि ऊपर भी आग होगी और नीचे भी आग, लेकिन ऊपर की आग को कहा कि आग का साहिबान होगा, तो नीचे की आग को भी कह दिया कि नीचे भी क्या होगा, आग का साहिबान। या यूं कहा गया कि नहीं, जहन्नम के भी मंजिलें हैं, तो एक मंजिल चौथी मंजिल पर एक रह रहा है, तो ऊपर वाली मंजिल इसके लिए साहिबान, और इसकी वाली मंजिल नीचे वाले के लिए साहिबान। अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना मिन्हा, ज़ालिका युख़विफुल्लाहु बिही इबादहु, ये है वो बात जिसके जरिए से अल्लाह अपने बंदों को डराता है। या इबादी फत्तकून, ओ मेरे बंदो मुझसे डरो। देखो, यहां मैंने पिछले साल भी एक बात कही थी, कुछ लोगों को हैरानगी सी हुई, क्या जन्नत की खुशखबरी दे करके लोगों को नेकियों के लिए तैयार करना यह भी मकसूद है, और जहन्नम से डरा करके गुनाहों से रोकना यह भी। बाज लोग कहते हैं छोड़ो जन्नत और जहन्नम को, गालिब ने भी जोश में कहा मैं कोई मजदूर थोड़ा हूं, मजदूरी के लिए काम करूं। अरे बेवकूफ, मजदूरी नहीं मिलेगी तो क्या मिलेगा, मजदूरी तो मिल रही है आखिरत में। मालूम हुआ कि ये ऐसे ही हालात जज्बाती बातें हैं, और कुछ बुजुर्गों के साथ जो लोगों ने बातें जोड़ी हुई हैं, हमारे मौलवी बयान करते रहते हैं कि एक हाथ में उन्होंने क्या किया, पानी लिया, और एक हाथ में आग ली। कहा ये कहाँ जा रहे हो, कहा जहन्नम को जलाना बुझाना चाहती हूँ, जन्नत को जलाना चाहती हूँ, किस लिए, ताकि लोग इबादत करें सिर्फ किसके लिए, अल्लाह ही के लिए। ये खाली कहने की बातें, अल्लाह कह रहा है कि ये वो सजा है जिससे अल्लाह बंदू को डराता है। मालूम हुआ कि इससे डरना भी मकसूद है, अल्लाह डरा रहा है, तो हम क्यों कहेंगे हम ही डराएंगे, अल्लाह डरा रहा है, जन्नत की खुशखबरी अल्लाह दे रहा है, और वो बातें साबित नहीं है, वो ऐसी हवाई बातें हैं, सनद होनी चाहिए, हमारे ऐसे हवा में बात थोड़ी चल जाती है।
वल्लदीन अज्तनबुत तागूत, और ये जो लोग ऊपर भी आग और नीचे भी आग इनके मुकाबले में, वल्लदीन वो लोग इज्तनबू जो बचे अत्तागूत अत्तागूत से। ये तागूत क्या चीज है, किसी ने कहा बुत और किसी ने कहा शैतान, लेकिन अच्छी बात कही उन्होंने जिन्होंने कहा हर वो ताकत जो इंसान को नाफरमानी की तरफ ले जाती है, चाहे वो इंसानों की हो, चाहे वो शयातीन की हो, चाहे वो जिंदों की हो, चाहे वो किसी और की हो, वो सब के सब तागूत हैं। ईमान वाला क्या करता है, इन सारे तागूत को ललकारता है। वल्लदीन अज्तनबु तागूत, जो तागूत से बचे, अय्याबुदूहा कि वो तागूत की पूजा करते। अगर शैतान मुराद ने तो शैतान की कोई मूर्ति बना के पूजा करता है, उसकी बात को मानना उसकी पूजा है। वानाबू इलल्लाह, और वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो गए। लहुमुल बुशरा, उनके लिए खुशखबरी है। अब देखो अल्लाह खुशखबरी दे रहा है, फबशिर इबादी, मेरे बंदों को खुशखबरी दे दीजिए। कौन है बंदे, अल्लज़ीन यस्तमीउनल क़ौला, जो सुनते हैं बात को, ये कुरान को सुनते हैं, फयत्तबिउन अहसनहु, फिर अमल करते हैं, पैरवी करते हैं उसमें सबसे अच्छी बात की। एक बात तो यह है कि कुरान की हर बात है ही अच्छी है, और दीन की सारी बातें हैं ही अच्छी हैं। अहसन, अहसन का माना ज्यादा अच्छी, लेकिन दूसरा ये माना भी किया गया कि वो बड़ी चीज को लेते हैं छोटी चीज को। मतलब आज रमजान का महीना है और कोई सफर में जा रहा है रमजान में, तो रोजा कजा करने की भी इजाजत है, लेकिन रख लेना बेहतर है। और बहुत बूढ़ा है बेचारा, उसके लिए इजाजत है कि फिदिया दे दे, बिल्कुल बेचारा रख नहीं पा रहा है, लेकिन अगर हिम्मत करके रख ले तो ये और ज्यादा है। तो मालूम हुआ कि उसको किस पर अमल करना चाहिए, अहसना हो, ज्यादा अच्छी बात के ऊपर। उलाइकल्लज़ीना, ये है वो लोग, हदाहुमुल्लाह, जिनको अल्लाह ने हिदायत दी है, वो उलाइकहुम उलुल अलबाब, और ये हैं अकल वाले। किसको कह रहा है कुरान अकल वाले, वो नहीं जो बड़े बड़े एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं, जो बड़े बड़े इंटरव्यू फेस करते हैं, नहीं नहीं, ये हैं अकल वाले। अफमन हक अलैही कलिमतुल अज़ाब, तो क्या वो आदमी जिसके ऊपर अजाब की बात पक्की हो चुकी है, जिसके ऊपर 302 का दफा लग चुका है कि अब तो इसको फांसी लगनी लगनी है, अफा अंत तुनकिदु मन फिन्नार, तो क्या आप छुड़ा सकते हैं उसको जो जहन्नम के बीच में जल जा चुका है। ये बहुत मुबालगा किया गया, ऐ रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गोया के इन लोगों के ऊपर अजाब की दफा अब लग चुकी है और इनके लिए जहन्नम वाजिब हो चुकी है। किन के लिए, अबू जहल उत्बा जैसों के लिए, तो क्या आप इनको जहन्नम से खींच के लाओगे। लाकिन अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम, यहाँ पर भी अदील पोशीदा है, अफमन हक़्क़ अलैही कलिमतुल अज़ाब, वो जिसके ऊपर अजाब की बात पक्की हो चुकी है, तो आगे छुपा हुआ ना का मान, क्या वो हो सकता है उसकी तरफ जन्ना, जो कहां पर है, जन्नत में, ये जहन्नम में पहुंच चुका है। लेकिन अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम, लेकिन वो लोग जो बचे अपने रब से, डरते रहे, लहुम गुरफुम मिन फौकिहा गुरफ, उनके लिए तो ऊपर की मंजिलों के हैं बाला खाने हैं, गुरफ उनके ऊपर बाला खाने, मबनियतुन बने हुए हैं मंजिलों पर मंजिलें, तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, उनके नीचे से नहरें बहती हैं। अब ये नहरें, ये भी मुमकिन है कि उनके बागों के नीचे बह रही हैं, घरों के नीचे बह रही हैं, लेकिन जो 6666वीं मंजिल पर है, तो वो क्या तैरने के लिए नीचे आएगा। लगता है कि उसी के मकान के नीचे नहर बह रही है, उसी के मकान के सामने नहर बह रही है। अब ये 6666वीं मंजिल के ऊपर नहर कैसे बहेगी, अल्लाह की कुदरत से कोई मुश्किल है, कुछ मुश्किल नहीं है। वादल्लाह, ये अल्लाह का वादा है, ला युखलिफुल्लाहुल मीआद, अल्लाह वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता है, उसके वादे को मानो। अलम तरा अन्नल्लाह अंजल मिनस समाई माआ, ए कुरान पढ़ने वाले अल्लाह की कुदरत पर गौर कर, क्या तूने नहीं देखा, अन्नल्लाह कि अल्लाह ताला अंजल उतारता, मिनस समाई ऊपर से, माअन पानी, फसलकहु, फिर वो उसको दाखिल कर देता है, सलका का लफ्ज़ी माना पिरो देता है, तो गोया पानी जमीन के अंदर क्या हो जाता है, जैसा कि मोती डोरे में पुर जाते हैं, इस तरह ये पिरोया जाता है, फिर अल्लाह उसको, लेकिन हम आसान तर्जमा करेंगे, दाखिल करता है उसको, ये ना भी आ यम्बो की जमा, यम्बो के माने चश्मा, चश्मों की शक्ल में, फिर फिल अर्दी जमीन में, वहां से निकलते हैं वो हैं, उसमें फिर कुदरती पाइप लाने बनती हैं, है ना, कभी पहाड़ की चोटी के ऊपर पानी होता है ना, तो आदमी हैरान होता है, यार चश्मा तो बर्फ से पिघल करके बनता है, लेकिन ये चोटी पर कहाँ से पानी आया,
तो जो तबकातुल अर्ज के माहिर हैं तो क्या बताते हैं कि शायद किसी मुल्क में, किसी इलाके में, कोई शायद रूस में कोई चोटी इससे ऊंची है, वहां से एक कुदरती पाइप लाइन चली हुई है जो यहां से फट के बाहर निकल रही है। निकल नहीं रही है, अल्लाह निकाल रहा है। पहाड़ों में चश्मे, अच्छा पहाड़ की चोटी पर चश्मा होता है, सिवाय इसका कोई जवाब नहीं है कि उन दरिंदों के लिए, उन परिंदों के लिए, उन जानवरों के लिए जिनके लिए मैदानों में आना मुश्किल था, उनके लिए वहां इंतजाम कर दिया, चलो वहीं पीते रहो। अल्लाह फसल का हो तो अल्लाह ने उसको दाखिल किया यह नाबिया चश्मों की शक्ल में, फिल अर्द जमीन में, सुमयुखरिजु बिही ज़रअ, फिर निकालता है उसके जरिए से अल्लाह ताला खेती को, मुख्तलिफन अलवानुहु, उसके रंग मुख्तलिफ होते हैं, सुमयहीजु, फिर ये खेती खुश्क होती है, पकती है, फतराहु मुस्फर्रा, फिर तो देखता है खेती को पीला पड़ा हुआ, सुमयजालुहु हुतामा, फिर वो खेती अल्लाह उसको कर देता है चूरा चूरा। क्या कह दिया, ये कुरान का कमाल है, बात कहीं से शुरू कर देता है, खींच करके असल मकसद की तरफ ले आता है। कहा ये देखो पानी बरसा, जमीन जिंदा हुई, खेती लहलहाने लगी और सब्जा उगा, और कुछ दिन के बाद चूरा चूरा हो गया, यूं एक सर्कल पूरा हुआ। ठीक है, ये सर्कल कुछ दिनों में पूरा हो गया, कुछ महीनों में पूरा हुआ, तो खुद इंसानों का सर्कल भी कैसा है, एक बंदा पैदा हुआ, जवान हुआ और बुढ़ा हुआ और चूरा चूरा हो गया है। बकौल अकबर इलाहाबादी के, हम क्या बताएं, हम क्या कार है नुमाया कर गए, बीए किया पेंशन ली, बीए किया नौकर हुए पेंशन ली और मर गए, इतनी नाम है जिंदगी का। हाय हाय, एक सर्कल चल रहा है, जिस तरह ये सब्जा सूखा और सूख करके पीला पड़ा और पीला पड़ के चूरा हो गया, यही हाल है, हम भी बुढ़े हुए और बुढ़े होके फिर सूखने लगे, हवास ने काम करना छोड़ दिया और फिर कब्र में चूरा चूरा हो गए। इन फी ज़ालिका लज़िक्रा लिउलिल अल्बाब, इन बातों में अकल वालों के लिए नसीहत है। अफ़मन शरह अल्लाह, मगर नसीहत हासिल कौन करे अकल वाला, अकल वाला कौन है, जिसका सीना अल्लाह दीन के लिए खोल देता है। अफ़मन शरह अल्लाह, तो क्या वो आदमी जिसका खोल दिया अल्लाह ने सदरहू, उसका सीना लिल इस्लामी, इस्लाम के लिए, फहुआ अला नूरिन मिन रब्बी, तो वो अपने रब की तरफ से एक लाइट पर है, एक रोशनी पर है, और उस रोशनी में वो सफर कर रहा है, अंधेरों में धक्के नहीं खा रहा है, तो क्या वो आदमी, आगे क्या कहा, कुछ भी नहीं। फवैलुल लिल कासियती, हलाकत है उनके लिए जिनके दिल सख्त हो गए हैं मिन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की याद से, ना उनको जिक्र नसीब होता, ना अल्लाह की याद नसीब होती, और ना उनको लाइट नसीब होती। उलाइका फी ज़लालिम मुबीन, ये लोग हैं खुली हुई गुमराही में। अब आप उलमाए किराम बताओ क्या हो गया यहां पर, बोलो ना। अफमन शरह अल्लाह सदरहु लिल इस्लामी फहु अला नूरिन मिन रब्बी, जुमला पूरा हुआ, बोलो ना, ये पूछना चाहता हूं, जुमला पूरा, तो क्या कहेंगे क्या हो गया। अदील पोशीदा है वो आदमी जिसका सीना अल्लाह ने दीन के लिए खोल दिया और वो अपनी रब की तरफ से एक रोशनी पर है। कमन कुसिया कल्बुहु, क्या उसकी तरह हो सकता है जिसका दिल पत्थर है। और तुबी आला कल्बिही, या उसके दिल के ऊपर मोहर लगा दी गई है, उसके बराबर हो सकता है। यह अदील कहां से निकालेंगे, इसी में से आगे पीछे। अल्लाहु नज़ला अहसन अल-हदीस, अल्लाह है वो जो उतारता है बेहतरीन बात को। किताबम मुतशाबिहा, बेहतरीन हदीस को, हदीस किसको का, बात क्या है बात, ये कुरान। किताबम मुतशाबिहा, ऐसी किताब उतारता है जिसका मजमून आपस में मिला जुला है, एक दूसरे की मुखालफत नहीं करता। मसानिया, बार बार दोहराया जाता है, और अल्लाह मुझे भी नसीब करे और आपको भी, क्या तक्शइर्रु मिन्हु, इससे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जुलूदुल्लदीना, उन लोगों की खालों पर, यख्शौन रब्बहुम, जो अपने रब से डरते हैं। जब वो कुरान पढ़ते हैं तो उनकी खालें रोंगटे खड़े हो जाते हैं, फल खड़े हो जाते हैं, ऐसा है जहन्नम है। जी हाँ, सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम, फिर कुरान पढ़कर उनकी खालें नरम होती हैं। व कुलूबुहुम, असल में तो दिल नरम होते हैं, मगर दिल की नरमी का इतना असर है कि खालों पर भी जाहिर होता है। किधर नरम होते हैं, ला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की याद के लिए। ज़ालिका हुदल्लाह, ये है अल्लाह की हिदायत,
यहदी भी वंशा, ये हिदायत देता है अल्लाह जिसको चाहता है। वो मैं युज़लिलिल्लाह, और जिसके गुनाहों की वजह से अल्लाह उसको गुमराह कर दे, फमा लहू मिन हाद, नहीं है उसके लिए कोई हिदायत देने वाला। फिर तवज्जो, अफमन यत्तकी बिवजहिहि सूअल अज़ाब यौमल क़ियामा, क्या वो आदमी यत्तकी बिवजहिहि सूअल अज़ाब, गलत होगी तो तेरा, क्या वो आदमी जो बचाता है अपने चेहरे के जरिए से, जो बचाएगा अपने चेहरे के जरिए से सूअल अज़ाब, बदतरीन अज़ाब को, यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन, अपने चेहरे से बचाएगा, मतलब दुनिया में आदमी को कुछ भी मार पड़े तो आदमी क्या करता है, चेहरे को बचाता है। हालांकि तलवार पड़ रही है तो बाजू कट जाएगा तो चेहरा बचेगा, लेकिन आदमी की फितरत है वो क्या करता है, चेहरा बचाता है। हाय रे क़यामत, हाय रे जहन्नम, इसका नाम जहन्नम है कि वहां चेहरे को नहीं बचाएगा बल्कि बाजू तो पीछे बंधे हुए होंगे और आदमी को चेहरे के बल जहन्नम में डालेंगे, तो फिर चेहरे के जरिए से अजाब को बचाएगा। हाय हाय, अपने चेहरे से बचा रहा है मगर चेहरे को भी बचा पाएगा नहीं। अब दोबारा तवज्जो, अफमन यत्तकी, तो क्या वो जो बचाएगा भी वजही ही अपने चेहरे के जरिए से सूअल अज़ाब, बदतरीन अज़ाब को, यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन। बात पूरी हुई तो क्या हुआ, अदील पोशीदा है, तो क्या निकालेंगे अदील, कमन अमीना मिनहु, क्या हो सकता है ये उसकी तरह जो जहन्नम से बच जाएगा और जन्नत में चला जाएगा। वकील अलज़ालिमीन, और कहा जाएगा इन जालिमों से, आप कहेंगे ये पोशीदा क्यों रखा गया, भाई इसी से तो कलाम में लुत्फ पैदा हो रहा है। बातिल से दबने वाले, ए आसमान नहीं हम, सो भार कर चुका तू इम्तिहान हमारा। क्या इकबाल ये समझता है कि आसमान इम्तिहान ले रहा था, बोलो, ये कलाम में जोर पैदा करने का एक तरीका है बस, और कुछ नहीं। वकील अलज़ालिमीन, और कहा जाएगा जालिमों से, ज़ूक़ु मा कुंतुम तकसिबून, चखो जो तुम कमाया करते थे, कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, झूठ कहा था उन लोगों ने जो इनसे पहले थे, फ़ाताहुमुल अज़ाब, उनके पास भी मेरा अज़ाब आया, मिन हैथु ला यशऊरून, वहां से जहां से उनको पता भी नहीं चला, फ़ाज़ाक़हुमुल्लाह, तो चखाया अल्लाह ने उनको अलखिज़्या, रुसवाई को, फिल हयाति दुनिया, दुनियावी जिंदगी में, वल अज़ाबुल आख़िरति अकबर, और आखरत का अज़ाब बहुत बड़ा है, लौ कानु यालमून, काश के लोग इसको समझें, वलकद रबना लिन्नासि फी हाज़ल क़ुरआन मिन कुल्लि मसल لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ। आहा, कैसे कैसे समझाया अल्लाह ने, وَلَقَدْ رَبْنَا, और यकीनन हमने खोल खोल कर बयान किया, लिन्नासी लोगों के लिए, फी हाज़ल कुरआन, इस कुरान में, मिन कुल्ली मसल, हर एक मिसाल को, हर एक तरीके को, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, ताकि वो नसीहत हासिल करें, कुरआनन अरबिया, आहा, बार बार पढ़ने वाली चीज है, अरबियन, अरबी जबान में है, गैर दीवजिन, टेढ़ वाली नहीं है, इस कुरान के जरिए से, यानी कुरान बिकुरान अरबियन भी, मनसूब बिनज़्ल खाफिज, ये आसान ग्रामर हो जाएगी, इस कुरान के जरिए से जिसमें टेढ़ नहीं है, ये साफ साफ अरबी में है, लअल्लहुम यत्तकूना, ताकि लोग बाज आ जाए, ताकि लोग बचें किससे, अशिरका, शिर्क करने से, नाफरमानी से, लेकिन लोग बाज नहीं आते। ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل, एक जबरदस्त मिसाल पेश की जा रही है लोगों, अल्लाह हर तरीके से समझाता है, एक तरीके से समझा रहा है। एक आदमी है, आज की जुबान में पहले समझाता हूं, वो एक ही वक्त में 20 लोगों का नौकर है, और एक आदमी है, एक ही का नौकर है, अब 20 लोगों का नौकर है, एक कहता है चाय बना, दूसरा कहता है पानी ला, तीसरा कहता है लस्सी ला, चौथा कहता है रोटियां बना, किसका काम करेगा, हैं, परेशान बेचारा। अब ये तो नौकर है, एक है गुलाम, गुलाम खरीदा हुआ, और खरीदे हुए की कोई हैसियत ही नहीं है, एक गुलाम है 33 करोड़ का, और वो हैं भी आपस में मुतशा की सोना चिड़चिड़े, और बुखारी ने तर्जमा किया, ला यर्दा अनिल इंसाफ, जो इंसाफ पर राजी नहीं होते हैं वो, जिनको इंसाफ पसंद नहीं है, ऐसे वो आपस में उसके मालिक हैं, चिड़चिड़े किस्म के, 10 लोगों ने मिलकर एक गुलाम खरीद लिया, अब 10 उसके मालिक हैं, एक एक ऑर्डर दे रहा है, दूसरा दूसरा, अब इसके लिए चाय नहीं लाए, एक थप्पड़, उसके लिए पानी नहीं लाया, दूसरा थप्पड़, उसने कहा रोटी बना कर ला, इसको मौका नहीं मिला, उसने 2 लाते मारे,
तीसरे ने कहा जल्दी जल्दी मेरे लिए लस्सी बना के ला। लस्सी नहीं मिली, दो डंडे मिले उसको। क्या बना इस गुलाम बेचारे का? फिर ये तो 10 आदमियों का गुलाम था, तो जो 33 करोड़ का गुलाम बने, क्या बचेगा उस बेचारे का? किसको खुश करेगा? खुद उनसे पूछो, वो परेशान है। लेकिन नई बात समझ रहे हैं, कहते हैं जे इसको कपड़े लगाओ, उसको कपड़े लगाओ, इसके पास जाओ, इसकी डंडोत की वो नाराज, उसके पास पहुंचे ये नाराज, जाए कहां कहां। ज़रबल्लाहु मसला, अल्लाह पेश करता है मिसाल, रजुलन एक आदमी की, फीही शुरका, एक गुलाम की, जिसमें कई शरीक हैं, मुतशाकिसून, जो आपस में चिड़चिड़े हैं, या बुखारी के मुताबिक जो आपस में इंसाफ करने पर राजी, वरना हो सकता था टाइम बांट लेते, टाइम भी नहीं बांटते, हर एक कहता नहीं मेरा गुलाम है। वह रजुलन सलमल्ली रजुल, और एक आदमी वो है जो पूरे का पूरा एक ही का गुलाम है, किसी और का गुलाम हाय हाय, एक का गुलाम है। हल यस्तवियानी मसला, क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। एक सजदा जिसे तू गरा समझता है, हजार सजदों से इंसान को देता है नजात। एक के आगे झुक जा, सबसे नजात। और सबके आगे गए तो फिर वहां इकबाल नहीं पहुंचा, वहां का पई बंदगी नहीं कबूल मेरी, सजदा कर दिया मथड़ा कस गया। वो हमारी जुबान वाले ने कहा ओह, फरमाया फिर माथा भी घिस जाएगा, तेरी कबूलियत ही नहीं होगी वहां। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। बल अक्सर हम ला यालमून, बल्कि अक्सर लोग जानते नहीं। ये बातें सुनते थे मक्का के मुशरिक, गुस्सा आता था, तो झुंझलाहट में ना खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, उर्दू का मुहावरा है, फिर कहते हैं कि मरेगा ना हमारी जान छूटेगी, जब तक नहीं मरेगा तब तक जान नहीं छूटेगी। तो फिर कहा दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना। अगर ये मरे मर जाएंगे, दुनिया से चले जाएंगे, ये मर जाना कोई ऐब है? तुम भी तो मरोगे आखिर, तुम भी तो चले जाओगे। इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून, बेशक आप हैं मय्यितुन वफात पाने वाले, व इन्नहुम मय्यितून, और बेशक वो भी हैं वफात पाने वाले। ثم انكم يوم القيامه عند ربكم تختصمون, फिर तुम सब के पास, सब अपने रब के पास, تختصمون झगड़ा करोगे। فمن نظلم ممن كذب على الله, तो कौन है उससे बड़ा जालिम, ممن كذب على الله, जो अल्लाह के ऊपर झूठ बोले, अल्लाह ने इनको अपना शरीक नहीं बनाया, और वो क्या कहे कि ये खुदा के शरीक हैं। وكذب بالصدق, और सच को झूठ कह दे, इज जाहु, जब सच उसके पास आ जाए। अलैस फी जहन्नम, क्या नहीं है जहन्नम में मसवल लिल काफिरीन, काफिरों के लिए ठिकाना? ऐसे जालिमों का जहन्नम के सिवा कोई और ठिकाना नहीं हो सकता है। सोने वाले जाग जाओ, कुरान तो मुर्दों को जिंदा करता है। वल्लजी जाअ बिस्सिद्क, और उसके मुकाबले में वो जात जो सच लेकर आए, वो सद्दक बिही, और वो जिसने उस सच को सच कहा, उलाइका हुमुल मुत्तकून, ये हैं परहेजगारी इख्तियार करने वाले। कौन लेकर आए सच को? हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कौन है जिन्होंने उसको सच कहा? बोलो ना। कहा गया हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, लेकिन इमाम राजी कहते हैं कि नहीं, इंसाफ यह है कि सारी उम्मत को कहिए, जो जो क़यामत तक इस दीन को मानते रहेंगे वो हैं जो सद्दक बिही, उस सच को क्या कर रहे हैं, सच मान रहे हैं। इंशाअल्लाह ये सारे हुमुल मुत्तकून, सब परहेजगार हैं। लहुम्मा यशाउन इंदा रब्बिहिम, क्या मिलेगा इनको इनके रब के पास? फरमाया इनके लिए मा यशाउन, जो वो चाहेंगे वो सब मिलेगा, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास। ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, ये है नेकोकारी करने वालों का बदला। लियुकफिर अल्लाहु अन्हुम, ताकि मिटाए अल्लाह ताला उनसे अस्वा अल्लज़ी यामिलु, उन कामों की बुराइयां जो वो किया करते थे। ये जिन्होंने इसको सच कहा, जिन्होंने इसको सच माना, जो जब तक सच नहीं माना था उससे पहले वो गुनाह कर रहे थे, फरमाया अल्लाह इनको ये दीन अता फरमाएगा। किस लिए? ताकि इनकी बुराइयां मिट जाएंगी, और क़यामत बपा होगी किस लिए? ताकि इनके उन तमाम गुनाहों को माफ करके अल्लाह ताला यजज़ियहुम, उनको बदला देगा। अजरहुम, उनका अजर देगा उनको बदले में। किन का अजर? बि अहसनिल लज़ी कानू यामलून, उन बेहतरीन कामों का जो वो किया करते थे। यहां भी वो इस्तेमाल होगा कि अहसन, सबसे अच्छे कामों का बदला देगा, तो जो कम दर्जे के अच्छे हैं उनका बदला नहीं मिलेगा। तो जवाब वही है कि ये बताया जा रहा है कि मोमिन को कैसा करना चाहिए, मोमिन के काम सबसे
احسن ہونے چاہیے. اور یا یہ کہیے کہ احسن معنی میں حسن کے ہیں. علیس اللہ بکاف عبدہ. اور جب یہ مضمون سنایا جاتا تھا نا تو ابو جہل کیا کہتا تھا, کوئی بات نہیں ابھی تو حبل سویا ہوا ہے نا, جب وہ بڑا خدا جاگے گا نا ہمارا, بڑی شکتی والا ہے, بیڑا غرق کر کے چھوڑے گا آپ کا. اللہ نے فرمایا علیس اللہ بکاف عبدہ, کیا اللہ کافی نہیں اپنے بندے کے لیے, اللہ کافی نہیں. ویخوفونک, اور وہ ڈراتے ہیں تجھ کو, بالذین, ان ہستیوں سے, من دونہی, جو اس سے علاوہ ہیں. ومن یضلل اللہ, یہ کیا بے وقوفی ہے. اصل بات یہ ہے کہ اللہ جس کو اس کے گناہوں کی وجہ سے گمراہ کر دیتا ہے, فما لہ من ہاد, نہیں ہے اس کو کوئی راستہ دکھانے والا. ورنہ ڈرا رہے ہیں کہ یہ تیرا بیڑا غرق کر دیں گے, اچھا ڈرتے بھی ہیں خود, اور یہ نہیں سوچتے کہ ان کا تو کچھ بھی نہیں بگڑ رہا ہے اور ہم کس لیے ڈر رہے ہیں. یعنی یہ سوچتے ہیں کہ یہ بت ناراض ہو جائیں گے, بیڑا غرق ہو جائے گا, ارے جو ان کو نہیں مانتے ان کا کیوں نہیں ہو رہا ہے, اتنی بھی عقل نہیں ان کو. وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ, اور جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے, فَمَا لَهُ مِن مُضِلّ, اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا ہے, ہے ہی نہیں کوئی گمراہ کرنے والا. اکیلی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا سلام ہو ان پر, سارے مکہ والے فرعون مل کر ان سے ایمان نہیں چھین سکے. علیس اللہ بعزیز, کیا اللہ غالب نہیں, انتقام بدلہ لینے والا نہیں, تم سے لے گا. مگر شرک بھی کیسا ہے ان کا, ابھی پیچھے کہا نا مخلص اللہ الدین, دین کو اس کے لیے خالص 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 بار بار کیوں کہا جا رہا تھا, کہا اس لیے کہا جا رہا تھا کہ مکہ کے کافر بھی توحید کو مانتے ہیں مگر خالص کو ماننے کے لیے تیار, کیسی توحید کو مانتے ہیں. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, قسم بخدا اگر آپ ان سے پوچھیں گے, من خلق السماوات, کس نے پیدا کیا آسمانوں کو, والارض, اور زمین کو, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, کہیں گے ضرور بضرور اللہ نے پیدا کیا. ارے جب اللہ کو مان گئے تو پھر دوسرے کی پوجا کیسے کرتے ہو. قل افرائیتم, آپ فرما دیجئے, کیا تم نے غور نہیں کیا, ما تدعون, جن کو تم پکارتے ہو, من دون اللہ, اللہ کے سوا, لات عزا حبل سب, ان ارادنی اللہ, اگر اللہ چاہے میرے ساتھ بزرن کوئی تکلیف کا معاملہ کرنا, حل ہن کاشفات, کیا ہیں وہ ہٹانے والیاں, ضرری ہی اس کی تکلیف کو, کون کون ہے جو اللہ کی دی ہوئی تکلیف کو ہٹا سکیں, او ارادنی برحمت, یا اللہ ارادہ کرے میرے ساتھ مہربانی کرنے کا, حل ہن ممسکات رحمتی ہی, کیا وہ ہیں اس کی رحمت کو روکنے والیاں, کون کون سی روکے گی. قل حسبی اللہ, کہہ دیجئے اللہ میرے لیے کافی ہے, علیہ یتوکل المتوکلون, اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے بھروسہ کرنے والوں کو. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل, آپ فرما دیجئے اے میری قوم تم بھی عمل کرو اپنے طریقے پر, میں عمل کر رہا ہوں اپنے طریقے پر, فسوف تعلمون, ان قریب تم جان لو گے, ان قریب پتہ چلے گا, بادل چھٹنے دو, کیا پتہ چلے گا, میں آتی ہی, کون ہے وہ جس کے اوپر آئے گا عذاب, ایسا عذاب, یخزی ہی, جو اس کو رسوا کر دے گا, ویحل علیہ عذاب مقیم, اور کون ہے جس کے اوپر ہمیشہ رہنے والا عذاب آئے گا, کرو انتظار, چھوڑ دو میدان میں اس فیصلے کو, دیکھو فیصلہ ہونے والا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ, اے میرے حبیب ہم نے آپ پر کتاب نازل کی ہے, للناس, لوگوں کے لیے, بالحق, حق کے ساتھ, تیسری مرتبہ یہ لفظ آ گیا. دیکھو میں نے کہا تھا نا کہ ایک اور ہی انداز ہے اس سورت کا, اور وہ تبھی مزہ آتا ہے جب پوری سورت آدمی اکٹھی پڑھے. فَمَنِ اهْتَدَى, ہدایت آ چکی ہے, اب جو ہدایت کو اختیار کرے گا, فَلِنَفْسِهِ, وہ اپنے فائدے کے لیے, وَمَنْ ضَلَّ, اور جو بھٹکے گا, فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا, وہ اپنے ہی لیے بھٹکے گا, اس کا نقصان اسی کو ہوگا. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيل, آپ ان پر وکیل نہیں ہیں, آپ ان کے ٹھیکے دار نہیں ہیں. یہ جموں کی زبان, جو کسی کا ذمہ دار ہو, نہیں جی کرے کوئی بھرے کوئی, نانی ہے خزم کرے, دو طرح چٹیاں بھرے, نہیں نہیں, اگر یہ کریں گے تو یہ جہنم میں جائیں گے. اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا, تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو, کیا ہے اس کی شان, صبح و شام تمہاری موت آتی ہے اور وہ پھر تم کو موقع دیتا ہے, پھر ایک موقع ملتا ہے, سدھار لو زندگی کو, کر لو توبہ, لے آؤ تبدیلی. اللہ, اللہ وہ ہے, یتوفا, پورا پورا لے لیتا ہے, انفس, جانوں کو, حین موتہا, ان کی موت کے وقت, موت کے وقت میں جان کو لے لیا, جسم یہاں رہا, روح الگ ہو گئی. والتی لم تمت فی منامہا, لیکن پورا پورا اگر لیا تو کس کو لیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو, جان بھی اوپر لے لی اور روح بھی. اس کے مقام والتی لم تمت,
और ये जिन पर मौत का फैसला हुआ उनकी तो रूह ली, वल्लती लम तमुत, और जो अभी नहीं मरे हैं उनको भी ले लेता है अल्लाह ताला फी मनामिहा, उनकी नींद के वक्त में, तो नींद के वक्त में मर जाते हैं वो, नहीं नहीं, एक शुरूर और उनसे एक एहसास, एक हिस्स उनसे ले लेता है परवरदिगार। फयुमसिकुल्लती, तो जब सोते हैं उनसे हिस्स छिन जाती है, गोया उनके पास एक तरह से मौत आ जाती है और रूह उनके पास गोया के एक तरह से मौजूद नहीं होती है। फिर क्या होता है, अल्लाह फैसला करता है, जिसकी मौत का वक्त आ गया वो फिर सोता ही रहता है, फिर जागता ही नहीं, और जब तक मौत का वक्त नहीं आता तब तक क्या होता रहता है, रूह को वापस भेज दो, वापस भेज दो, वापस भेज दो। इसीलिए हर सोते वक्त में हम क्या करते हैं, अल्लाहुम्मा बिस्मिका मूतु, ऐ परवरदिगार तेरे नाम लेकर के मर रहा हूँ, अब तू चाहेगा तो जिंदा होऊंगा, और हो सकता है कि फिर सोता ही रहूं। फयुमसिकुल्लती, फिर रोक लेता है अल्लाती कजा अलैहा, जिनके ऊपर फैसला कर देता है मौत का। वयुरसिलुल उखरा, और भेज देता है दूसरों को, इला अजलिम मुसम्मा, एक मुतायना मुद्दत तक। इन फी ज़ालिक लायातिन, इसमें उसकी कुदरत की निशानियां हैं। लिकौमी यतफक्करून, ऐसे लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। अमित तखदू, क्या बनाए उन्होंने मिन दूनिल्लाही, अल्लाह के सिवा शुफा सिफारशी, कुल अवलव कानू ला यमलिकून शैया, आप इनसे पूछिए, अवलव कानू, अगर हूं वो ऐसे, ला यमलिकून, ना वो इख्तियार रखते हूं, शैयान, किसी भी चीज का, यानी लात उज्जा और हुबल, उन पत्थरों को तुम सिफारशी मान रहे हो कि ये सिफारशी करके हमारे काम कराते हैं। मैंने कहा जिनकी पूजा की जाती है वो तीन किस्म की चीजें, यहाँ पत्थर, वला याकिलून, और वो समझते भी नहीं। आप कह दीजिए सारी की सारी सिफारिश अल्लाह के लिए है, मतलब इनके कहने से नहीं निजाम चल रहा है, अल्लाह जो चाहता है वो होता है, और जो क्यामत के दिन की शफात है वो भी अल्लाह के लिए है, जिसकी बख्शिश करना चाहेगा उसकी बख्शिश के लिए वो सिफारिश भी करवाएगा, अगर वो बख्शिश न करना चाहे तो किसी की बख्शिश से कोई जाएगा जन्नत में, नूह अलैहिस्सलाम की बख्श शफात से उनके बेटे जा सके, इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआएं करें तो आदर चला जाएगा जन्नत में, नहीं जाएगा। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज, उसी के लिए आसमानों की बादशाही और जमीन की बादशाही, सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर उसी की तरफ तुमको लौटाया जाएगा। वइज़ा ज़िक्रल्लाहु वहदहु, अब वो मकाम आ गया जो मैंने कहा ना कि इसमें एक खास मकाम आ रहा है, जिससे पता चलेगा कि मक्का के मुशरिक किस किस्म के शिर्क में मुब्तला थे, कौन सा शिर्क था उनका, तवज्जो, एक को मानते थे, इस तरह आज भी मैं कह रहा हूँ कि हमारे बिरादरान वतन भी क्या कहते हैं कि ऊपर आला है इक्को है, कोई दूसरा नहीं है, भाई एक है तो फिर एक ही है ना, फिर बाकी कहाँ से आ गए, नहीं कहते हैं ठीक है वो एक ही, मगर ये भी उसके पास हमारे क्या करते हैं, सिफारिशें करके काम बनाते हैं। अब आप तजर्बा करें कि ये मुशरिक हैं कि मवाहिद हैं, अल्लाह की तारीफ करके देखो कि इनके चेहरों पर क्या गुजरता है, जब सिर्फ अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की तारीफ, एक मालिक एक मालिक एक मालिक एक मालिक, उसी की तारीफ हो तो ये क्या होता है, इनके दिल चिढ़ने लगते हैं, गुस्सा अंदर से जलने लगते हैं, अच्छा बस इक्को एक, इक्को एक, इक्को एक, और कोई नहीं है। और हम पीछे पढ़ चुके सूरह हज में, यकादून यस्तून बिल्लदीन यतलून अलैहिम आयातिना, इतने चिढ़ते हैं कि कभी कभी तो जो उनको आयतें पढ़कर सुनाते हैं उनके ऊपर क्या कर देते हैं, हमला कर देते हैं, लगता है कि अभी मारेंगे इसके ऊपर, अच्छा बस तो ही और कुछ नहीं। वइज़ा ज़िक्रल्लाह, और जब इनके सामने जिक्र किया जाता है अल्लाह का वहदहु, नहीं समझे, यानी हाल है मुतवाहिदन, इस हाल में कि वो बिल्कुल अकेला हो, अकेला अल्लाह का जिक्र किया जाता है, इश्मा अज़्ज़त चिढ़ने लगते हैं, इन कबज़त अंदर से घुटने लगते हैं दिल, कुलूबुल्लदीना उन लोगों के दिल, ला युमिनूना बिल आखिरा, जो आखरत को मानते नहीं है, अपने आप को कहते हैं जी हम खुदा को मानते हैं, अच्छा मानते हैं। वइज़ा ज़िक्र अल्लाह, और जब अल्लाह का जिक्र किया जाए अकेले तो चिढ़ते हैं, वइज़ा ज़िक्र अल्लदीना, और जब जिक्र किया जाए उन हस्तियों का, मिन दूनी ही, जो उसके अलावा हैं, इज़ा हुम यस्तबशिरून, फिर तो खुशियाँ मनाते खुश होते हैं, सिर्फ करामते बयान करते रहे, फलाने ने ऐसा किया, 12 साल तक पूरी बरात डूबी रही, फिर निकाल दिया, क्या जबरदस्त तकरीर हुई, अल्लाह की तौहीद बयान करो, अल्लाह ने अय्यूब अलैहि सलाम को सेहत दी, अल्लाह ने ज़करिया अलैहि सलाम को बेटा दिया, ठीक है,
अल्लाह ने इब्राहिम अलैहि सलाम को बुढ़ापे में औलाद, ठीक है, अल्लाह ने कौम लूत का बेड़ा कर, अच्छा ये भी ठीक है, यानी अल्लाह की तौहीद हो तो उस तरफ उनको खुशी। और इसमें तो तौहीद ये है कि खुदा हश्र में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है। मेरे बहुत सारे दोस्त भी कहते हैं कि आपकी तकरीर बड़ी अच्छी लगती है, मैं खुश रहती हूँ, और थोड़ी सर होनी चाहिए, चटनी छटनी साथ में होनी चाहिए। कुरान ने खुश्क ही पसंद की। एक मौलाना मक्की साहब से किसी ने पूछा, हरम पाक में बयान करते ना, किसी ने पर्चा भेजा कि आपके बेटे कितने हैं, कहा मैं भी अपने बाप का एक ही था, मेरा भी एक ही है, इसलिए एक ही को मानता हूँ। वहीदा ज़िक्र अल्लज़ीन मिन दूनिही, और जब उनका जिक्र किया जाए जो अल्लाह के अलावा हैं, इज़ा हुम यस्तबशिरून, तो अचानक वो चिड़ खुश होने लगते हैं। कुल, आप कह दीजिए, अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह तेरे आगे मुकदमा है, क्या हो गया इन इंसानों को, फातिर अस्समावाति वल अर्ज, ऐ आसमानों को और ज़मीन को पैदा करने वाले, आलिम अल गैबी, ऐ गैब को जाने वाले, व शहादा, ऐ ज़ाहिर को जानने वाले, अंता तहकुम, तू फैसला करेगा, बैन इबादिका, अपने बंदों के दरमियान, फीमा कानू फीही यख्तलिफून, जिन बातों में वो इख्तलाफ करते हैं, वलौ अन्न लिल्लज़ीन ज़लमू, लेकिन जब फैसला होगा, सुनो कैसा होगा, वलौ अन्न, और अगर हो, लिल्लज़ीन, उन लोगों के लिए, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया था, शिर्क किया था दुनिया में, मा फिल अर्ज़ी, वो सारी चीज़ें, वो सारे खजाने जो ज़मीन में है, फिल अर्ज़ी जमीयान, सारे के सारे, व मिसलहू माहू, और इतने ही और भी हों, ज़मीन भर के ख़जाना हो और इतना और भी हो, लख्तदउ बिही, वो इस सारे को बदले में दे देंगे, मिन सुबिल अज़ाब, बदतरीन अज़ाब से बचने के लिए, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, लेकिन वहाँ बदले में देने के लिए कुछ होगा, होगा नहीं, ये सिर्फ समझाने के लिए कि आज इनको कहते हैं दमड़ी दे दो, कहते चमड़ी चली जाए, दमड़ी ना जाए, उस दिन सारी दुनिया, सारा जान देना चाहेंगे, क्यों, बदालहुम, और जाहिर हो जाएगा उनके लिए, मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से, माँ वो चीज़ें, लम यकूनु यहतसिबून, जिनका उनको गुमान भी नहीं था, वो समझते थे जी हम बड़े बड़े लोग हैं, हैं बड़ी बड़ी सरकार से हमारा ताल्लुकात हैं, तो हम तो बख्शे बख्शाए हैं, अब वो जाहिर हो गया जिसका उनको ख्याल भी, वबदालहुम, और जाहिर हो जाएंगे उनके सामने सय्यातु मा कसबु, उन कामों की बुराइयां जो उन्होंने कमाए थे, वहां कभी हिम्मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, और घेरे में ले लेंगी उनको, घेरे में ले लेगा उनको वो अज़ाब, मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, जिसका ये मजाक उड़ाया करते थे। फैदा मस्सल इंसान दुर्र, फरमाया ये वहां की बात कहां, आखरत की बात, कि वहां आदमी सब कुछ देने के लिए तैयार हो जाए, दुनिया में जरा सी तकलीफ, जरा सा झटका लग जाए तो आदमी क्या करेगा, जितना कुछ उसके पास हो सब देने के लिए तैयार, उस वक्त में मुसीबत से छुड़ाने के लिए, कोई कहे मस्जिद में चलता ठीक है वहां जाऊंगा, कोई कहे फलानी जगह, जहां मर्जी ले जाओ यार, मैं बहुत परेशान हूँ। शेख साजी ने एक जगह लिखा है, फरमाया इंसान का हाल क्या है, सिर्फ एक गेट है, अगर बंद हो जाए तो तब भी सब कुछ छोड़ दे, और अगर खुल जाए तो सब कुछ देने के लिए तैयार हो जाए। समझ गया आप, नहीं समझे, एक गेट है, अगर खुल गया, पेचिसी लग रहे, जो खाता है वही निकल जाता है, बंदा कहेगा सब कुछ ले लो, मेरी जान बचाओ किसी तरह, और फरमाया अगर बंद हो जाए, खुले ना, अल्लाह माफ करे, पेट फटने लग जाए, उस वक्त में फरमाया एक गेट का मसला है ही क्या है हैसियत आदमी की, अल्लाह अकबर। वहीदा मसल इंसान, दुनिया का हाल सुनो, जब छूती है इंसान को जरूरन कोई तकलीफ, दाना हमसे दुआएं करता है, हमसे मांगता है, अल्लाह हे अल्लाह, सुमैदा खव्वल ना हो, फिर जब हम अता करते हैं उसको नियामत, तमन्ना अपनी तरफ से कोई नियामत, हाय हाय, फिर क्या कहता है, कैंसर का मरीज मर रहा था, अब जब ठीक हो गया, कहता है हाँ बड़े पैसे लगे, बड़ी खतरनाक बीमारी थी, मगर बहुत माहिर डॉक्टर था, और पानी की तरह मैंने पैसे को बचाया, बहा दिया, आखिर पैसे से मेरी जान बची, अरे पैसे से बची, काला इन्नमा उतीतुहु, कहता है बेशक ये चीज मुझको दी गई, अला इल्मिन, इल्म की बुनियाद पर जी, मुझे पता था, फौरन भाग करके गया, फौरन इलाज कराया, बल ही फितनतुन, मगर फरमाया ये जो नियामत तुझे मिली है ये आजमाइश है, वलाकिन अक्सरहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर इनमें से जानते, कद कालहा,
ये बात तो तुझसे पहलू ने भी कही थी, कारून ने भी कहा था, वो भी क्या कहता, मेरा माल किस पर मिला मुझे, अला इल्मिन इंदी, उस इल्म की बुनियाद पर जो मेरे पास है, तुझसे पहलू ने भी कहा था, फमा अगना अनहुम, तो नहीं काम आया उनके, मा कानू यक्सिबून, जो कुछ वो कमाया करते थे, फासाबहुम सय्यातु मा कसबू, तो उन पहलू को भी पहुंची उन चीजों की बुराइयां जो उन्होंने कमाई की थी, उसका नतीजा मिला, वल्लजीना ज़लमू मिन हाउलाई, और वो जिन्होंने जुल्म किया इन में से, मक्का वालों में से, सयुसीबुहुम, उनको भी पहुंचने वाली हैं जरूर, सय्यातु मा कसबू, उन गुनाहों की बुराइयां, मा कसबू, जो इन्होंने कमाई की, वमा हुम बिमुअजिज़ीन, और जब अल्लाह अजाब लाएगा फिर ये बच अल्लाह को आजिज नहीं कर सकेंगे, अल्लाह को हरा नहीं सकते, बेबस नहीं कर सकते, भाग करके बच नहीं सकते, अवलम यालमू, क्या उन्होंने नहीं जाना इस बात को, अन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशा, अल्लाह रोजी फैलाता है जिसके लिए चाहता है, यक़दिर, और तंग करता है, नाप कर देता है जिसके लिए चाहता है, ये उसका एक निजाम है, इन्न फी ज़ालिका लायातिल लिक़ौमी युमिनून, बेशक इसमें निशानियां हैं ऐसे लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। ये जो जहन्नम का मंजर पेश हुआ, तो बाज़ दफा आदमी घबरा जाता है, और कभी कभी घबराहट में क्या होता है, फिर मायूसी का शिकार हो जाता है, फिर सोचता है हैं अब क्या फायदा मानने से, अब तो जहन्नम वाजिब हो चुकी है, अब क्या फायदा, फौरन अल्लाह ताला दूसरा मजमून बयान करता है, फरमाया नहीं ऐसा नहीं। बात समझाने के लिए कहता हूँ, एक मरतबा हमारे इसी गांव की बात है, एक मौलवी साहब ने एक ज़बरदस्त तकरीर फरमाई और जवानों की फजीलत बयान की, कि जवानों की इबादत, जवानों की मेहनत, जवानों की नेकियां अल्लाह के यहाँ इतनी कबूल हैं, बहुत बयान की, तो एक बड़े मियाँ जो मस्जिद के मुतवल्ली भी जिम्मेदार भी हैं, उन्होंने अपनी चादर रखी कंधे पर, तो खड़े हो गए, उन्होंने कहा उठो जी, जब बूढ़ों वास्ते कुछ है इनके फायदे बैठ गए, उन्होंने कहा जब बूढ़ों को कुछ मिलेगा इन्हें बैठने से क्या फायदा। ये इंसानी गलती है कि वो एक पहलू को इतना जोर देता है कि दूसरे से गाफिल हो जाता है, अल्लाह ऐसा नहीं करता है, फौरन अल्लाह ताला मायूस होने से बंदों को बचाता है, قل يا عبادي الذين هاي هاي قل اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے یا عبادی او میرے بندو الذين اسرفوا جنہوں نے بہت بڑے بڑے گناہ کیے لفظی معنی زیادتی کی ہے علی انفسہم اپنی جانوں کے اوپر اپنے اوپر ظلم کر بیٹھے بڑے گناہ کیے ہیں اللہ اکبر اور بعض حضرات نے یہاں روایت نقل کی کہ یہ خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اور عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ اور سہیل ابن عمر رضی اللہ عنہ ان جیسے لوگوں کے لیے آیتیں نازل ہوئیں انہوں نے کہا کہ اب ہم ایمان لائیں گے سوچ ہوئے کھا کے بلی حج کو چلی ہم نے اللہ کے نبی کی اتنی مخالفت کی یہ بڑا گھٹیا جملہ اردو کا مشہور ہو گیا سوچ چوہے کھا کے تو لاکھ چوہے کھا کے آ جا جن بندوں نے زیادتی کی اپنے اوپر ان بندوں سے کہیے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو جاؤ آواز ہے جس سے ٹوٹے ہوئے دل دوبارہ جڑ جاتے ہیں اچھا چور ہیں ڈکیت ہیں بدماش ہیں قاتل ہیں بڑی بڑے بدکاریوں کے جرم کیے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو جاؤ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا اس لیے کہ یہ انہ کا ترجمہ یہاں بے شک اللہ تعالیٰ یغفر الذنوب معاف کرتا ہے گناہوں کو جميعا سب کے سب کو سب کے سب کو معاف کرتا ہے بڑے سے بڑا چھوٹے سے چھوٹا جیسا لیکن تھوڑی تفصیل ہے اگر معاف کرے گا لیکن اگر بندوں کے پیسے کھا رکھے ہیں تو وہ دے گا لوگوں کو تو تب معاف کرے گا اور کسی کی پٹائی کر رکھی ہے تو اس سے معافی مانگے گا تو پھر معاف کرے گا اور جن چیزوں کی قضا ہو سکتی ہے تو ان کی قضا کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ معاف کرے گا اب اچانک توبہ کی وہ کہتا جی توبہ ہو گیا پچھلی نمازیں تھوڑی پڑھنی میں نے ارے پہلے مسلمان تھا کہ کافر آج بہت سارے لوگ مذاق اڑاتے ہیں جی قضاء عمری تو ہے ہی نہیں حدیث میں ارے حدیث میں کوئی صحابی بتاؤ نا جو ایمان قبول کرنے کے بعد بے نمازی تھا یہ کیسی بیوقوفانہ باتیں ہیں ایک آدمی ایمان قبول کرتا ہے تو وہ تو بات الگ ہے ایک مسلمان توبہ کر رہا ہے تو وہ پچھلی نمازی نہیں پڑھے گا جی ہاں قضاء کرے گا وہ پچھلی گناہ زکات نہیں دی زکات ادا کرے گا حج نہیں کیا حج کرے گا روزے نہیں رکھے روزے رکھے گا نمازیں نہیں پڑھی نمازیں پڑھے گا انہو جب پڑھ لے گا انہو الغفور الرحیم بے شک وہ بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا لیکن اگر پچھلے حقوق ادا نہیں کر سکا نیت کی
और अदा करने शुरू कर दिए मगर कर नहीं सका, तो हम अल्लाह की जात से उम्मीद करेंगे कि इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह ये करते करते चला जाएगा, अल्लाह अपनी तरफ से उन सबको माफ कर देगा। और इस पर चारों इमामों का इत्तेफाक है, लेकिन ये बात मैं एक दूसरी किताब का हवाला देकर कह रहा हूँ ना, जो उनका नाम लेते हैं काम कुछ और करते हैं। ये इब्ने कय्यिम ने फरमाया मदारिज उनकी किताब है मदारिज सुलूक सालिकीन, उसमें ये लिखा है कि पिछले हक अदा करने पड़ेंगे, जिनकी कजा हो सकती है उनकी कजा करनी पड़ेगी, और इस पर सबका इत्तेफाक है। वला इख्तिलाफ फी, काला इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह ताला। वानीबू इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ मुतवज्जे हो जाओ, वस्लिमू उसके सामने झुक जाओ, लहू मिन कबले उसी के लिए झुक जाओ, मिन कबले अन यातियकुमुल अज़ाब इससे पहले कि तुम में से किसी के पास अजाब आ जाए, तुम ला तुनसरू जब अजाब आ जाएगा फिर तुम्हारी मदद नहीं होगी। वत्तबिउ अहसन मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम, पीछे चलो उस चीज के, अहसन जो सबसे अच्छी है, मा उन्ज़िल इलैकुम जो तुम्हारी तरफ उतारी गई, मतलब तुम्हारे से पहले तौरात और इंजील और जबूर भी आई मगर ये जो कुरान है ये अहसन है, अगरचे वो हसन थे ये सबसे अच्छा है। और या ये है कि इसमें जो बातें उतारी गई हैं उसमें भी तुम बहुत अच्छी अच्छी बातों पर अमल करो, मिन कबली इससे पहले अय्यातियकुम अज़ाब कि आ जाए अज़ाब बग्ततन अचानक ही, वान तकु वान तुम ला तशऊरून और तुमको पता भी ना हो, अम तकूल नफ्सुन अन तकूला कह कोई जान कहे, कह कोई जान कहे का मतलब यानी इससे पहले तौबा कर लो, कह कोई जान कहे, बादिरू कबला इससे दौड़ो जल्दी तौबा करो इससे पहले कह, तकूला नफ्सुन कोई जान कहे, या हसरतहा हाय अफसोस, अला मा फर्रतु उस ज्यादती पर जो मैंने ज्यादती की, फी जंबिल्ला अल्लाह के बारे में इतनी ज्यादती की, मेरा रब मेरा मालिक और मैंने उसको पहचाना ही नहीं, व इन कुंतु लमिनस साखिरीन बे और बेशक में तो था मजाक उड़ाने वालों, मजाक उड़ाता रहता था, अल्लाह ने अच्छा अल्लाह है, अब तकूला इससे पहले जल्दी करो, या ये मंजर पेश आ जाए कि कोई जान कहे हाय अफसोस, लव अन अल्लाह हदानी काश अगर अल्लाह ने मुझको हिदायत दी होती, लकुंतु मिनल मुत्तकीन तो मैं भी हो जाता परहेजगारों में से, अल्लाह दे रहा है ना हिदायत, मान जा तू इससे पहले, औ तकूल या इससे पहले कि कोई कहे जान, इन तरल अज़ाब जब वो अज़ाब को देख ले, मौत के फरिश्तों को देख ले, लव अन ली करतन काश मेरे लिए मुमकिन हो कि मैं वापस जाऊं, फअकून मिनल मुहसिनीन तो मैं बहुत ज्यादा नेकोकार बन करके आ जाऊं, ताबुदल्लाह कानका तरा मुहसिनीन भला कद जात का आयाती, फरमाया हाँ हाँ अब तौबा करता है, तेरे पास मेरी आयतें आई थी, फकत दब तभी हाँ तूने उनको झूठा कहा, बस तक भरता और तू अकड़ गया, वकुन तमिनल काफिरीन और तू था काफिरों में से, मुनकिरों में से, नाफरमानों में से, वयौमल क़ियामा और ये तो मौत का मंजर है, अभी क़ियामत का मंजर तो बाकी है, और क़ियामत के दिन तरल्लदीन कज़बू आप देखेंगे, ऐ कुरान पढ़ने वाले तू देखेगा, अल्लदीन कज़बू अलल्लाह जिन्होंने अल्लाह पर झूठ बोला था, कहा था कि उसके शरीक हैं, वुजूहुहुम मुस्वद्दा उनके चेहरे काले होंगे, आए आए और काले भी कैसे, अभी सूरे ताहा में हमने पढ़ा ना, आंखें नीली और चेहरे काले, और उससे पहले सूरे यूनुस में है, कान्नमा उग्शियत अलैहिम क़िताम मिनल लैल मुज़लिमा ऐसा लगेगा काली रात के परत उनके ऊपर चढ़ा दिए गए, अलैसा फी जहन्नम क्या नहीं है जहन्नम में मसवल लिल मुतकब्बिरीन तकब्बुर करने वालों के लिए ठिकाना, वयुनज्जिल्लाहु अल्लज़ीना तक़ौ और बचाएगा अल्लाह ताला अल्लज़ीना तक़ौ अश्शिर्का वो जो शिर्क करने से बचे थे जिन्होंने तकवा इख्तियार किया था उनको अल्लाह नजात देगा, बिमफाज़तिहिम इसके दो माना, एक माना मस्दर मीमी उनके कामयाब होने की वजह से, बुखारी के एक अल्फाज से यही माना लगते हैं कि वो मस्दर मान रहे हैं, और दूसरे कहते हैं नहीं ये इसमें ज़र्फ़ है तो मतलब अल्लाह ताला उनको नजात देगा बिमफाज़तिहिम उनके कामयाबी की जगह में होने की वजह से, ला यमस्सुहुम सू उनको तो तकलीफ छुएगी भी नहीं, वला हुम यहज़नून और वो गम नहीं करेंगे, अल्लाहु खालिकु कुल्ली शै तब पता चलेगा अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है, वहु आला कुल्ली शैइन वकील
और वह हर चीज के ऊपर वकील है, कारसाज है, गवाह है, निगेबान है, जिम्मेदार है। लहू मकालीदुस समावाती वल अर्द, उसी के लिए आसमानों की चाबियां हैं, वल अर्द और जमीन की कुंजियां हैं। वल्लदीन कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया भी आयातिल्लाह अल्लाह की आयतों के साथ, उलाइका हुमुल खासिरून, वो सब के सब नुकसान में पड़ने वाले हैं। आसमान की चाबियां, गोया अगर आसमान से किसी को कुछ मिलेगा तो गोया उसको ताला चढ़ा हुआ है, जब तक अल्लाह ताला नहीं खोलेगा किसी को मिलेगा। जमीन से अगर कोई किसी को मिल रहा है, धरती माई कुछ नहीं कर रही है, जब अल्लाह चाहेगा तब मिलेगा। قُلْ فَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ, ऐसा लग रहा है जैसे किसी मुकर्रर को तकरीर करते करते जोश आ जाता है ना, ये आखिर के जो दो रुकू हैं इसमें ऐसा लगता है जैसे अल्लाह का जलाल टपक रहा है। इतना समझा दिया गया, उसके बावजूद मक्का के मुशरिक क्या कहते थे, नहीं जी आओ समझौता कर लेते हैं। क्या समझौता करें जी, कुछ आप हम बाद में हैं, तो हम कैसे कह देंगे चलो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, मन है रस्ते बखरे बखरे मंजिल कठी, ये नहीं हम कह सकते। हम पहले कहेंगे ला पहले है, इल्लल्ला बाद में है। कुल फगैरल्लाह, क्या सख्त अंदाज है, आप फरमाइए ओ मुशरिको, अफगैरल्लाह, क्या अल्लाह के अलावा, तअमुरूनी, तुम मुझे हुक्म देते हो आबुदु, कि मैं इबादत करूं, मैं पूजा करूं किसी और की, अय्युहल जाहिलून, ओ जाहिलो। ये अंदाज ऐसा है कि बड़े लोगों ने इस पर एतराज किया जी, कहते हैं कुरान की जबान मीठी है, कुरान कहता है ओ जाहिलो, जैसा मौका होगा वैसी तो बात होगी। जब उधर से मुतालबा क्या है, चलो बड़े को नहीं मानते, छोटे को नहीं मानते, चलो थोड़ा झुक जाओ, थोड़ा ये करो, उसके ऊपर फरमाओ जाहिलो, वलकद दूहिया इलैका, यकीनन वही की गई आपकी जानिब, आपके ये वही की गई मेरी जानिब, व इलल्लज़ीना, और उन अंबिया की जानिब, नबियों की जानिब, रसूलों की जानिब, मिन कबली का, जो आपसे पहले थे, क्या वही की गई, हर नबी से कहा गया, लैन अशरकता, कसम बखुदा अगर शिर्क आपने भी किया, लयहबतन अमलुका, आपके भी सारे अमल बर्बाद हो जाएंगे। ओहो, सारे नबियों को कहा अगर तो आसिरी, और तुम भी नुकसान में पड़ जाओगे, खसारे में। कहते जी और कुछ नहीं, थोड़ा सा शिर्क है, अरे बेड़ा गर्क हो गया, पीछे बचा ही क्या, थोड़ा सा शिर्क पीछे क्या बच गया। सारे नबियों से कहा गया लाइन शरकता, अगर तू भी शिर्क करेगा, तकू लयहबतन अमलुका, तेरे सारे अमल। उलमा इकराम, अमलु का तर्जमा मैंने क्या किया बोलो, आमाल क्यों किया, गुज़श्ता साल वाले को तो जवाब देना चाहिए था। अरबी का मसदर है, अच्छा अरबी का ज़ाब्ता है, वो लफ्ज़ जो मुजाफ हो और खाली यानी ता हो, वो वाहिद होकर भी जमा पर दलालत करता है। मुजाफ हो और खाली यानी ता, उसके आगे ता ना हो, वो वाहिद होकर भी जमा पर दलालत करता है। दलील दलील बेदलील बात नहीं होती। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 50 खोलिए, खोल लिया आपने, अब देखिए इसमें क्या लफ्ज है, वबनाती अम्मी का, और आपके चाचे की बेटियां, वबनाती अम्माती का, और आपकी फूफियों की बेटियां, चाचा नहीं समझे यार, चाचा वाहिद और फूफियां जमा, क्योंकि चाचा क्या है, वो लफ्ज है मुजाफ है, खाली यानी ता है, आगे देखो ना, वबनाती खाली का, आपके मामू की बेटियां, व बनाती खालाती का, और आपकी मासियों की बेटियां, मामू वाहिद और मामिया, मामिया नहीं फूफी, या खालाएं मासियां, मासियां जमा, बस ये जाबता है। यहां पर भी वही चल रहा है, इसलिए मैंने जोर देकर तर्जमा किया आपके सारे में, बल इल्लाह फाबुद, बल्कि अल्लाह ही की तू इबादत कर, वकुम मिन शाकिरीन, और उसी का शुक्रगुजार हो जा। क्यों, जो अल्लाह के साथ शिर्क करता है वो अल्लाह की शान में तोहीन करता है। वमा कदरुल्लाह,
उन्होंने कदर नहीं की अल्लाह की, हक का कदर ही जैसे कि उसकी कदर करने का हक है। वल अर्ज जमीअन, अल्लाह की शान क्या है, ये बंदरों को कीड़ी और मकोड़ों को खुदा के बराबर समझ रहे हैं, अल्लाह की शान क्या है। वल अर्ज जमीअन, और जमीन सारी की सारी, कब्ज़तुहु, उसकी मुट्ठी में होगी, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, वस्समावातु मतवियातुम बियमीनिही, और सारे आसमान लिपटे हुए होंगे बियमीनिही, उसके दाएं हाथ में। ये अल्लाह की शान, सारे आसमानों को लपेट कर सारी जमीन को मुट्ठी में, है कोई कायनात में जो जमीन को मुट्ठी में ले ले, अल्लाहु अकबर। बुखारी की रिवायत है, एक हिब्रुम मिन अहबारिल यहूद, यहूदियों के बड़े उलमा में से एक आलिम आपके पास आया, उसने कहा कि सारे आसमान अल्लाह की एक उंगली पर, सारी जमीनें अल्लाह की एक उंगली पर, सारे दरख्त एक उंगली पर, और सारे समंदर एक उंगली पर। फज़हिका हत्ता बदत नवाजिज़हु, आप उसकी बात पर हंसे यहाँ तक कि आपके दांत जाहिर हो गए। क्यों? फरमाया कि ये तो बात बिल्कुल वही हो गई जो ये तौरात में से बयान कर रहा है, बिल्कुल वही बात जो अल्लाह ने बयान की है। इसने कहा ना एक उंगली पर, तो अल्लाह क्या कह रहा है, सब क्या है, अल्लाह की मुट्ठी में है, तो उस अल्लाह के बराबर करते हो इनको। सुबहानहु, उसकी जात पाक है, वतआला अम्मा युशरिकून, बुलंद वाला है उनसे जिनको तुम उसके साथ शरीक करते हो। वनुफिखा फिस्सूर, और ये तो दुनिया की बात है, वो मंजर देखो, एक मत्ता सूर में फूंक मारी गई, एक चीख, एक धमाका, फसैका मन फिस समावाति वमन फिल अर्द, बेहोश हो गए सब के सब, जो आसमानों में हैं, जो जमीन में हैं, सब मर गए। ये है क़यामत, इल्ला मन शाअ अल्लाह, मगर जिसको अल्लाह चाहे। एक वो धमाका जिससे ये कायनात टूटे फूटेगी, उस वक्त में जो पहले से मर चुके हैं वो तो मुर्दा हैं, लेकिन शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह भी बयान फरमाते हैं, उसके बाद एक और धमाका है जिससे जो पहले से मरे हुए हैं यानी इस दुनिया से जा चुके हैं, आलम में बरज़ख में हैं, वो भी बेहोश हो जाएंगे। फसईका, वो भी बेहोश हो जाएंगे, क्योंकि इसी मौके पर बुखारी ने रिवायत नकल की कि मैं ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى, ये पढ़ो पहले, फिर दूसरी मरतबा सूर में फूंका जाएगा। फ़ैज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, अचानक वो सब जिंदा होकर खड़े हो जाएंगे और वो देख रहे होंगे। ये जो दूसरी मरतबा सूर में फूंक मारी गई, वो ये तीसरा हो गया नफ़ा। इसी मौके पर बुखारी में रिवायत है कि मैं अचानक उठूंगा, मगर मैं देखूंगा कि मुझसे पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अर्श के पाए से लटके हुए हैं। अब या तो ये कहना चाहते हैं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो मुझसे पहले जाग गए हैं और अर्श के पाए से लटके हुए हैं, लेकिन कस्तलानी ने फरमाया कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाना चाहते हैं, चूंकि दुनिया में अल्लाह की तजल्ली की वजह से एक मरतबा खर्रा मूसा सईका, वो बेहोश हो चुके हैं, याद है ना सूरह आराफ वाला, अब वहां अल्लाह ताला उनको बचाएगा, और ये उनमें से हैं, इल्ला मन शा अल्लाह, मगर जिसको अल्लाह चाहे। दूसरे हजरात ने मोटे तौर पर कहा कि नहीं, इल्ला मन शा अल्लाह में फरिश्ते भी हैं, शुहदा भी हैं, अंबिया भी हैं, मगर इस बुखारी की रिवायत से लगता है कि नहीं, बहुत थोड़े हैं, वल्लाहु आलम। वाशरकतिल अर्दु बिनूरी रब्बिहा, इसमें एक बात और भी है, वो क्या कि किसी के दिमाग में ये ना आए कि फिर फजीलत के एतबार से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भर गए, नहीं नहीं, जुज़वी फजीलतें हैं, जुज़वी फजीलत के एतबार से बुखारी की रिवायत है, बार बार बुखारी ने नकल की, फरमाया मुझसे यूनुस इब्ने मत्ता से भी ज़्यादा फजीलत मत दो, मतलब उनकी वो बात कि वो घर से निकल गए थे वक्त से पहले, उसकी वजह से तुम उनके लिए कोई पस्त तसव्वुर बनाओ, ऐसा नहीं करना। तो जुज़वी तौर पर हो सकता है, मजमूई तौर पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया, अफ़दलुल अंबिया वर रुसुल, वाशरकतिल अर्दु, और ज़मीन रोशन हो जाएगी भी नूरी रब्बिहा, अपने रब के नूर से। अब दूसरा मंजर है, क़यामत बपा हो गई, एक दूसरी कायनात खड़ी होगी। वज़ी अल किताब, और लाई जाएगी किताब यानी रिकॉर्ड लाया जाएगा, आमाल नामे, वजी अन बिन नबीयीन, और सारे नबियों को लाया जाएगा, वशुहदा, और गवाही देने वाले फरिश्तों को भी, वकुदिया बैनहुम, और लोगों के दरमियान फैसला कर दिया जाएगा, बिल हक़ी, इंसाफ के साथ, वहुम ला युज़लमून, और उन पर जुल्म नहीं होगा, वफियत, और पूरा पूरा दे जाए दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन, हर जान को, मा अमिलत, जो उसने कमाया, वह आलम बिमा यफ़अलून, और किसने क्या कमाई की थी, अल्लाह से किसी की काम छुपता नहीं, वह आलम, वो खूब जानता है, बिमा यफ़अलून, जो कुछ के वो करते हैं।
किस तरह फैसला होगा और किस तरह जन्नत और जहन्नम के तरफ लोगों को भेजा जाएगा, उसका जो नक्शा यहाँ खींचा है ये नक्शा किसी दूसरी सूरत में नहीं है। वसीक अल्लदीन कफरू, हाँ कहा जाएगा, अल्लदीन कफरू उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, इला जहन्नम, जहन्नम की तरफ, जुमारा, गिरोह गिरोह बना करके, यहूदियों का गिरोह, ईसाइयों का गिरोह, मुशरकों का गिरोह, चोरों का गिरोह, बदमाशों का गिरोह, जानियों का गिरोह, डकैतों का गिरोह, हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो पहुंचेंगे उस जहन्नम के पास, फुतिहत, अचानक खुलेंगे अबवाबुहा, उसके गेट। ये गेट कब खुल रहे हैं? जब वो वहां पहुंचते हैं। इसके मुकाबले में जन्नत क्या है? मुफत्तहत लहुमुल अबवाब, उसके दरवाजे तो पहले से खुले हुए हैं। हाँ हाँ, वकाल लहुम खजनतुहा, और कहेंगे उनसे खजनतुहा, जहन्नम के दरोगे, जहन्नम के सुपरे दरोगा, एक यूपी में सुनित है, हमारे इस दिन की मुलाकात से, तकरीर हो रही है ना, मैंने उसी अंदाज में पढ़ा, कालू भला, ये कहेंगे हाँ हाँ आए थे, डराया भी था, फिर क्या हुआ, वलाकिन हक्कत कलिमतुल अज़ाब, लेकिन अज़ाब की बात पक्की हो गई थी, अलल काफिरीन, नाफरमानों पर, इसलिए नहीं माना हमने। क़ीला, कहा जाएगा, उदखुलू, दाखिल हो जाओ अबवाब जहन्नम, जहन्नम के दरवाजों से, खालिदीन फीहा, इस हाल में कि तुम हमेशा उसमें रहोगे, फबिसा मथ्वल मुतकब्बिरीन, तो कितना बुरा ठिकाना है तकब्बुर करने वालों का। इसके मुकाबले में वसीक़ल लदीन तक़ौ, कभी कभी लफ्ज एक होता है, ये अरबी का वो एक तरीका है मुशाकला, जिस लफ्ज में पहली बात को बयान किया जाता है उसी में, वरना जन्नतियों को हांका जाएगा, नहीं नहीं उनको तो एहतराम और इज्जत के साथ ले जाया जाएगा, वसीक़ल लदीन, और ले जाया जाएगा, अल्लदीन तक़ौ, उनको जो डरते थे, रब्बहुम, अपने रब से, इलल जन्नति, जन्नत की तरफ, जुमरा, कैसे ले जाया जाएगा, गिरोह गिरोह बनाकर, ये आगे अंबिया का गिरोह है और सबसे आगे इमामुल अंबिया का कि जो हैं, आपके पीछे कौन कौन होंगे, बड़े अंबिया, उसके पीछे सहाबा का गिरोह, उसके पीछे सालिहीन का, शुहदा का, अपने अपने मर्तबों के एतबार से, अल्लाहुम्मा रब्बना मजअल मिनहुम हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो उसके पास आ जाएंगे जन्नत के पास, वफुतिहत अबवाबुहा, और खुले हुए हैं उसके दरवाजे, यहाँ वाव है, मतलब उसके दरवाजे पहले से खुले हुए हैं। और एक और कायदा भी बताया था मैंने कि जब सात चीजों का जिक्र हो और फिर आठवीं का, तो आठवीं से पहले अरबी में और कुरान पाक में, मैंने इसकी कितनी मिसालें आपको दी थी, चार मिसालें दी इसकी आपको, अत्ताइबून एक मिसाल, और सूरह तहरीम की दूसरी मिसाल, और ये कितनी आ गई, तीसरी मिसाल, और एक पीछे मैंने बताया था वहां बाउस्मानी, कौन सी बोलो ना, अभी तो बताया था, अब वो आप तलाश कीजिए ना भाई, कुछ ना कुछ तो आप भी जाकर सुनिए, वफुतिहत अबवाबुहा, और खोले जाएंगे उसके, खुले हुए हैं उसके गेट, वकाल लहुम खजनतुहा, और कहेंगे उसके निगरान उनसे, सलामुन अलैकुम, अल्लाहु अकबर, बाहर से जाने वाले सलाम करते हैं, लेकिन जब किसी का मर्तबा बढ़ाना हो तो फिर बाहर वालों की बजाय सलाम कौन करते हैं, अंदर वाले सलाम करते हैं। हमारे यहाँ स्कूलों में टीचर जाते हैं ना, बच्चे खड़े होकर कहते हैं सलाम अलैकुम, हमारा तो ये तरीका नहीं है, बहुत गंदा तरीका है, हमारे यहाँ तो उस्ताद आए, शेखुल हदीस आए, सलाम कौन करेगा, वही करेगा, हम खड़े भी नहीं होते, वही आएंगे बाहर से। लेकिन कुरान के ये दो मकाम से मालूम होता है कि जब किसी का एहतराम करना मकसूद हो तो तब क्या करो, अंदर वाले उसको सलाम करें, लेकिन चूंकि दुनिया में अगर ऐसा करेंगे तो तकब्बुर में मुबतला हो जाएगा, इसलिए हम इधर से नहीं करते हैं। एक तो ये मकाम है कि जन्नती क्या कर रहे हैं, फरिश्ते सलाम कर रहे हैं किनको, आने वालों को, और दूसरे गरीब सहाबा के लिए हुजूर को क्या फरमाया, जब वो आपके पास आए तो आप क्या करें, फकुल सलामुन अलैकुम, उनके सलाम का इंतजार ना करो, आप इधर से उनको सलाम करो। खजनतुहा, कहेंगे उसके निगरान, सलामुन अलैकुम, तुम पर सलाम हो, तुम बड़े अच्छे लोग थे, आहा, आप दुनिया से तशरीफ ले गए, आपकी रूह कब्ज हुई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक आए और आपकी पेशानी को चूमा तो क्या कहा था, तिब तहयन व मय्यिता, आप कितने अच्छे थे, कितने पाकीजा थे जब हमारे बीच में थे, और आप तशरीफ ले गए तो कितने पाकीजा हैं।
तुम कितने पाक कितने अच्छे लोग थे। फदखुलूहा, जाओ दाखिल हो जाओ, खालिदीना, हमेशा रहोगे। قالوا الحمد لله, वो कहेंगे अल्लाह तेरा शुक्र, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। الذي صدقنا, जिसने सच कर दिखाया, वादा हुआ अपने वादे को ना हमारे साथ। وأورثنا, और हमको वारिस बना दिया। الارض, जमीन का, और असल जमीन कहाँ की है? जन्नत की। نتبوأ من الجنة, हम ठिकाना बनाते हैं, घर बनाते हैं जन्नत में। حيث نشاء, जहाँ चाहते हैं वहाँ कोई झगड़ा नहीं, ये मेरी जमीन वो तेरी जमीन, जहाँ मर्जी बनाओ घर। فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ, कितना अच्छा अजर है अमल करने वालों का। हाजा ये وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ, अब फैसला हो गया जन्नत और जहन्नम का। अब क्या हुआ? रब ने अर्श पर तजल्ली फरमाई और फरिश्तों ने अर्श को घेर लिया। وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ, और तू देखेगा फरिश्तों को, حَائِفِينَ, घेरा लगाए हुए, مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ, अर्श के गिर्द। يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, वो अपने रब की तस्बीह कर रहे होंगे। وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ, और फैसला कर दिया गया इंसानों के दरमियान। हूं का मर्जा में इंसान कह रहा हूँ, यही बेहतर है, बाद में फरिश्ते के मुनासिब नहीं। وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ, और फैसला कर दिया गया है उनके दरमियान, بِالْحَقِّ, इंसाफ के साथ। وَقِيلَ, और कहा गया, أَلْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जो जहानों का रब है। صدق الله مولانا العظيم, कल 22 मिनट आप पहले छूटे थे, आज 22 मिनट बाद में छूट गए, कोई बड़ी बात नहीं।